Hi, good evening, everyone. So today in this math session, we'll be discussing probability. I don't know how many of you attended my yesterday's class based on PNC, though it was a long class, just PNC for 2.5 hours. But the idea was to give you a revision. So again, in probability, I will not be discussing question based on means. If you search on Google, on YouTube, PNC channel, I took a class earlier where I discussed questions based on probability in 2021 that were asked in 2021, and few other videos you can find based on probability where I discuss past year questions. So purpose revision ka hai is class ka, to wahi hum karenge, quick revision, especially those jinhone topic padha hoga kuch mahine pehle aur unko wo confidence nahi aa raha hoga. So we'll quickly revise concepts through problem solving. Not just I'll teach probability theory and then I'll jump into problem solving, because we don't have that time. We have only 2.5 hours. So, usse bhi, yeah, 2.5 hours. So whenever I discuss question, I'll try to cover the theory part of it, right? So it's a very interesting topic, but you are so late, or we are so late to study this topic, you know, with interest or in an interesting way, because we're just near the exam. But this topic will also be useful in future when you go to college, even job, because all about machine learning AI nowadays, and this is like one of the topics that is used in machine learning and AI. So let me share my screen and discuss questions. So in probability, you know, sometimes I've seen that in mains and even advanced also. So the question can be, again, the same thing I said for promotion, and for probability, I'll also say the same thing. A topic, problem solving is not easy in probability. But again, the kind of questions they ask in exam, sometimes they are very straightforward, or at least I would say 70% of the time, they are very straightforward. Typical or almost similar to what you have done practice. So open mind bahut matter karega in topics mein jinme problem solving ki bahut depth hai aur aapko confidence utna nahi hai. I'm assuming talking from that perspective ki jin students ne question practice nahi kiye itne, agar kiye the to yaad nahi hai unko thoda sa anxiety aur wo you know ghabrahat ho rahi hai, unko thoda sa lag raha hai ki yaar matlab main nahi kar paunga. Unke liye bahut zaruri hai ki keep an open mind. Kin topics se question kafi straight forward bhi aate hain, difficult bhi aaye, main nahi kahunga difficult nahi aaye, kai bar logic difficult aata hai figure out karna permutation probability ka, lekin 80% of the time aise hai ki aapko agar aap confidently attack karoge, confidently try karoge, तो आप कर पाओगे. इस माइंडसेट से नहीं आ रहे तो मैंने तो रिवीजन नहीं करी है और मेरे कॉन्फिडेंस नहीं है, क्योंकि बहुत फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स पे क्वेश्चन आते हैं और यू हो भी जाते हैं. अगेन आई एम नॉट सेइंग 100% ऑफ टाइम, आई एम सेइंग 80% ऑफ द टाइम. सो कीप योर माइंड ओपन व्हेन यू आर ट्राइंग दिस क्वेश्चन इन एग्जाम, ट्राइंग प्रोबेबिलिटी ऑफ अकोमोडेशन क्वेश्चन इन एग्जाम. सो आई हैव टेकन क्वेश्चंस फ्रॉम पीएनसी, सॉरी प्रोबेबिलिटी मॉड्यूल एज वेल एज प्रोबेबिलिटी वर्कबुक. So this is a question where you know, the probability and many of the questions, your probability concepts are not that much involved. Your ability to think, you know, how you can count the cases, how you can count the favorable ways, how you can count the possible ways. Probability concepts itne important nahi honge, bahut straightforward honge. Lekin logic kya hoga question ka, kaise wahan counting karoge, kaise wo matter karega. For example, in this question there are some questions based on chessboard. This is one of those questions. So in a chessboard, which is, you know, it's an 8x8 grid. So here we will not discuss in detail karenge questions ko, because we have to cover at least, I will try to cover 40 plus questions today. So it is 8x8 grid or 8x8 chessboard, right? So if four squares are chosen at random, right? Four squares and they choose karne, so of course, there are 64 squares, 8 rows, 8 columns, and we are selecting 4 squares out of 64. So 64 C4 is number of ways in which this experiment can be done. So it's a permutation combination formula, NCR formula.
चूज कर लिया, पॉसिबल वेज आ गए, फाइंड. अब ये बताना है इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, इसके चांसेस क्या है दैट दे शुड बी अलोंग अ डायगनल लाइन. अब ये हमें आना चाहिए डायगनल लाइन के अलोंग कैसे कैलकुलेट करेंगे. इट्स नॉट डिफिकल्ट, लॉजिक नहीं है. इस बार चार स्क्वायर लेने हैं डायगनल लाइन के अलोंग, तो पहला डायगनल तो आपका यहाँ आएगा. देखो ये है डायगनल लाइन, तो इसके नीचे तो चार स्क्वायर है नहीं, ये तीन स्क्वायर हैं, दो स्क्वायर है, एक स्क्वायर है. तो ये मेरा एक डायगनल लाइन आया है, मुझे चार स्क्वायर हैं, चारों ही चाहिए, फोर सी फोर हो गया, मैं यहाँ लिख रहा हूँ. एंड देन आई गो टू द नेक्स्ट डायगनल, आई हैव फाइव स्क्वायर्स, आई हैव टू सेलेक्ट फोर ऑफ देम राइट अलोंग द डायगनल लाइन. अगर ये एडजेसेंट होता राइट अलोंग द एडजेसेंट होता, ये पांच स्क्वायर है ऐसे और एडजेसेंट लेने, तो दो ही आंसर आता कि मेरे को ये चार स्क्वायर ले लिया, वन टू थ्री फोर, या टू थ्री फोर फाइव, ये चार स्क्वायर लेने. तो मैं सीधे का ये नहीं, मैं टू लिखता, यहाँ वन लिखता कि फोर स्क्वायर्स अलोंग द डायगनल लाइन एडजेसेंट टू ईच अदर, तो थोड़ा लॉजिक चेंज हो जाएगा, काउंटिंग लॉजिक. लेकिन यहाँ पे अलोंग द डायगनल लाइन है, नॉट नेसेसरली वन आफ्टर द अदर, नॉट नेसेसरली एडजेसेंट टू ईच अदर. देन वी गो टू द डायगनल विद विद यू नो सिक्स स्क्वायर्स, सो वी सिक्स सी फोर. अब उतना मत चेस बोर्ड पर ध्यान दो, पैटर्न बन गया है सेवन सी फोर और एट सी फोर. अब यहाँ थोड़ा सा हम देखें, ध्यान रखें गलती ना हो जाए. एट सी फोर इज अ डायगनल विच इज लाइक हैज द मैक्सिमम नंबर ऑफ स्क्वायर्स, जो बिल्कुल सेंट्रल डायगनल हो गया, कोर डायगनल हो गया स्क्वायर का. और मुझे उसकी दूसरी साइड भी जाना है जिसमें फिर वापस सेवन स्क्वायर हो गए, तो इस सेवन होंगे, सिक्स होंगे, फाइव होंगे, फोर होंगे, तो इसको मैंने डबल कर दिया. और ये जो मैंने स्क्वायर्स, ये जो काउंटिंग करी है मैंने, मैंने 135 डिग्री के एंगल पर करी है. इस पूरे का मैं डबल करूंगा क्योंकि मुझे ये भी, ये देखो अब ये साइड भी लेनी है, ये डायगनल विच इज एट सी फोर, 7C4, 6C4, 5C4, 4C4, and this direction also. चूजिंग फोर स्क्वायर्स सच दैट दे लाई अलॉन्ग द डायगनल लाइन. ये हमारी फेवरेबल एज हो गए, टोटल 64C4 है. या कैलकुलेशन होंगी इसमें, बट डोंट वरी यहाँ पे अभी राइट एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन पूछेंगे, बट चेस बोर्ड वाले जिस तरह से क्वेश्चन आएंगे इस तरह से आपने देखने हैं. देयर आर क्वेश्चन सेलेक्टिंग टू टू स्क्वायर्स ऑन चेस बोर्ड, सेलेक्टिंग थ्री स्क्वायर्स ऑन चेस बोर्ड, फोर स्क्वायर्स ऑन चेस बोर्ड. तो इस तरह से चेस बोर्ड पे ही लॉजिक लगाना पड़ेगा. ये क्वेश्चन आपने कर लिया तो बाकी क्वेश्चन भी आप थोड़ा सोच पाएंगे. नाउ दिस इज इलस्ट्रेशन नंबर 6 इन वीएनसी मॉड्यूल, ऑड्स इन फेवर एंड ऑड्स अगेंस्ट. तो तीन फॉर्मूले हम देखते हैं कि ऑड्स इन फेवरेबल, दैट इज फेवरेबल ओवर अनफेवरेबल, ये फॉर्मूला है राइट. अगर ये ए बाय बी है मान लेते हैं, देन ऑड्स अगेंस्ट, ऑड्स अगेंस्ट दैट इज अनफेवरेबल ओवर फेवरेबल. सो इफ आई से सी बाय डी, एंड देन देर इज अ मेन प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट फॉर्मूला, प्रोबेबिलिटी इवेंट ए राइट. दिस इज फेवरेबल वेस, ये शॉर्ट में लिख लिया, फेवरेबल ओवर पॉसिबल. मोस्टली वी यूज this formula in probability, but in reality we use these formulas, odds in favor, odds against. तो मैं अगर odds in favor given है और probability निकालनी है, तो a numerator में जाएगा और इनका favorable और unfavorable का sum denominator में जाएगा. तो ये जो मेरा answer आ जाएगा, ये आ जाएगा probability of the event, probability आ गई. तो odds in favor से probability आ गई. अगर c by d है, favorable denominator में है, तो d over c plus d आएगा, या कि probability आ गई event की. यहाँ equal to नहीं लगाते sign, ये है राइट. यहाँ पे कुछ लगाते नहीं, कंफ्यूजन ना हो जाए. तो ऑड्स इन फेवर से प्रोबेबिलिटी निकालना, ऑड्स अगेंस्ट से प्रोबेबिलिटी निकालना, ये जरूरत पड़ेगी. ये तीन फॉर्मूले आपको करने राइट. ऑड्स इन फेवर ऑफ एन इवेंट इज 2:1, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ए क्या आ गई 2/3, जो मैंने अभी फॉर्मूला दिया आपको, 2:1 है, ये 2/3 हो गया. ऑड्स इन फेवर ऑफ ए यूनियन बी 3/4 आ गया. वो सेम लॉजिक से हमने न्यूमरेटर ओवर न्यूमरेटर प्लस डिनोमिनेटर ये करा है हमने, और प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए. नाउ विद दिस, नाउ वी हैव चॉइसेस. हमें रेंज निकालनी है प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट बी की. वी हैव पीए, वी हैव प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी, वी हैव टू फाइंड द रेंज ऑफ प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट बी. तो हम यहां से करेंगे, मैक्सिमम वैल्यूज निकालनी है. एक हमें पता होना चाहिए प्रोबेबिलिटी ऑफ ए का अपर बाउंड है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए एंड सेम विद बी is less than equal to probability A union B, and same way probability of B less than equal to probability A union B. Venn diagram पे भी देखेंगे कि जो A और B का union है वो ये part है, A probability A union B, right? और probability of event A is B की बात करनी है, ये है only this. So this has definitely it is less than probability A union B. क्योंकि B के साथ A का भी कोई part जुड़ा हुआ है, B के साथ ये वाला part भी आया हुआ है, देखो जो A से आया है.
So that is that definitely it is less than A union B, because A union B is more, A union B has a contribution from A also, right? So ye mera upper bound aa gaya, A union B is given as 3/4, so probability of B definitely 3/4 se kam hoga, aur 1 se to kam hota hi hai, but it makes sense to say less than 3/4. Though it is less than 1, but it makes sense to say less than 3/4. 3/4 से कम है तो 1 से कम हो गई. अब lower bound निकालना है, उसका typically यही formula use करते हैं, PA plus PB, total probability formula कहते हैं इसको, probability A intersection B equal to probability A union B. यहां से हमारा lower bound आ जाएगा कि मैं probability, ये देखो ये है. अब मुझे इसको maximize करना है, अगर हम देखते हैं इस टर्म को मैक्सिमाइज करना है मुझे बी की मैक्सिमम बी की मिनिमम प्रोबेबिलिटी ऑफ बी. या सो हमें राइट यहां पे क्या करेंगे, इनइक्वालिटी में बनाना है इसको, इक्वेशन है ये. तो अगर मैं ये पार्ट हटा देता हूं, नेगेटिव पार्ट हटा देता हूं, तो इसको मैं ग्रेटर देन इक्वल टू कर रहा हूं, राइट, अज्यूमिंग कि जीरो भी हो सकता है ये. तो प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी ये आ गया, देखो आप इससे लोअर लिमिट आएगा बी पे, लोअर लिमिट आएगी बी पे, इसको मैंने जीरो कर दिया. अगर ए और बी गिवन है तो इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी थी, मिनिमम वैल्यू निकालनी थी बी की, राइट. तो इसको हमने जीरो कर दिया, और जीरो करने से एक नेगेटिव पार्ट को हटाया तो ये बढ़ गया, राइट. नेगेटिव पार्ट को हटाया तो इनइक्वालिटी में कन्वर्ट हो गई, राइट. सो यहाँ से अब पी ए हमें गिवन है, पी यूनियन बी गिवन है, पी बी की लिमिट आ गई. पी ए इज 2/3, 3/4, दिस इज 2/3, दिस इज वी हैव टू फाइंड एंड दिस इज 3/4. सो लोअर बाउंड आ गया पी बी पे 3/4 माइनस 2/3, एलसीएम लेके 12, 9 माइनस 8, 1/12. सो पीबी इज बिटवीन 1/12 एंड 3/4, अकॉर्डिंगली हम चॉइस टेक कर देंगे, राइट. तो ये 1/3, 1/12 एंड 3/4. सो यहाँ पे देखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि टोटल प्रोबेबिलिटी फॉर्मूला से ही लोअर बाउंड निकलेगा यहाँ पे, ए हो या बी हो, इसको इनइक्वालिटी में कन्वर्ट करना आगे के लिए भी ध्यान रखना है, क्वेश्चन में कुछ और भी आ सकता है. और दूसरा हमें ये वाला कॉन्सेप्ट लगाना है लोअर अपर बाउंड के लिए, राइट. दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, इट्स अबाउट थ्री इवेंट्स. तो पहले बस क्विकली मैं समझा देता हूँ थ्री इवेंट्स में, थोड़ा सा हम इसको रिवाइज भी कर लेते हैं, पहले दो इवेंट का रिवाइज कर लेते हैं फिर थ्री इवेंट का, बिकॉज दिस इज यू हैव टू हैव दिस अंडरस्टैंडिंग दैट व्हेन वी टेक कंपाउंड इवेंट्स, two events as compound events, this is the part which is common to A and B. So definition of this part is A intersection B, or probability ke terms mein likhenge probability A intersection B is this part common to this. If I see this part, this is in only A but not in B. So A ho raha hai aur B nahi ho raha, compound event hai, happening of A but not happening of B. Isko only A bhi kehte hain, is event ko only A, because it's part in only B. Same way this event is present only in B, so logically we say A is not happening but B is happening. अगर प्रोबेबिलिटी के टर्म्स में लिखना है तो पी लगा दिया, अदरवाइज डेफिनेशन इसकी ओनली बी है, राइट. देन वी हैव दिस पार्ट आउटसाइड व्हिच इज वी से नीदर एंड नर बी, ए और बी दोनों में ही नहीं है, ए बी इवेंट नहीं हैपन हो रही है, बी भी हैपन नहीं हो रही है, इंटरसेक्शन ऑफ नॉट हैपनिंग ऑफ ए एंड नॉट हैपनिंग ऑफ बी. अगर प्रोबेबिलिटी की बात करनी है तो पी लगा दिया. एंड देन अनदर कंपाउंड इवेंट वी डिफाइन हियर इज कि हम ए यूनियन बी, हमने बात की ए यूनियन बी में ए हो जाए बी हो जाए, इट इज एटलीस्ट वन ऑफ ए और बी है, एटलीस्ट वन, राइट, एटलीस्ट वन ऑफकोर्स ए और बी. तो इसमें ये वाला पार्ट आता है, ए बी हो जाए चलेगा, ये भी आ रहा है, बी भी हो जाए चलेगा, तो ये पूरा इसके अंदर वाला पार्ट कवर होता है, ये वाला जो मैं ऑरेंज शेडिंग से कर रहा हूँ ये है. और इसके साथ ही हमारा टोटल प्रॉबिलिटी फॉर्मूला भी बनता है, पी ए प्लस पी बी माइनस पी ए इंटरसेक्शन बी, राइट. एंड देन अदर कंपाउंड इवेंट विल डिफाइंड इज प्रॉबिलिटी एग्जैक्टली वन, कि एक बारी में एक ही इवेंट हो रही है, तो एग्जैक्टली वन में या तो ओनली ए होगा या ओनली बी होगा, ए होगा बी नहीं होगा, बी होगा ए नहीं होगा. सो हमने इसको एग्जैक्टली वन कर दिया है, राइट. एंड देन इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, ये ओनली ए है खाली, तो ए में से माइनस कर दिया ए इंटरसेक्शन बी, तो ओनली ए हो गया, और बी में से माइनस कर दिया जो बी का कॉमन पार्ट ए के साथ था. तो ये फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, बट दिस इज कॉमन दैट पी ए प्लस पी बी माइनस टू टाइम्स प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी. सो दिस वाज कंपाउंड इवेंट्स विद रिस्पेक्ट टू टू इवेंट्स. देन वी हैव कंपाउंड इवेंट्स विद रिस्पेक्ट टू थ्री इवेंट्स ए बी एंड सी. ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाता है कंपेरेटिवली, राइट, क्योंकि तीन इवेंट जुड़ गई हैं, लेकिन तब भी आप इतना मुश्किल नहीं है, क्वेश्चन कर सकते हैं. इसमें यही हमें काम करना है. तो ये तीनों का जो कॉमन पार्ट है वो है प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी, ऑल थ्री इवेंट्स हैपन टुगेदर इज रिप्रेजेंटेड बाय दिस पार्ट. इफ आई चूज दिस पार्ट
तो ये है एग्जैक्टली टू, ए और बी हैपन हो रहे हैं यहाँ पे, देखो शेडिंग से बच चल रहा है, कॉमन टू ए एंड बी ए शेडिंग, लेकिन सी से बाहर है, ये कॉमन टू ए एंड सी है लेकिन बी से बाहर है, कॉमन टू बी एंड सी है लेकिन ए से बाहर है, तो इन तीनों को मिलाएं प्रोबेबिलिटी एग्जैक्टली टू हो जाता है, एग्जैक्टली टू। इसमें ए ए ऐसे लिखा आपने, ए एंड बी हैपनिंग बट नॉट सी, प्रॉबिलिटी बी एंड सी हैपनिंग बट नॉट ए, प्रॉबिलिटी ए एंड सी हैपनिंग बट नॉट बी, दैट्स हाउ वी लॉजिकली राइट दिस। इसको हम ऐसे भी लिखते हैं, काम आता है क्वेश्चन में है, यहाँ पे काम आएगा करेंगे, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है वो। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी लिया मैंने, प्रॉबिलिटी बी इंटरसेक्शन सी लिया, प्रॉबिलिटी सी इंटरसेक्शन ए लिया, लेकिन इसमें लेने से मैंने एरिया ज्यादा ले लिया, रीजन ज्यादा ले लिया, ए इंटरसेक्शन बी में ये पार्ट भी आ गया, देखो ये पार्ट आया इसके अंदर, ये वाला पार्ट देखो आप, ये पार्ट इंट्रोड्यूस हुआ, ये ए इंटरसेक्शन सी में भी आ रहा है और ये बी इंटरसेक्शन सी में भी आ रहा है, कॉमन पार्ट ऑफ ऑल थ्री, बट हमें लेना नहीं था, हम एग्जैक्टली टू इवेंट की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ये कॉमन पार्ट तीन जगह आ गया, इसमें भी आया कॉमन, कॉमन ऑफ ए बी सी, यहाँ भी आया, यहाँ भी आया, बट वी वर नॉट सपोज टू काउंट दिस पार्ट, कॉमन पार्ट ऑफ ऑल थ्री, सो वी सबट्रैक्ट दिस पार्ट, सबट्रैक्ट दिस पार्ट, सो दिस वे ऑफ राइटिंग एग्जैक्टली टू, एंड सेम वे एटलीस्ट टू करना है ऐसे हमें, एटलीस्ट टू में अगर मैं ये डेफिनेशन पिक करके यहाँ लिख रहा हूँ, ये सेम कर लिया, साथ में एक और ऐड करूंगा, तीनों साथ में हो जाएं, यही अगर एटलीस्ट टू विल यूज दिस इन वन ऑफ द क्वेश्चंस, एटलीस्ट टू मुझे इस फॉर्म में लिखना है इन टर्म्स ऑफ प्रोबेबिलिटीज ऑफ इंटरसेक्शन एज इट इज, यही आएगा, ए इंटरसेक्शन बी, बी इंटरसेक्शन सी, सी इंटरसेक्शन ए, ये एग्जैक्टली टू तक था हमारा, और साथ में ये था, इसमें मैं ऐड कर रहा हूँ ऑल थ्री साथ में, ये ऐड कर रहा हूँ इसमें, ये ऐड करना है, तो ये माइनस थ्री की जगह माइनस टू हो जाएगा, ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी, ये हो जाएगा, राइट। सो विल डू अ क्वेश्चन ऑन दिस सेम वे, प्रॉबिलिटी ए यूनियन बी यूनियन सी, टोटल प्रॉबिलिटी फॉर्मूला है थ्री इवेंट्स का भी, इसको ऐसे याद करते हैं, सिग्मा ऑफ प्रॉबिलिटी ए मीन्स पी ए प्लस पी बी प्लस पी सी माइनस यू नो समिशन प्रॉबिलिटी इंटरसेक्शन इवेंट ऑफ द टू, प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी, सिग्मा का मतलब है यहाँ पे छह इवेंट आएंगी, प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी, प्रॉबिलिटी बी इंटरसेक्शन सी, प्रॉबिलिटी सी इंटरसेक्शन, सॉरी तीन आएंगी क्योंकि तीन इवेंट की बात हो रही है, छह बात ही नहीं, चार इवेंट हो, ये आ गया, प्लस साथ में हमें करना है प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी, तो ये टोटल प्रॉबर्टी फॉर्मूला, ये तीन टर्म को मैंने कंबाइन करके लिखा है, इसको मैंने तीन टर्म को कंबाइन करके लिखा है, दिस टोटल प्रॉबर्टी फॉर्मूला, एंड देन वी हैव प्रॉबर्टी नन ए बी सी, ना तो ए इवेंट हैपन हो रही है, ना बी हो रही है, ना सी हो रही है, विच इज अ कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट ऑफ, कि एटलीस्ट एक ना एक तो हो रही है, एटलीस्ट वन ऑफ ए बी सी, तो दिस इज टिपिकल फॉर्मूला वी यूज, नन इज यू नो वन माइनस प्रॉबर्टी ए यूनियन बी यूनियन सी, सो समथिंग अबाउट थ्री कंपाउंड इवेंट्स, लेट्स सी दिस क्वेश्चन, राइट, एंड द अप्रोच यू फॉलो टू दिस क्वेश्चन इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट, अगर वो सीख लिया आपने तो कोई सिमिलर क्वेश्चन आएगा तो आप कर सकते हैं। अब ये इनइक्वालिटी बतानी है, प्रॉबिलिटी एग्जैक्टली टू ऑफ ए बी सी, तो हो सकता है कुछ लोग ओरली चेक कर लें ये करेक्ट है फॉल्स है, बट अप्रोच हम इस तरह से करते हैं इसको, देखो आप, तो मैंने क्या किया, सब जो एलिमेंट्स हैं इस वेन डायग्राम में, तो मैंने सबको मार्क कर दिया, इसको मैंने वन से, इसको टू से, रीजन को मार्क किया है, थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एंड एट, सर हर रीजन को मार्क कर दिया, रिप्रेजेंटिंग नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन दैट रीजन, सो वन इज रिप्रेजेंटिंग नंबर ऑफ एलिमेंट इन रीजन, टू इज नंबर ऑफ एलिमेंट इन रीजन टू विच इज ओनली ए, राइट, दिस इज ओनली बी, वन इज रिप्रेजेंटिंग ओनली बी, थ्री इज रिप्रेजेंटिंग ओनली सी, क्योंकि सी में अगर कोई थ्री में है तो ओनली सी के अंदर है, ना तो ए में है ना बी में है, जो सेवन है वो ऑल थ्री है, जो फोर है वो ए और बी बट नॉट सी, इस तरह से सारे रीजन को मैंने मार्क कर दिया, अब ये कह रहा हूँ प्रॉबिलिटी एग्जैक्टली टू ऑफ ए बी सी अकर, एग्जैक्टली टू में कौन से रीजन हो रहे हैं, फोर, सर्कल भी लगा सकते हो, नोट मत भी लगाओ, टाइम बचाना है, तो फोर एग्जैक्टली टू में क्या क्या काउंट हो रहे हैं, फोर प्लस फाइव प्लस सिक्स है, इन रीजन के एलिमेंट्स काउंट हो रहे हैं, राइट, फोर एलिमेंट्स कह दो, प्रॉबिलिटी कह दो, एक ही मतलब है, फोर फाइव, फोर प्लस फाइव प्लस सिक्स है प्रॉबिलिटी, प्रॉबिलिटी ऑफ फोर प्लस फाइव प्लस सिक्स, क्योंकि डिनोमिनेटर सबका सेम ही होगा, ऑल एलिमेंट्स इन सैंपल स्पेस, तो प्रॉबिलिटी बोलो, नंबर ऑफ एलिमेंट बोलो, एक ही मतलब है, फोर प्लस फाइव प्लस सिक्स एग्जैक्टली टू है, और ए यूनियन ये क्या है हमारा, ए और बी के अंदर फोर प्लस सेवन है, ये अभी चेक करना है, ये फोर प्लस सेवन है ए इंटरसेक्शन बी, ए और बी का कॉमन पार्ट, ये देखो फोर प्लस सेवन है, यहाँ पे फाइव प्लस सेवन है और यहाँ पे सिक्स प्लस सेवन है, अब ये कंपेयर करना है, एकदम दिख गया ये फोर प्लस फाइव प्लस सिक्स है, ये फोर प्लस फाइव प्लस सिक्स साथ में थ्री टाइम सेवन भी है, तो ये तो ऑफ कोर्स ज्यादा है ये वाला, तो करेक्ट हो गया, राइट, तो मैं एलिमेंट्स के फॉर्म में इस तरह से देख लिया, एकदम पता चल जाता है प्रॉबिलिटी ए यूनियन बी यूनियन सी, राइट, और पता है ओरली दिख रहा है, लेकिन अगर एलिमेंट्स के फॉर्म में देखेंगे थोड़ा लेंदी आएगा, ए यूनियन बी यूनियन सी बहुत कुछ है इसमें, वन टू सेवन है,
1 to 7 लिख दिया मैंने, देखो सारा 8 के अलावा सब कुछ है इसके अंदर। और वही अगर आप राइट हैंड साइड देखेंगे, पीए कितना है, पीए है 2 + 4 + 7 + 8, ये पीए है, सबको ऐड कर दिए ए में जो जो सेक्शन आ रहे हैं। फिर ऐसे मैंने बी में सेक्शन ऐड कर दिए 4 + 7 + 1 + 6, और सी में ऐड कर दिए 5 + 7 + 6 + 3। तो देखते समझ आ रहा है राइट साइड तो क्लियरली बहुत ज्यादा है लेफ्ट से, राइट साइड ज्यादा है, 1 to 7 ही ऐड हुआ है इसमें, तो 1 to 7 के बाद भी बहुत कुछ आया, 7 3 टाइम्स आ गए हैं, राइट। तो ये ऑब्वियसली करेक्ट हो गया, ये भी प्रोबेबिलिटी एग्जैक्टली वन ऑफ ए बी सी अकर्स, एग्जैक्टली वन में मैं शेड करके दिखाऊं तो ये है दिस प्लस दिस प्लस दिस, यहाँ पे ओनली ए ओनली बी ओनली सी एग्जैक्टली वन है, 1 + 2 + 3 है एग्जैक्टली वन, यहाँ से उठा लिया मैंने कि खाली ए हो मतलब 2 हो गया, ये खाली बी हो मतलब 1 हो गया, खाली सी हो मतलब 3 हो गया। ये कह रहा है इससे लेस देन इक्वल टू किससे, ये अगर हम ध्यान से देखेंगे तो इसमें सिर्फ एक एलिमेंट ऐड करना है, प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी, ये तो यूनियन बन जाता है पूरा, प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी यूनियन सी बन गया, इसे माइनस भी करना है। तो वेन डायग्राम पे देख लो कि सेंस भी नहीं ऐसे लिखने की, इसमें इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड है, सारा एरिया लेके मुझे प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी सी, बस मुझे इस पार्ट को हटाना है, इसको हटाना है, ये देखो इसको हटाना है, तो ये तो बहुत ज्यादा है ओनली ए ओनली बी ओनली सी से। अगर ब्लू शेडिंग यहाँ पे देखो और मैं उसके साथ पैरेलली मैं आपकी पिंक शेडिंग करूं जो ए इंटरसेक्शन एग्जैक्टली वन है, वो तो पिंक शेडिंग कहीं कम है ब्लू शेडिंग से, तो उसको ऐसे ही पता चल रहा है, लिखेंगे तो बहुत बड़ा टर्म आएगा यहाँ। इफ यू सी डी पार्ट, ए एंड ए इंटरसेक्शन एटलीस्ट वन ऑफ ए बी सी अकर, ए इंटरसेक्शन एटलीस्ट वन ऑफ ए बी सी अकर, तो अलग डायग्राम बनाना पड़ेगा इसमें, तो थोड़ा सा ये हो गया, इसी को क्लीन कर देते हैं, दोबारा कर लेते हैं इसको। तो ये वाला थोड़ा सा बेट लास्ट वाला थोड़ा इंटरेस्टिंग है, उसमें ये बहुत क्लोज हैं तो देखना जरूरी होगा, इसमें एरियाज क्लोज हैं 1 2 3 4 5 6 7 एंड आउटसाइड इज 8। हम कह रहे हैं ए ए का इंटरसेक्शन लेना है किससे, एटलीस्ट वन ऑफ ए बी, एटलीस्ट वन ऑफ बी एंड सी, एटलीस्ट वन ऑफ बी एंड सी, बी यूनियन सी से, बी यूनियन सी एटलीस्ट वन ऑफ बी यूनियन सी, तो ये बी यूनियन सी हो गया मेरा, ये पिंक से देखो बी यूनियन सी, और ए के साथ इंटरसेक्शन लेना है तो क्या आया 4 + 5 + 7, राइट लेस देन इक्वल टू ए से इंटरसेक्शन लेना है, देखो पिंक शेडिंग का ए से इंटरसेक्शन लेना है, ए में ए के अंदर क्या आ रहा है पिंक शेडिंग का पार्ट 4 + 5 + 7 आ रहा है, लेस देन इक्वल टू प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी प्लस ए इंटरसेक्शन सी, ए इंटरसेक्शन बी में आ रहा है 4 + 7 और बी इंटरसेक्शन सी ए इंटरसेक्शन सी में आ रहा है, ये ए इंटरसेक्शन सी में आ रहा है यहां से आपका, ये देखो आप 5 + 7, सो क्लियरली देखो क्लोज से लेकिन क्लियरली राइट हैंड साइड ज्यादा है लेफ्ट से, क्योंकि 7 2 times आ रहा राइट पे और लेफ्ट साइड पे 7 एक ही बार आ रहा है। अब देख के भी पता चलता है, शेडिंग से भी पता चलता है, एक मैथमेटिकली इस तरह से एलिमेंट नंबर डाल के ही पता चलता है, तो कोई मेथड यूज कर सकते हैं, क्लास में मैंने बताया था ये, क्या बाय इंस्पेक्शन देख सकते हैं, दिख रहा है कि ये जो एरिया है वर्सेस दिस एरिया एंड दिस एरिया दो बार ऐड करके ज्यादा आ रहा है, बाय इंस्पेक्शन देख लिया, शेडिंग करके देख लिया आपने, बट मैथमेटिकल मेथड विल ऑलवेज वर्क, कि आपने हर रीजन को एक नंबर दे दिया और रीजन के साथ कंपेयर कर रहे हैं, राइट। तो दिस इज कि हमने चारों चॉइसेस करेक्टली चेक इसमें दिखा है हमने, तो सिमिलर क्वेश्चन था बट आई विल नॉट, एक मिनट देखता हूँ अगर मुझे मिला विद इन लाइक फ्यू सेकेंड्स देन आई विल डू इट। We'll see this question. बिल्कुल जो भी कौन सा पढ़ा उसी के सबसे था, probability that a student passes in mathematics, physics and chemistry is M, P and C. ये probabilities given है कि student pass होगा math में, probabilities M, physics P, chemistry C, respectively. On these subjects, a student has a 75% chance of passing in at least one. Right? तो वो भी है इसमें, ये तो repeat हो गया part. कि एटलीस्ट वन में 50% चांस है, प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी यूनियन सी में 75% चांस है, तो 3/4 प्रोबेबिलिटी हो गई, राइट। 75% इज 3/4, 75/100 3/4, कि एटलीस्ट वन में पास होगा, 50% चांस ऑफ पासिंग इन एटलीस्ट टू, राइट।
in at least two. Half है, 40% चांस ऑफ पासिंग इन एग्जैक्टली टू सब्जेक्ट, एग्जैक्टली टू, 40% चांस है, 4/10, 2/5, राइट? ये प्रॉबिलिटीज गिवन है। अब यहां से देखना क्वेश्चन थोड़ा सा, ये अब करना क्या हमें, अब चॉइसेस बतानी है, क्या है सारी चॉइसेस निकालनी है, तो सारी पीसी पी प्लस एम प्लस सी के बारे में बात करनी है और साथ में पीएमसी के बारे में बात करनी है। तो ये आ गया प्रोबेबिलिटी ऑफ ए, सारे फॉर्मुलेज लिखने हैं जो भी मैंने आपको लिख के दिखाए थे, प्रोबेबिलिटी ऑफ सी, टोटल प्रोबेबिलिटी फॉर्मूला, प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी माइनस प्रोबेबिलिटी बी इंटरसेक्शन सी माइनस प्रोबेबिलिटी सी इंटरसेक्शन ए प्लस प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी इक्वल टू 3/4, राइट? तो इसको तो हम, इसको तो मैं कह सकता हूँ एम प्लस पी प्लस सी है, ये इसी की वैल्यू निकालनी है, तो यहां से मुझे ये सब कहीं से निकालना पड़ेगा मेरे को, राइट? ये चीज इक्वल टू 3/4, यहां से आइडिया लग रहा है कि ये इवेंट निकालनी पड़ेगी, ये प्रॉबर्टी निकालनी पड़ेगी, तभी पी प्लस एम प्लस सी की वैल्यू आएगी। और ये एटलीस्ट टू है, एटलीस्ट टू को मैंने लिखा था पिछले, ए इंटरसेक्शन बी प्लस बी इंटरसेक्शन सी प्लस सी इंटरसेक्शन ए माइनस टू टाइम्स प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी, ये पिछले क्वेश्चन में कराया था, इक्वल टू हाफ है। और एग्जैक्टली टू भी ऑलमोस्ट सेम था, एग्जैक्टली टू में क्या, बस इतना ही कम होगा कि ऑल थ्री को कम कर दो, जो ऑल थ्री इवेंट है उसको कम कर दो एक से, तो ये -3 टाइम्स आ जाता है। ऑफ कोर्स दोनों को सबट्रैक्ट करेंगे अगले स्टेप में, राइट? इसमें से ये माइनस कर दिया तो ये सारा पार्ट कैंसिल हो गया, कि माइनस किया कैंसिल कैंसिल कैंसिल, और ये आ गया प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी इंटरसेक्शन सी, जो कि म्यूचुअली मान रहे तीनों इवेंट इंडिपेंडेंट है, क्वेश्चन में जिस तरह से लिखा इंडिपेंडेंट है, तो ये होगा प्रोबेबिलिटी ऑफ ए इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ बी इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ सी, और वो आ गया आपका माइनस करके हाफ -2/5, एलसीएम लिया 10 से 5 -4, 1/10 आ गया, तो पीसीएम तो 1/10 आ गया आपका, ये पी है, ये एम पी सी है, 1/10, एक चॉइस हमारी मैच कर गई ये वाली। अब मैं इसको मैं क्या करूंगा, यहां से मैं पीसीएम की वैल्यू, यहां से देखो आप, यहां पे मैंने ये चीज लेके आनी है, ये इसकी माइनस कॉमन कर लें तो इसकी वैल्यू लेनी है मुझे, अब फिनिश कर लोगे, माइनस इसकी वैल्यू चाहिए, माइनस कॉमन ले लिया, इसकी वैल्यू यहां से आ गई, इसके दो पार्ट कर दिए आपने, दो पार्ट कर दिए, इसकी वैल्यू आ गई, क्योंकि इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं, ये पद निकाल लिया हमने 1/10 है, इसको 1/10 यहां ले जाता हूँ, हाफ प्लस 1/10 आ गया, तो एम प्लस पी प्लस सी माइनस हाफ प्लस 1/10, राइट? इसको मैं रिप्लेस कर दिया, राइट? इक्वल टू 3/4, कैलकुलेट कर लेना, ये एम प्लस पी प्लस एम प्लस पी प्लस सी आ गया, राइट? ये आ गया, मैंने कैलकुलेट कर लिया। तो तीन क्वेश्चन इंटरेस्टिंग था, थोड़ा लेंदी था, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, एटलीस्ट वन की एक्सप्रेशन लिखा मैंने, राइट? मैंने एटलीस्ट टू का एक्सप्रेशन लिखा है जो पिछले भी दिखाया था आपको, और मैंने एग्जैक्टली टू का एक्सप्रेशन लिखा है, इन दोनों को माइनस करके, ऑफ कोर्स एटलीस्ट टू और एग्जैक्टली टू में क्या फर्क है, सिर्फ ऑल थ्री का फर्क है, माइनस के ऑल थ्री की प्रॉबिलिटी आ गई, और ऑल थ्री की प्रॉबिलिटी यहाँ प्लग इन करके मैंने एक्सप्रेशन निकाल लिया जो मुझे यहाँ चाहिए, और उससे ये आ गया पी प्लस एम प्लस सी आ गया। तो कंपाउंड इवेंट इन्वॉल्विंग थ्री इवेंट्स के दोनों क्वेश्चन थे, राइट? टू कार्ड्स आर ड्रॉन फ्रॉम अ पैक ऑफ 52 कार्ड्स, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट इधर बोथ आर रेड और बोथ आर किंग। अब और आगे ध्यान रखना है इसमें, अगर आप में लॉजिक इसमें और मिस करेंगे तो बड़ा मुश्किल लगेगा क्वेश्चन। ये इधर बोथ आर रेड, मैंने इवेंट ए ले लिया, और बोथ आर किंग को इवेंट बी ले लिया, तो प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी निकालना है, सॉरी प्रॉबिलिटी ए यूनियन बी निकालना है, और है, तो यहाँ पे अगर आप लॉजिक से करने की कोशिश करेंगे कंफ्यूज हो जाएंगे, किंग है और यू नो रेड है किंग है, ऐसे मत करो, सिंपली इसको कंपाउंड इवेंट से करना है, कि हमारे पास बोथ एक इवेंट है जो कह रही है बोथ रेड है, बाद में देखते हैं क्या इवेंट है, और है बीच में, और दूसरी इवेंट है, और मतलब यूनियन ए, और फॉर्मूला लगाएंगे टोटल प्रॉबिलिटी फॉर्मूला, प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन प्रॉबिलिटी ऑफ ए प्लस प्रॉबिलिटी ऑफ पी माइनस प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी। अब हम क्वेश्चन करेंगे तो अब ज्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, ए की प्रॉबिलिटी लिखनी है दैट दो कार्ड निकाले हैं, कार्ड्स आर ड्रॉन, कुछ नहीं लिखा है तो हम साइमल्टेनियसली मानते हैं हमेशा, प्रोबेबिलिटी दैट इधर बोथ आर रेड, बोथ रेड है मतलब 26 रेड कार्ड्स हैं, दो रेड कार्ड चूज कर लिए फ्रॉम टोटल 52 कार्ड में से, दो दो कार्ड चूज किए हैं, बोथ है। फिर प्रोबेबिलिटी ऑफ बी लिखना है, बस सिर्फ बी फोकस हमारा,
बोथ आर किंग, चार किंग होते हैं, दो किंग ले लिया हमने 52c2। फिर माइनस करना है कि दोनों काम होने चाहिए, तो दोनों रेड भी होने चाहिए, दोनों किंग भी होने चाहिए, तो रेड किंग तो दो हैं, राइट, किंग ऑफ हार्ट एंड किंग ऑफ डायमंड, दो किंग हैं, तो वन वे हो गया, 2c2 हो गया डिवाइड बाई 52c2। तो ये हमारा टोटल प्रोबेबिलिटी फॉर्मूला सोचा तो बिल्कुल क्लियर थिंकिंग थी, पहला निकालना है दो रेड कार्ड, फिर निकालना है दो किंग कार्ड, और फिर दोनों का काम करना है, रेड कार्ड भी और किंग कार्ड भी माइनस करना है वो, राइट। सो ऐसे ये दिस काउंटिंग दिस काउंटिंग मत करना, और है तो ए यूनियन बी फॉर्मूला, टोटल प्रोबेबिलिटी फॉर्मूला, इट्स ऑलवेज स्ट्रेट फॉरवर्ड, गलती मिस्टेक नहीं होगी इसमें। नाउ 12 बॉल्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग 3 बॉक्सेस, थोड़ा परमुटेशन वाला इसमें लगता है लॉजिक आएंगे, परमुटेशन यूज होगा, अब तो कोई ज्यादा परमुटेशन यूज नहीं हुआ था पिछले 3-4 क्वेश्चन में, सो इन प्रोबेबिलिटी वी यूज परमुटेशन कॉम्बिनेशन फॉर्मूलाज, एंड दिस इज नॉट द बेसिक चीजें करते हैं, बाकी परमुटेशन के क्वेश्चन को भी प्रोबेबिलिटी में कन्वर्ट कर सकते हो आप। तो ये वो वाला क्वेश्चन है जो परमुटेशन है क्वेश्चन था उसको प्रोबेबिलिटी कर दिए, 12 बॉल्स आर डिस्ट्रीब्यूटेड अमंग 3 बॉक्सेस है, राइट, 3 बॉक्सेस में डिस्ट्रीब्यूट करना है, प्रोबेबिलिटी दैट फर्स्ट थ्री द फर्स्ट बॉक्स कंटेन्स 3 बॉल्स, इसमें जो बॉक्स 1 है इसके चांसेस क्या है कि इसमें 3 बॉल है, और बाकी बॉल दोनों में कितनी कितनी हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन पहले बॉक्स में 3 बॉल जाएंगे इसके चांसेस क्या है। तो पहले हम डिनोमिनेटर पे फोकस करते हैं इसमें, हमेशा इस तरह के क्वेश्चन में कि हमें पूरा सैंपल स्पेस क्या है, कि बॉल्स को कितनी बॉल्स हैं हमारी, 12 बॉल्स हैं, उनको डिस्ट्रीब्यूट करना है 3 बॉक्सेस में, इन हाउ मेनी पॉसिबल वेज वी कैन डू, नो कंस्ट्रेंट, नथिंग, जस्ट डिस्ट्रीब्यूट इन 3 बॉक्सेस। तो हम जो 12 चल रहा है, तो हम ये जो लास्ट क्लास यस्टरडे भी देख रहा था हमने, पहली बॉल है, हम इस पे कितने ऑप्शन है, इसके पास 3 ऑप्शन है, दिस बॉल कैन गो इनटू बॉक्स 1, दिस बॉल कैन गो इनटू बॉक्स 2, दिस बॉल कैन गो इनटू बॉक्स 3, या सीधा आप आर टू द पावर एन का फॉर्मूला भी बताया था मैंने, ये कर लो आप कि ये ग्रुप्स हैं, ये ऑब्जेक्ट्स हैं, इन हाउ मेनी वेज यू कैन डिस्ट्रीब्यूट देम विदाउट एनी कंडीशन, एंड ऑफ कोर्स ऑब्जेक्ट्स आर डिफरेंट, ऑब्जेक्ट्स बॉल्स आर डिफरेंट, लिखा हुआ है, लिखा होना चाहिए था, इसमें लिखा नहीं है 12 बॉल्स, राइट, सो नई गिवन है तो डिफरेंट ही मांगते हैं, अगर लिखा होता है आइडेंटिकल है तो आइडेंटिकल वाला क्वेश्चन नहीं है, बिल्कुल चेंज हो जाएगा क्वेश्चन, ये चेंज नहीं होगा, सॉरी, अगर आइडेंटिकल बॉल है तो इसमें भी तब भी हम यही करते हैं प्रोबेबिलिटी, इफ ऑब्जेक्ट्स आर आइडेंटिकल, ऑब्जेक्ट्स आर डिफरेंट, वी अज्यूम दे आर डिफरेंट बिकॉज ऑफ द एक्सियम थ्योरम, सो यू डोंट हैव टाइम टू गो इनटू दैट, बट रिमेंबर दैट इन प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन, वेदर द ऑब्जेक्ट्स आर डिफरेंट और ऑब्जेक्ट्स आर आइडेंटिकल, वी ऑलवेज अज्यूम देम डिफरेंट, याद रखना, वी ऑलवेज अज्यूम देम डिफरेंट, तो डिफरेंट बॉल ही होंगी। तो यहाँ पे ये भी कर सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, हर बॉल के पास 3 ऑप्शन है, दिस बॉल कैन गो इनटू बॉक्स 1, दिस कैन गो और बॉक्स 2 और बॉक्स 3, और जब सेकंड बॉल पे आते हैं इसके पास भी 3 ऑप्शन है, क्योंकि सारी बॉल एक बॉक्स में भी जा सकती हैं, लिखा भी होता है एग्जाम में कि वन बॉल कैन अ बॉक्स कैन अकोमोडेट एनी नंबर ऑफ बॉल्स, तो सब पे 3-3 ऑप्शन है, डिनोमिनेटर इज 3 to the power 12, ये आ गया। फिर हमने कंडीशन ये है कि 3 बॉल जो है फर्स्ट बॉक्स कंटेन 3 बॉल, कौन सी 3 बॉल, कोई भी 3 हो सकती है, सिलेक्ट कर ली 3 बॉल, उसको प्लेस कर दिया, 3 को उठा के डब्बे में डाल दिया, अब हमारे पास 9 बॉल बची हैं और उन पे कोई कंस्ट्रेंट नहीं है, बाकी बचे हुए 2 बॉक्स में 9 बॉल जाएंगी, तो इसके पास 2 ऑप्शन रह गई हैं, जो बाकी रिमेनिंग 9 बॉल्स हैं उन पे 2-2 ऑप्शन बची हैं, तो बॉक्स 2 में जा सकती है, बॉक्स 3 में जा सकती है, 2 ऑप्शन है, बॉक्स 1 की कोई ऑप्शन नहीं है, अब बॉक्स 1 की 3 बॉल हमने ऑलरेडी प्लेस कर दी है सेलेक्ट करके, तो सब पे 2-2 ऑप्शन रह गई हैं, सो 2 9 टाइम्स आएगा, 2 to the power 9 आ गया, तो ये हमारी प्रॉबिलिटी आ गई, राइट। तो हमने मेनली परमुटेशन वाला क्वेश्चन ही ज्यादा यूज किया है, कि डिनोमिनेटर में था कि 3 to the power 12 बिकॉज हर बॉल के पास 3 ऑप्शन है, कहीं भी जा सकती है, 3 to the power 12, 3 3 3 12 टाइम 3 to the power 12, न्यूमरेटर में 3 बॉल सेलेक्ट करके हमने फर्स्ट बॉक्स में डाल दी बिकॉज दैट्स अ इवेंट हुज प्रोबेबिलिटी वी आर सपोज टू फाइंड, और रिमेनिंग हर बॉल पर 2 ही ऑप्शन बची हैं इस बार, क्योंकि बॉक्स 1 में अलाउड नहीं है जाना, सो सेकंड थर्ड में जा सकती है, राइट। थोड़ा क्वेश्चन और कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, ये वाला थोड़ा और इन्वॉल्विंग हो जाएगा, कॉम्प्लेक्स नहीं बोलूंगा, जब यहाँ पे आ जाए कि नो बॉक्स कैन रिमेन एम्प्टी, बॉक्स में बॉल तो होनी चाहिए, तो फिर नंबर कम करना पड़ेगा, 12 से बहुत ज्यादा होगा, 4 या 5 करना होगा, 3 4 5 में से करना होगा, बट कंडीशन हो गई कि डिवाइड करो, बॉक्स को एम्प्टी नहीं रहना चाहिए, तो हम फिर ये नहीं करेंगे 3 3 वाला नहीं करेंगे, फिर हम ये करेंगे एटलीस्ट, जो हमने लास्ट टाइम देखा था कि डिवीजन ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिफरेंट ऑब्जेक्ट सच दैट नो ऑब्जेक्ट नो ग्रुप इज एम्प्टी, एटलीस्ट वन ग्रुप शुड गेट आर, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे फिर हम, R to the power n, RC1, R minus 1 to the power n, plus RC2, R minus 2 to the power n, ये formula लगाएंगे, both numerator में और denominator में, but after meeting the condition that box 1 should have 3 balls. See, 2n boys are randomly divided into 2 subgroups, divide करना, permutation का divide वाला concept use होगा, कल हमने थोड़ा पढ़ा था ये, 2n boys randomly divided into 2 subgroups, लेकिन easy होगा ये, containing n
एन ईच, टू एन बॉयज को दो सब ग्रुप में डिवाइड करना है, ईच में एन जाएंगे. ये हमारी इवेंट है, सॉरी ये हमारा एक्सपेरिमेंट है कि ये करो आप, टू एन बॉयज को डिवाइड कर दो टू सब ग्रुप्स में इक्वली एन एन. तो पहले डिनोमेटर देख लेते हैं कितने वेज में कर सकते हैं हम. तो ये आप कर लो टू एन सी एन मल्टीप्लाई विद एन सी एन, एक तरीका ये है. लेकिन हमने जो पढ़ा था वो ऐसे कि ऐसे भी कर सकते हो कि जैसे प्लेइंग कार्ड्स का एग्जांपल लिया था मैंने, 52 प्लेइंग कार्ड्स हैं, फोर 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 पार्ट्स में डिवाइड करना है. तो यहाँ पे टू सब ग्रुप में डिवाइड करना है तो ये आएगा 2n फैक्टोरियल डिवाइड बाय n फैक्टोरियल का स्क्वायर, और साथ में 1 बाय 2 फैक्टोरियल भी आएगा. ये बहुत लंबी स्टोरी है, अभी नहीं बात कर सकते हैं, राइट. लेकिन रेशियो है, कैंसिल हो जाएगा, फर्क नहीं पड़ता. इन हाउ मेनी वेज यू कैन डिवाइड 2n बॉयज इनटू टू सब ग्रुप्स, ये करेक्ट आंसर है. 2n फैक्टोरियल डिवाइड बाय n फैक्टोरियल का स्क्वायर, 1 बाय 2 फैक्टोरियल बताया था मैंने, क्योंकि सब ग्रुप है, कोई कोई ऐसा नहीं है कि हमने इनकी आइडेंटिटीज नहीं है, ये हमें डिवाइड करना है दो सब ग्रुप में, तो ये टू फैक्टोरियल से डिवाइड करना पड़ता है. डिवीजन है, डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, डिवीजन है इस बार, तो सब ग्रुप में डिवाइड करना है, कल भी मैंने समझाया था. अब न्यूमरेटर में आते हैं, प्रोबेबिलिटी दैट द टू टॉलेस्ट बॉयज आर इन डिफरेंट ग्रुप्स, टू टॉलेस्ट बॉयज आर इन डिफरेंट ग्रुप, दो बड़े जो सबसे टॉलेस्ट है और सेकंड टॉलेस्ट है वो डिफरेंट ग्रुप में होने चाहिए. तो दो केस बनेंगे, टॉलेस्ट और सेकंड टॉलेस्ट यहाँ चला गया, टी वन टी टू या टी टू टी वन भी आ सकता है. तो टू सी वन लेके हमने सेलेक्ट कर लिया और उसको हमने फर्स्ट ग्रुप में डाल दिया, दूसरे वाले को दूसरे ग्रुप में. टू वेज हो गया, टू सी वन नहीं करना, टू कर दो. दो केस हो सकते हैं, टॉलेस्ट इन सब ग्रुप वन एंड सेकंड टॉलेस्ट इन सब ग्रुप टू, और सेकंड टॉलेस्ट इन ग्रुप टू एंड सेकंड टॉलेस्ट इन सब ग्रुप वन. और ये आपने टू सी वन सेलेक्ट कर लिया जो टॉलेस्ट सब ग्रुप वन में जाएगा, और दूसरा वाला फिर ग्रुप सब ग्रुप टू में जाएगा. ये तरीका है, दो जो हमारे टॉलेस्ट सेकंड टॉलेस्ट थे उनमें सेलेक्ट करके उसको सब ग्रुप वन में रख दिया और दूसरे वाले को सब ग्रुप टू में रख दिया. कैसे भी करें ये है. अब जो बच गए हैं उनको हमने फिर डिवाइड करना है, इक्वली डिवाइड करना है. कंस्ट्रेंट मीट हो गई है, इक्वली डिवाइड करना है. तो 2n माइनस 2 टोटल ऑब्जेक्ट है, फैक्टोरियल डिवाइड बाय इक्वली डिवाइड करना है n माइनस 1 फैक्टोरियल माइनस 1 बाय 2 फैक्टोरियल. ये आएगा बिल्कुल जो हमने कल पढ़ा था उससे, डिवीजन ऑफ इक्वली डिवीजन, ये हमने पढ़ा था. लेकिन अब क्या है कि इस बार इतना फर्क नहीं पड़ता, ये कैंसिल हो जाता है, आंसर में इतना फर्क नहीं पड़ा है, राइट. ये कैंसिल हो गया तो आपका आंसर सही आ जाएगा, इससे कर लेना आंसर ए. आई थिंक इसमें ए आएगा शायद. अगर यही चीज ऐसे भी कर लोगे जो कि थोड़ा गलत होगा लिखने में, लेकिन आंसर सेम आएगा, फर्क नहीं पड़ता कोई में, कि अगर आपने कहा 2c1 है ना, और न्यूमरेटर में यहाँ पे 2n माइनस 2 सी एन माइनस 1, फिर n माइनस 1 सी एन माइनस 1 डिवाइड कर दिया आपने 2n माइनस 2 बॉयज में से n माइनस 1 सेलेक्ट करे, सब ग्रुप 1 में जा रहे हैं और रिमेनिंग n माइनस 1 सब ग्रुप 2 में जा रहे हैं. वो डिनोमिनेटर में 2n में से n सेलेक्ट किए सब ग्रुप 1 में, रिमेनिंग n आपने सब ग्रुप 2 के लिए सेलेक्ट कर लिया, रिमेनिंग n में से रिमेनिंग n सब ग्रुप 2 में. ये आंसर गलत है ये, लेकिन गलत ये भी है फिर देखा जाए तो, दोनों में रेशो का फर्क है, टू फैक्टोरियल का फर्क है, वो कैंसिल ही हो रहा है, तो इसलिए फर्क नहीं पड़ता, इसलिए कर सकते हैं ऐसे. रेशो में फर्क नहीं पड़ता, कर सकते हैं ऐसे. अलग अलग लिखना होगा तो गलत होगा, अलग लिखना होगा तो टू फैक्टोरियल आना चाहिए. इन हाउ मेनी वेज यू कैन डिस्ट्रीब्यूट टू एन बॉयज इंटू टू सब ग्रुप्स, तो वी हैव टू डू दिस, राइट. डिविजन है इसमें, डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, डिविजन है इसलिए. कैलकुलेशन नहीं करी है मैंने, वो आप कर लेना, विल सेव सम टाइम. It's also a very interesting question. An elevator starts with m passengers and stops at n floors. So, ये समझेंगे, ये first floor है, ये second floor है, ये third floor है, goes up to n floor. N floors हैं elevator में, और m people हैं, m less than n है. People कम हैं, floors ज़्यादा हैं, m less than n, right? Passenger m है. Probability that no two passenger alight at the same floor when they are, you know, when they are taking this lift elevator. And they are taking, they will leave the floors, right? In the elevator, when elevator will stop, they leave the floor. Question says that find the probability that no two passenger are alighting on the same floor. कोई भी दो passenger same floor पे नहीं उतर रहे. इसकी probability क्या है? कि चढ़े हैं हम लोग lift के अंदर elevator में, जा रहे हैं n floors हैं ऊपर, उतर रहे हैं हर floor पे, लेकिन कोई भी दो passenger same floor पे नहीं उतर रहा है. इसके चांसेस क्या है? तो पहले तो ऑप्शंस देखते हैं क्या है, डिनोमिनेटर देखते हैं कि m लोग हैं, पर्सन m पर्सन है, p1 p2 p3, और मेरे पास n फ्लोर है, तो वही हम डिस्ट्रीब्यूशन करना है इसमें, इसमें डिवाइड करना है, तो वही लॉजिक लगाएंगे इसमें कि अब पहले पैसेंजर के पास n ऑप्शन है, मेरी मर्जी में किसी फ्लोर पे उतरूं, देयर आर n फ्लोर्स, सो आई हैव n ऑप्शंस फॉर दिस. और सेकंड जो पैसेंजर है वो कहेगा मेरे पास भी n ऑप्शन है, इरेस्पेक्टिव ऑफ, वो p1 को बोलेगा इरेस्पेक्टिव ऑफ वेयर यू alighting the lift, for me again an option, I can choose my own floor, the n floors. Independence आ गई तो fundamental counting principle counting लगा सकते हैं, सबके पास n n options है.
कि हर पर्सन के पास एन ऑप्शन है, वो किसी फ्लोर पर उतर सकता है। तो लिफ्ट से उतरना, एलिवेटर से उतरना पैसेंजर्स के लिए इतने वेज में हो सकता है, एन टू द पार एम, एम टाइम्स हो गया ना, एन एन एम एम टाइम्स, क्योंकि एम एम पीपल है, ये आ गया। अब हमने क्या करना है कि उसमें से हर इस इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है। एवरी पैसेंजर इज अराइटिंग एट ए डिफरेंट फ्लोर, लेकिन फ्लोर तो ज्यादा है, एन है, अब पैसेंजर एम है, तो एन में से एम सेलेक्ट कर ली जहां पे वो उतरेंगे, क्योंकि एम की जरूरत है हमें, कौन से एम सेलेक्ट करना पड़ेगा हमें, एम पैसेंजर के लिए एम फ्लोर चाहिए, सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब यहाँ से देखना, बहुत टिपिकल है, बहुत क्वेश्चनों में करते हैं, अभी भी हम 2-3 बार करेंगे और क्वेश्चन में भी। अब ये मेरे एन एम पैसेंजर्स हैं और ये मेरे फ्लोर हैं, राइट, जो भी मतलब एम फ्लोर हैं, फर्स्ट फ्लोर से एम फ्लोर जिनमें वो उतरेंगे, ये फ्लोर्स हैं। अब हर एक पे एक को उतरना है, हर एक में एक को उतरेगा, किस तरह से इनको मैप कर सकते हैं, हाउ मेनी वेज वी कैन, जब P1 यहाँ उतरा तो P2 कहीं भी उतर सकता है, P3 कहीं भी। इसका क्या आंसर होगा, इसका आंसर होता है एम फैक्टोरियल, नंबर ऑफ वेज टू ऑर्डर दीज पैसेंजर विद सेम एज नंबर ऑफ वेज दे कैन अलाइट द फ्लोर्स, या नंबर ऑफ यू नो एवरी वे ऑफ ऑर्डरिंग दीज पैसेंजर इज वन वे ऑफ वन वे सो दैट दे कैन अलाइट ऑन द फ्लोर्स। कि मैंने कहा कि मेरा तीन का एग्जाम्पल ले लेता हूँ पहले समझाने के लिए, P1 P2 P3 है, ये मेरा ऑर्डर है, ये तीन फ्लोर है, तो एक तरीका होगा P1 यहाँ जा रहा है, P2 यहाँ जा रहा है, P3 यहाँ जा रहा है। मैंने दूसरा ऑर्डर लिया P1 P2 P3 का, P2 P3 P1, इसका मतलब हो गया आपने ये आइडिया ले रहे हैं कि P2 जा रहा है इस फ्लोर पे, P3 इस फ्लोर पे, सपोज फ्लोर F1 F2 F3 कर देता हूँ, तो यहाँ पे F फ्लोर फर्स्ट फ्लोर के ऊपर P2 जा रहा है, पहले P1 जा रहा था, सो डिफरेंट वे ऑफ अलाइटिंग आ गया, वही मैंने नया ऑर्डर बनाया है इसका, यू नो P2 P1 P3, तो मतलब ये हो रहा है, जो जितने वेज में ऑर्डर, ये ऐसे निकल रहे हैं, जितने वेज में हम ऑर्डर करेंगे P1 P2 P3 के, उतने वेज हो गए लिफ्ट पे डिफरेंट पैसेंजर्स को, मतलब लिफ्ट से डिफरेंट पैसेंजर्स को अलाइट करने के, सो वी मल्टीप्लाई विद एम फैक्टोरियल, एम पीपल मल्टीप्लाई विद एम फैक्टोरियल, राइट। तो पहले हर फ्लोर पे एक जाना है, इसलिए ऐसे कर देंगे। और हमने ये क्यों करा है, क्योंकि ये हमने इसलिए करा है क्योंकि हमने सेलेक्ट करने पड़ेंगे एम फ्लोर, फ्लोर ज्यादा है, कौन से एम फ्लोर यूज होंगे हमें सेलेक्ट करने पड़ेंगे। सो दिस इज वेरी टिपिकल क्वेश्चन, देर आर सो मेनी क्वेश्चन विच आर सॉल्व using this logic, right? So if you see this, this is question based on mapping. So mapping ke concept hai, but this is not the mapping class, so I'll not revise the mapping topic. I have to do my probability thing here. तो कहीं मैपिंग की थोड़ा सा आपको मैं आइडिया मेंशन कर दूंगा, बट देन अगेन यू नो जो मैपिंग को आइडिया है वो थोड़ा समझ पाएंगे, बट आई मेंशन दैट अ मैपिंग इज सेलेक्टेड एट रैंडम फ्रॉम द सेट ऑफ ऑल मैपिंग्स ऑफ ए टू इटसेल्फ। तो मेरा एक ए सेट है, जैसे एन एलिमेंट्स हैं 1 2 3 4 5 अप टू एन, उसकी खुद से ही मैपिंग बनानी है, एक ही ए से मैपिंग बनानी है, तो ए टू ए हो गया, जैसे ये तुम्हारा डोमेन हो गया और कोडोमेन भी यही सेट है, वहां भी एन एलिमेंट्स हैं, राइट। अब मैपिंग इज सेलेक्टेड एट रैंडम, कितनी मैपिंग बन सकती है, मैपिंग कितनी बनेगी वो निकाल लेते हैं पहले, मैपिंग सेलेक्टेड डिनोमिनेटर में जाएगा, तो ये बिल्कुल जैसे भी क्वेश्चन किया उस तरह से होगा। अब मैपिंग मतलब कि मुझे यहाँ से एक्स के एलिमेंट को डोमेन के एलिमेंट को कोडोमेन से मैप करना है, ये डोमेन है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, कोडोमेन डिपेंडेंट वेरिएबल, वाई को यहाँ चूज करते हैं, यहाँ एक्स को चूज करते हैं, अगर फंक्शन वाई इक्वल टू एफ एक्स है तो, राइट। तो मैंने इसको मैं किससे मैप करूं, किसी से ही मैप कर सकता हूँ मैपिंग के अंदर, सो इसके पास एन ऑप्शन है, कहीं भी किसी से ही मैप हो सकता है, लेकिन एक से मैप होगा मैपिंग के लिए, दो से नहीं हो सकता, किसी एक से मैप होगा लेकिन किसी से भी हो सकता है, तो एन वेज हो गया, राइट। डिनोमिनेटर की बात कर रहे हैं कि एन वेज में हम वन को मैप कर सकते हैं, टू को कितने वेज में मैप करेंगे, टू भी कह रहा है कहीं भी जा सकता है, अगर वन वन के पास गया टू भी वन के पास जा सकता है मैपिंग के लिए, यस मैपिंग में जा हो सकता है, टू एलिमेंट्स कैन हैव सेम इमेज इन मैपिंग, तो टू के पास भी एन ऑप्शन है जैसे अभी हमने किया था, थ्री के पास भी एन ऑप्शन है, फोर के पास भी एन ऑप्शन है, सो एन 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 कब तक, एन टाइम्स जा रहा है क्योंकि एन एलिमेंट्स हैं, तो ये भी एन है और ये भी एन है, डोंट गेट कंफ्यूज, ये एन इसलिए आ रहा है क्योंकि हर एलिमेंट के पास एन ऑप्शन है, और ये मेरा एन टाइम्स क्यों आ रहा है, क्योंकि मेरे एन एलिमेंट है डोमेन के अंदर, तो ये हो गया एन टू द पावर है। अब न्यूमरेटर की बात कर रहे हैं, क्या कर रहा है, द प्रोबेबिलिटी दैट द मैपिंग सेलेक्टेड इज बायजेक्टिव। अब बायजेक्टिव मैपिंग क्या होती है, मैं मेंशन कर देता हूं, पढ़ाऊंगा नहीं, मैपिंग बायजेक्टिव होती है जो वन वन भी हो और ऑन टू भी हो, मतलब हर एलिमेंट की यूनिक इमेज होनी चाहिए, ये इंजेक्टिव की डेफिनेशन है, वन वन की डेफिनेशन है, एवरी एलिमेंट शुड हैव यूनिक इमेज, राइट। और ऑन टू का मतलब क्या होता है, सर्जेक्टिव या ऑन टू का मतलब क्या होता है, ऑल एलिमेंट्स इन द कोडोमेन आर पेयर्ड,
सारे एलिमेंट पेयर्ड होने चाहिए। तो ये मतलब हो गया जो 1 to n एलिमेंट्स हैं यहाँ पे वो सारे पेयर्ड होंगे, एक एक के साथ होगा, सब सबकी यूनिक इमेजेस होंगी और सारे पेयर्ड होंगे, तो 1 to 1 मैपिंग होगी इसकी। मतलब जरूरी 1 1 से मैप हो, एक एक के साथ 1 to 1 मैपिंग होगी, हर एलिमेंट एक के साथ मैप होगा, तो सारे के सारे कंज्यूम हो जाएंगे। इसके चांसेस क्या है, आउट ऑफ दिस n टू द पावर n मैपिंग्स, हमने वो मैपिंग लिया है कि हर एलिमेंट डोमेन से को डोमेन के एक एलिमेंट के साथ ही मैप्ड है, तो अपना ऑन टू मैपिंग हो जाएगी, सारे एलिमेंट पेयर्ड हो गए। तो हमें वही करना है जो मैंने बताया था अभी, कि हमें हर हर अब एलिमेंट सेलेक्ट नहीं करना, जितने वेज में इनको फैक्टोरियल इसको देते हैं, जितने वेज में इसको फैक्टोरियल कर सकते हैं उतनी मैपिंग बन सकती है। समझो डोमेन के एलिमेंट स्टार्टिंग है, फिक्स है, ऐसे है, मैंने को डोमेन के एलिमेंट को ऐसे मैप कर दिया, फॉर एग्जाम्पल एन एन माइनस वन एन डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो एक मैपिंग बन गई। फिर मैंने कोडोमेन के एलिमेंट को दूसरी तरह सॉर्ट कर दिया, जैसे ऑड नंबर पहले लिख लिए, फिर मैंने इवन नंबर लिखे ऐसे, तो फिर मैप किया, एक और मैपिंग बन गई। तो एवरी वे इन विच यू कैन ऑर्डर द एलिमेंट्स इन कोडोमेन, दैट मच नंबर ऑफ बजेटिव मैपिंग यू कैन फॉर्म। बजेटिव मैपिंग का एक को एक से मैप करना है, ये बजेटिव मैपिंग है। और कितनी बजेटिव मैपिंग, जितनी वेज में ऑर्डर कर सकते हैं कोडोमेन के एलिमेंट्स को, एवरी वे ऑफ ऑर्डरिंग कोडोमेन एलिमेंट्स विल गिव अस वन बजेटिव मैपिंग। जैसे मैंने दिखाया कि मैंने एक ऑर्डरिंग करी है बजेटिव कोडोमेन के एलिमेंट्स की, मैप कर दिया 1 to 1 मैप कर दिया, एक मेरी बजेटिव मैपिंग आ गई। फिर मैंने दूसरी तरह से ऑर्डर किया, मेरी सेकंड मैपिंग आ गई। एवरी वे ऑफ ऑर्डरिंग विल गिव अ वन बजेटिव मैपिंग। तो कितनी बजेटिव मैपिंग है हमारी, एन फैक्टोरियल, ये मैपिंग है हमारी। तुम्हारा यहाँ से ये आंसर आ गया, राइट, बजेटिव मैपिंग्स। सेम वे वन मैपिंग इज सिलेक्टेड एट रैंडम फ्रॉम ऑल द मैपिंग्स विद दिस इनटू इटसेल्फ, प्रोबेबिलिटी दैट मैपिंग सिलेक्टेड इज 1 1। अब ये देखोगे आंसर इसमें सेम ही आएगा, क्यों सेम आएगा, डिनोमिनेटर ऑफ 4 सेम आएगा, 1 1 मैपिंग और बजेटिव का सेम आंसर आएगा, क्योंकि हमें पे एलिमेंट सेम ही है। जब भी मैं 1 1 मैपिंग बना रहा हूं, मतलब क्या, हर एलिमेंट की यूनिक इमेज है, हर एलिमेंट की यूनिक इमेज लेनी है, एक इमेज लेनी है, यूनिक मतलब एक इमेज होनी चाहिए। 1 की एलिमेंट 1 है, राइट, तो 1 ये इमेज है 1 की, तो ये किसी और की इमेज नहीं हो सकती, तो 1 1 मैपिंग भी कहते हैं, 1 एक को एक से मैप करना। अगर मैं एक एक को एक से ही मैप कर रहा हूं, जैसे क्रॉस ऐसे कर सकता हूँ, 5 को यहाँ ले गया, 4 को यहाँ ले गया हूँ, एक को एक से ही करना है, तो ऑटोमेटिकली सारे एलिमेंट यहाँ पेयर्ड होंगे, ऑल एलिमेंट विल बी पेयर्ड, इट मींस ऑन टू तो ऑलरेडी ऑटोमेटिकली है कि सारे एलिमेंट पेयर्ड हो ही गए हैं, ऑटोमेटिकली ऑन टू मैपिंग हो गई है। तो जो बजेटिव बनी है वो डेफिनेटली, जो 1 1 बनी है वो बजेटिव भी है, जो 1 1 मैपिंग बनी है, जो इंजेक्टिव मैपिंग बनी है, वो जैसे ही इंजेक्टिव मैपिंग बनाएंगे सारे एलिमेंट कोडोमेन के पेयर्ड हो गए, तो मैपिंग ऑन टू भी हो गई, और इन ऑन टू और 1 1 को मिलाते हैं तो सब्जेक्टिव इंजेक्टिव बजेटिव बन जाता है, राइट। हमने इंजेक्टिव तो करा है इस क्वेश्चन में, लेकिन ये जो सब्जेक्टिव है ये ऑन टू अपना आप हो गया, ऑल एलिमेंट्स अपना पेड़ हो गया, दो दो नाम होते हैं इसको, 1 1 इंजेक्टिव कहते हैं, 1 1 और इंजेक्टिव, इसको सब्जेक्टिव और ऑन टू, ये मिला के बन जाता है बजेटिव। तो ये टॉपिक पढ़ने का टाइम नहीं है, बट डेफिनेशन मैंने मेंशन कर दी है। तो यहाँ हमने प्रॉबिलिटी का क्वेश्चन था बेस्ड ऑन दिस, तो कोई बात नहीं, अगर आपने नहीं इनकी रिवाइज किया अभी तक है, तो दिस अनदर क्वेश्चन, बट ये जिन्होंने करा है उनको समझ आ रहा होगा। ए एंड बी, थोड़ा चेंज है इन क्वेश्चन में, ए एंड बी आर टू फाइनाइट सेट्स हैविंग एम एन एन एलिमेंट, तो एलिमेंट डिफरेंट कर दिए ए और बी में, इसमें एम एलिमेंट्स हैं, इसमें एन एलिमेंट्स हैं, बी सेट में एन है इसमें एलिमेंट्स, और एम लेस देन एन है, तो कोडोमेन में ज़्यादा होने भी चाहिए थे, नहीं तो मैपिंग ही नहीं होती। n is more than m, that's fine. Mapping is selected at random. Mapping select कर ली, वो तो वही होगा same. इसके जो m elements हैं, हर एक के पास कितनी choice हैं? हर एक के पास n choice हैं. First को मैं n elements से map कर सकता हूँ codomain के, इसके पास भी n choice हैं. इसके पास भी n choice हैं. किसी भी codomain के element से map हो सकता है, इसके पास भी n choice हैं. तो n, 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 how many times? m times. तो denominator में आ गया n, n, m times, n to the power m. ये denominator बन गया. और न्यूमरेटर के अंदर हमें अब क्या करना है, प्रोबेबिलिटी दैट द मैपिंग सिलेक्टेड इज एन इंजेक्टिव मैपिंग। अब इंजेक्टिव मैपिंग मतलब 1 1 मैपिंग है, इस n n ज्यादा है, मोर है, n इज ग्रेटर देन m, तो मुझे पहले जैसे हमने लिफ्ट वाला क्वेश्चन किया था, मुझे सेलेक्ट करने पड़ेंगे कौन से m एलिमेंट जो इंजेक्टिव मैपिंग बनाएंगे, 1 1 मैपिंग बनाएंगे डोमेन के एलिमेंट के साथ। मुझे m ही चाहिए, n नहीं चाहिए मुझे, मुझे 1 1 करना है, एक को एक के साथ ही मैप करना है, 1 1 मैपिंग का मतलब ये होता है। लेकिन एलिमेंट मेरे n है, मुझे पहले मैंने सेलेक्ट कर लिए कौन से m एलिमेंट होंगे, और सेलेक्ट हो गए, सपोज ये एलिमेंट हो गए a1 a2 a3, ये आपके m एलिमेंट सेलेक्ट हो गए, अब इनको मैप करना है, एक को एक के साथ मैप करना है, अभी बताया था m फैक्टोरियल,
जितने वेज में ऑर्डर करोगे उतने डिफरेंट कॉम्बिनेशन बनेंगे, उतने वन टू वन कॉम्बिनेशन बनाना है, एक के साथ मैप करना है. तो एवरी वे ऑफ ऑर्डरिंग दीस एलिमेंट्स, एवरी वे ऑफ ऑर्डरिंग दीस एलिमेंट्स विल जनरेट अ डिफरेंट इंजेक्टिव मैपिंग, राइट. तो एम्फेट्रोल से मल्टीप्लाई करना, जैसे का कैलकुलेशन कर लेना ये इंजेक्टिव का आया. तो ये चीज नहीं आई है, पहले सेलेक्ट करने हैं. मैंने जैसे लिफ्ट में हमने करा था कि पैसेंजर ज्यादा थे और फ्लोर ज्यादा थे और पैसेंजर कम थे, तो फ्लोर तो पहले चूज करो पैसेंजर के हिसाब से, कम करो फ्लोर को, फ्लोर ज्यादा थे. ऐसे यहाँ पे कौन से एलिमेंट मैपिंग बनाएंगे वो तो सेलेक्ट करो पहले. एन ज्यादा है एम कम है, तो पहले सेलेक्ट करो एन सी एम, राइट. तो ये क्वेश्चन देखना आप उल्टा कर दिया है एकदम. एम को इसमें एलिमेंट ज्यादा कर दिए हैं, जैसे इसमें चार, मैं एग्जाम्पल से लेता हूँ, इसमें एलिमेंट पांच कर दिए हैं और इसमें तीन एलिमेंट है ए वन ए टू ए थ्री. अब पूछा है कि प्रॉबिलिटी की मैपिंग बनाई है, तो हर एक के पास तीन तीन, मैं छोटा एग्जाम्पल जल्दी समझ आएगा आपको, हर एक को तीन तीन से मैप कर सकते हो, थ्री टू द पावर फाइव हो गया डिनोमिनेटर. अब इंजेक्टिंग मैपिंग की बात करनी है, वन वन मैपिंग की बात करनी है, ये एलिमेंट सिर्फ तीन है, यूनिकनेस कहां से आ सकती है? इसको इससे मैप कर दिया, इसको इससे, इसको ये कहां जाएंगे बेचारे, एलिमेंट ही खत्म हो गए, रिपीट नहीं कर सकते हैं इंजेक्टिव के अंदर. एक एलिमेंट मैप हो गया, अगर एवन मैप हो गया तो दोबारा यूज नहीं हो सकता एवन, दैट इज वॉट इंजेक्टिव मैपिंग इज, यूनिकनेस. तो जीरो हो गया तो पॉसिबल ही नहीं है, इम्पॉसिबल इवेंट कैसे आंसर आएगा कि इंजेक्टिव मैपिंग एक भी नहीं बन सकती, जीरो इंजेक्टिव मैपिंग बनेगी क्योंकि नंबर ऑफ एलिमेंट्स हमारे कम है कोडोमेन के अंदर. तो एग्जाम्पल से समझ लिया हमने, थोड़ा बेटर समझ आ गया कम एलिमेंट कम करके, तो जीरो आंसर, नन ऑफ दीज होगा इसमें. तो दिस इज कंपैरेटिवली टिपिकल परमुटेशन कॉम्बिनेशन क्वेश्चन कन्वर्टेड इनटू प्रोबेबिलिटी है. क्विकली देख लेते हैं, देयर आर फाइव वॉल्यूम ऑफ डिक्शनरी, सपोज वी वन टू वी फाइव, कोई डिक्शनरी है इसके पांच वॉल्यूम है, से वी वन टू वी फाइव, अमंग द 50 बुक्स अरेंज ऑन अ शेल्फ इन अ रैंडम ऑर्डर. 50 बुक्स हैं उनके अंदर, इनको हमने ऑर्डर किया, 50 बुक्स हैं शेल्फ पे, ये सारी बुक्स ऑर्डर में हैं, ये सारे साथ में 50 में से पांच बुक ये हैं, डिक्शनरी के पांच वॉल्यूम हैं. इफ द वॉल्यूम्स आर नॉट नेसेसरली केप्ट साइड बाय साइड, ऐसा नहीं है कि सबको ऐसे साथ में रखना है पांचों वॉल्यूम को, राइट, जरूरी नहीं ऐसा रखना है. प्रॉबिलिटी दे अकर इन एन इंक्रीजिंग ऑर्डर फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, इनकी ऑर्डरिंग करनी है, 50 बुक्स की ऑर्डरिंग करनी है, और ध्यान रखना है जो पांच डिक्शनरी के वॉल्यूम्स हैं वो असेंडिंग ऑर्डर में होने चाहिए, उनका एक ही ऑर्डर होना चाहिए, पहले वी वन फिर वी टू, वी थ्री, नॉट एडजेसेंट टू ईच अदर, बट कहीं भी अगर मेरी 50 बुक है तो वी वन यहाँ पे है, तो उसके बाद यहाँ पे कहीं पे दूर में वी टू होना चाहिए, असेंडिंग ऑर्डर होना चाहिए, फिर वी थ्री आएगा, वी फोर वी फाइव नहीं आ सकते, वी फोर आएगा फिर लास्ट में कहीं भी, मतलब पीछे वी फाइव उनके बाद आएगा. तो ये ऑर्डर मेरा वी वन वी टू वी थ्री वी फोर फाइव होना चाहिए, नॉट नेसेसरली एडजेसेंट बट इन असेंडिंग ऑर्डर, राइट. तो बहुत टिपिकल क्वेश्चन होता है ये डिनोमिनेटर, तो ऑफ कोर्स 50 बुक्स को ऑर्डर करना है शेल्फ पे, 50 फैक्टोरियल हो गया. अब न्यूमरेटर में मुझे अब एक तरीका ये है उसका कि मेरे पांच 50 स्लॉट्स हैं मेरे, जिनमें 50 बुक को मैंने अरेंज किया, उसमें से पांच मेरे ये वॉल्यूम है, तो मैंने 50 में से पांच मैंने अपनी चूज कर लिया जिन पे इन बुक्स को रखूंगा मैं. जैसे मैंने ये सेलेक्ट करा, ये सेलेक्ट किया, पांच मैंने सेलेक्ट कर लिए स्लॉट्स जिन पे मैं डिक्शनरी के वॉल्यूम रखूंगा, और मैं डिक्शनरी के वॉल्यूम इन पांच पे रख रहा हूँ, मैं फाइव फैक्टोरियल एक ऑप्शन होता, लेकिन जो उनकी आपस की ऑर्डरिंग भी लेते हैं हम, इनको भी बुक्स को भी ऑर्डर, वॉल्यूम्स को भी ऑर्डर करना नहीं, क्लियरली मना कर रहा है कि बुक्स को ऑर्डर नहीं करना है, एक ही ऑर्डर में रखना है असेंडिंग ऑर्डर में, वी वन पहले फिर वी टू वी थ्री. तो पांच स्लॉट जो चूज करें डिक्शनरी के उनमें हमें ऑर्डरिंग नहीं करनी है, उनको एक ही ऑर्डर में रखना है वी वन टू वी फाइव में, तो वन होगा, कोई ऑर्डरिंग नहीं करनी है. बाकी जो 45 बुक्स बची हैं, 45 स्लॉट्स हैं, उनको अरेंज कर दिए 45 फेडरल में से, 45 फेडरल में कहीं भी जा सकती है कोई, कोई ऑर्डर नहीं है. लेकिन जो पांच स्लॉट हमने चूज करके हमने इस तरह से ऑर्गेनाइज कर दिया कि वहाँ एक ही तरीके से पांच वॉल्यूम का रखना, एक तरीका ये करने का. दूसरा तरीका ये होता है कि हमने ये 50 फैक्टोरियल है न्यूमरेटर के अंदर, अगर थोड़ा सा मुश्किल होगा समझना, टाइम नहीं है हमारे पास, मैं तीन का एग्जाम्पल लेके समझा देता, पांच का एग्जाम्पल ले लेता हूँ कि पांच स्लॉट हैं और हमारी तीन पर्टिकुलर, हमारी दो पर्टिकुलर से लेते हैं, दो पर्टिकुलर वॉल्यूम है वी वन वी टू और ये पांच स्लॉट हैं, इनको ऑर्डर करना है. तो हमें ये ध्यान रखना है कि वी वन पहले होना चाहिए, वी वन ग्रेटर देन वी टू, मतलब वी वन अहेड ऑफ वी टू, राइट, ये करना है हमें, ये ऑर्डर चाहिए, असेंडिंग ऑर्डर चाहिए, वी वन आगे फिर वी टू पीछे होना चाहिए, यहाँ से असेंडिंग ऑर्डर चाहिए. तो हम कहते हैं टोटल ऑर्डर कितने हमारे 5 फैक्टोरियल, राइट, और उनमें वी वन पहले वी टू से और वी टू पहले वी वन से इक्वली डिवाइड होंगे, राइट, कि वी वन पहले और वी टू बाद में होगा, ऐसे हॉरिजॉन्टल कर लेता हूँ अगर समझना आसान है तो. पहले हम तो यहाँ से फर्स्ट ले रहे हैं, वी वन पहले, वी वन ग्रेटर देन वी टू, वी वन बिफोर वी टू, या वी टू बिफोर वी वन, तो दो ही ऑर्डर हो सकते हैं, या तो वी वन पहले होगा या वी टू बाद में होगा. तो टोटल 5 फैक्टोरियल ऑर्डर में से मैंने दो दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, टू से डिवाइड कर दो,
टू से डिवाइड कर दो, तो इतने में वी वन ग्रेटर देन वी टू होगा और इतने में ही बाकी रिमेनिंग के अंदर वी टू ग्रेटर देन वी वन होगा। दो इक्वली डिवाइड करके ये कर लिया हमने, इस तरह से भी कर सकते थे हम। वो अगर तीन हो जाए वॉल्यूम वी वन वी टू वी थ्री और फाइव शेल्फ हैं, राइट, तो हम क्या करेंगे, टोटल मेरे अरेंजमेंट फाइव फैक्टोरियल बुक्स के, उनमें से तीन पर्टिकुलर बुक हैं वो एक ही ऑर्डर में होनी चाहिए। तुम कहते हैं कि मेरे कितने ऑर्डर होंगे, थ्री फैक्टोरियल ऑर्डर होंगे, फैक्टोरियल यानी फैक्टोरियल लगाओगे ज्यादा अच्छा रहेगा, फैक्टोरियल ऑर्डर है क्योंकि तीन, क्यों थ्री फैक्टोरियल, क्योंकि ये ऑर्डर हो सकते हैं वी वन ग्रेटर देन वी टू ग्रेटर देन वी थ्री, वी थ्री ग्रेटर देन वी वन ग्रेटर देन वी टू, वी टू ग्रेटर देन वी वन ग्रेटर देन वी थ्री, राइट, एंड देन वी थ्री ग्रेटर देन वी टू ग्रेटर देन वी वन, सो यू नो दैट देयर आर थ्री फैक्टोरियल परमुटेशंस होंगे, ऐसे गोज ऑन। तो हमने हर एक के हिस्से में कितना आएगा, इतना आएगा, एक पर्टिकुलर ऑर्डर चाहिए v1 greater than v1 greater than v2 greater than v3, हर एक केस से में इतना आएगा, इक्वली डिवाइड कर दिया सिक्स अरेंजमेंट्स के अंदर, टोटल फाइव फैक्टोरियल अरेंजमेंट्स है और हमारी सिक्स हमारी थ्री फैक्टोरियल कैटेगरीज बनी है और हर कैटेगरी में ये आएगा। अगर हम कह रहे हैं कि ये वाला ऑर्डर चाहिए v1 पहले हो फिर v1 और v3 हो, तो सबको हमने इक्वली डिवाइड करा है, सबको इक्वली डिवाइड कर दिया। तो ये अप्रोच भी है, अगर किसी को समझ आई हो तो यहाँ भी हम यही करते हैं कि हमारे हमारे टोटल फैक्टोरियल, हमारे दूसरा तरीका ये था और डिनोमिनेटर सेम 50 फैक्टोरियल, यहाँ पे टोटल अरेंजमेंट 50 फैक्टोरियल बनते हैं, राइट, उनमें से अब मेरे v1 v2 v3 v4 v5 को लेके उनके आपस के ऑर्डर कितने बनते हैं, 5 फैक्टोरियल। तो हर एक पर्टिकुलर ऑर्डर में इतने मेरे अरेंजमेंट्स होंगे, जैसे और मुझे एक पर्टिकुलर अरेंजमेंट चाहिए, ये वाला, ये चाहिए मुझे असेंडिंग ऑर्डर चाहिए, तो हर एक हर एक के हिस्से में इतने अरेंजमेंट आएंगे, टोटल 50 फेडरल अरेंजमेंट है लेकिन हर एक के हिस्से में इतने आएंगे, ऐसे वन फाइव फेडरल अरेंजमेंट्स होंगे, क्योंकि जितने वेज में इन वी फाइव वॉल्यूम्स को ऑर्डर कर सकते हैं उतने अरेंजमेंट है, जिनकी जितने वेज इनके आपस की ऑर्डरिंग कर सकते हैं उतने अरेंजमेंट है, और हर एक टोटल अरेंजमेंट इतने हैं, तो हर एक के हिस्से में इक्वल आएंगे, इक्वल डिविजन होगा, जितने जितनी बार वी टू बुक जितनी बार ये अरेंजमेंट होगा उतनी ही बार ये अरेंजमेंट होगा, अगर मान लो असेंडिंग ऑर्डर का एग्जाम्पल ले रहा हूँ, उतने केस में ही ये होगा और उतने ही केस में ये अरेंजमेंट होगा, उतने ही अरेंजमेंट में ये ऑर्डर होगा, समझो कोई मैं रैंडम ऑर्डर लिखा मैंने ये वाला, सो इक्वली डिवाइड होगा सब, तो ये भी एक अप्रोच है करने की, बट दिस इज इफ यू फाइंड दिस इजी यू कैन डू दिस। सो दिस इज अगेन वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन एंड लॉट टू लर्न फ्रॉम दिस क्वेश्चन, सो लिसन केयरफुली, वी हैव, सो in this question we'll be using conditional probability, for example probability conditional probability kya hai ki we have to probability of event a, we know that number of favorable outcomes over number of possible outcomes, this is a formula for you know probability of event a, but if it is conditional probability, probability a given b means that b event has already occurred, b event happen ho chuki hai, now find the probability that along with b event, event a has also occurred, b event ho chuki hai iske chances kya event happen a hui hai, इसको मैं ऐसे कहते हैं ए गिवन बी, इसको ऐसे लिखते हैं ए गिवन बी, राइट, तो वो उसका फॉर्मूला आता है एन ए इंटरसेक्शन बी डिवाइड बाय एन बी, फॉर्मूला डिराइव करने का टाइम नहीं है अभी, ऐसे लिख रहा हूं मैं, जो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला है ये, इस फॉर्मूले को आप एलिमेंट, ये एलिमेंट्स के फॉर्म में है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स कॉमन टू एन बी, नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन बी, वी कैन कन्वर्ट दिस फॉर्मूला एज प्रोबेबिलिटी फॉर्मूला, प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी डिवाइड बाय प्रोबेबिलिटी ऑफ बी, डिपेंड करता है क्वेश्चन कहाँ है, कई बार हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं एलिमेंट के टर्म्स में, कई बार हम ये फॉर्मूला यूज करते हैं, सो दिस इज अवर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी फॉर्मूला, एक इवेंट गिवन है दूसरे इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, गिवन दैट दिस इवेंट हैज ऑलरेडी अकर्ड, ये मान के कि ये हो चुका है दूसरे इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो यहाँ पे हमें कंडीशनल प्रोबेबिलिटी निकालनी है, यहाँ पे देखो क्या प्रोबेबिलिटी बी गिवन ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, ये निकालना है, देख के भी डिफिकल्ट लग रहा है लेकिन देखते हैं क्या करना है, तो पहले फॉर्मूला डायरेक्ट लगा रहा हूँ, एक इवेंट ये है और गिवन इवेंट ये है, दोनों का इंटरसेक्शन न्यूमरेटर में आएगा, बी इंटरसेक्शन ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, दोनों का इंटरसेक्शन न्यूमरेटर में आया, राइट, ऐसे ब्रैकेट भी लगा दिया कंफ्यूजन नॉट, डिवाइडेड बाय प्रोबेबिलिटी ऑफ दिस इवेंट, प्रोबेबिलिटी ऑफ द गिवन इवेंट, फॉर्मूला यही लगाया ध्यान से देखेंगे तो, मैंने ये वाला फॉर्मूला लगाया ध्यान से देखोगे, जो दो इवेंट है टारगेट इवेंट और गिवन इवेंट, बी इज अ गिवन इवेंट जो हो चुकी है, ए इज अ टारगेट इवेंट जिसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है, दोनों का इंटरसेक्शन न्यूमरेटर में और प्रोबेबिलिटी ऑफ गिवन इवेंट डिनोमिनेटर में, ये गिवन इवेंट थी प्रोबेबिलिटी डिनोमिनेटर में, दोनों का इंटरसेक्शन न्यूमरेटर में, अब ये जो एक्सप्रेशन है अब इसको देखना है कैसे करेंगे हम, तो इसको समझ रहे हैं क्या है वेन डायग्राम पे, उतना मुश्किल नहीं है ध्यान से देखोगे आप, एलिमेंट वाला फॉर्मूला भी बता दिया था एलिमेंट मार्क करके और शेडिंग से भी, कि ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट क्या है, पहले तो ये ए है ये बी है,
ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, इसमें ए तो लेना ही लेना है, यूनियन मतलब ए तो है ही है, और जो बी कॉम्प्लीमेंट है वो भी साथ में ऐड कर दो। बी कॉम्प्लीमेंट तो बी के जो भार है वो भी ऐड कर दो, बी के भार क्या है ये है। तो ये कि मैंने क्या बनाया ऑरेंज शेडिंग से, ये बनाया ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट। कैसे, ए ले लिया मैंने, देखो ए का सेट लिया, साथ में यूनियन करना मतलब और कर दो, ऐड कर दो बी का कॉम्प्लीमेंट, बी का कॉम्प्लीमेंट ही मार्क कर लिया मैंने, वो सारा ऐड कर दिया, बी के बाहर जो था वो भी ऐड कर दिया। तो ये मेरा जो ऑरेंज शेडिंग है मेरा ये आया, देखो अब मुझे बी से इंटरसेक्शन लेना है, उसका बी को मार्क कर लेते हैं, बी से इंटरसेक्शन लेना है। कॉमन क्या आ रहा है पिंक शेडिंग ऑरेंज शेडिंग में, कॉमन क्या आ रहा है, पिंक शेडिंग है बी और ये है मेरा ऑरेंज शेडिंग, ये ऑरेंज है राइट, ये पिंक है, दोनों का इंटरसेक्शन लेना है, पिंक और ऑरेंज का इंटरसेक्शन लेना है। ये वाला पार्ट आया ध्यान से देखो, वो क्या है ए इंटरसेक्शन बी आ गया, सिंप्लीफाई करके ए इंटरसेक्शन बी राइट, ए इंटरसेक्शन बी कॉमन टू दिस, कॉमन लेना है बी में और इसमें कॉमन लेना है, इसको समझना पड़ा मैंने ऑरेंज शेडिंग से दिखाया है क्या होता है, और फिर ऑरेंज शेडिंग का बी से मैंने इंटरसेक्शन लिया, ऑरेंज शेडिंग का वो पार्ट जो बी के अंदर चला गया वो लिया, बी से कॉमन जो है वो ए इंटरसेक्शन बी है राइट। और अगर डिनोमिनेटर देखेंगे तो उसको भी देख सकते हैं, डिनोमिनेटर क्या है, डिनोमिनेटर के लिए मेरी सिर्फ ऑरेंज शेडिंग देखना क्या है, सिर्फ अगर ऑरेंज शेडिंग देखोगे आप राइट, तो ये ए है ये बी था, दोबारा अलग से दिखा देता हूं, ऑरेंज शेडिंग देखना आपने क्या है, ये ए है ये बी था, पहले मैंने ऑरेंज से मार्क करता हूं, पहले मैंने लिया था ए को लिया, ये था ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट दिखा रहा हूं आपको, मुझे वो चाहिए और फिर बी का कॉम्प्लीमेंट जो बी के बाहर है उनको मिलाना है और करना है ये है। तो ये सारी ऑरेंज शेडिंग को मैं कैसे लिख सकता हूँ, दो तरह से निकाल सकता हूँ, पहला तरीका देखना मेरा क्या है, ये इसमें अगर हम देखेंगे ऑरेंज शेडिंग में क्या है, ये सारे में से ये वाला पार्ट माइनस करना है, या चलो ऐसे नहीं, इसको निकालते हैं अलग तरीके से निकालते हैं इसको भी राइट, ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, बी कॉम्प्लीमेंट और ए का यूनियन लेना, ये अभी निकालते हैं इसको, ऐसे निकालेंगे इसको, ए प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट राइट। या तो हमें ये पता हो, ये है ए का ना होना और बी का होना, ये है राइट, ओनली बी है, ये गिवन है हमेशा, नहीं ये नहीं गिवन, दूसरा गिवन है, ये नहीं गिवन है राइट, इट्स ओके। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट निकालना है मुझे, वो है प्रोबेबिलिटी ऑफ ए प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कॉम्प्लीमेंट माइनस प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, ये हमें गिवन, ये तीनों गिवन हम निकाल सकते हैं, ऑल थ्री ऑफ देम आर गिवन, कैसे गिवन है ऑल थ्री ऑफ देम राइट, टोटल प्रोबेबिलिटी फॉर्मूला लगाया मैंने, प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ए 0.7 है, ए कॉम्प्लीमेंट गिवन था तो ए 0.7 हो गया, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी गिवन था तो बी कॉम्प्लीमेंट क्या हो गया, प्रोबेबिलिटी बी गिवन था तो बी कॉम्प्लीमेंट कर दिया 1 में से माइनस करके 0.6 है, और प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट दैट इज ओनली ए वो हमें गिवन है 0.5, तो ये तीनों प्लग इन करके 0.7 प्लस 0.6 माइनस 0.5 तो ये 0.8 आ गया। तो डिनोमिनेटर 0.8 है, न्यूमरेटर भी अभी निकालना है हमें, प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी है, ये कैसे निकालेंगे प्रोबेबिलिटी इंटरसेक्शन बी राइट, प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी निकालना है वो कैसे निकालेंगे, हमें प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट ए इज प्रोबेबिलिटी ओनली ए प्लस प्रोबेबिलिटी बोथ ए एंड बी, जो बेसिक डेफिनेशन है, ए के दो पार्ट हैं, या तो ए का पार्ट जो बी से कनेक्ट हो रहा है ये है ओनली ए राइट, ए का पार्ट जो ये है ओनली ए और ये है बोथ ए एंड बी, कॉमन सेंस लगाइए, कि दो पार्ट कर दिए जो बी से कॉमन है और बी के साथ कॉमन है और जो बी के साथ अलग है, ओनली ये बी को हटा के और बी को मिला के ए बन गया, ये पता है हमें 0.7 है, ये पता है हमें 0.5 है, ये आ गया 0.2 आ गया, प्रोबेबिलिटी इंटरसेक्शन बी 0.2 राइट। तो थोड़ा ये क्वेश्चन यहाँ से फिर हमारा 0.2 ओवर 0.814 आ गया राइट। तो काफ़ी कुछ सीखने का है इस क्वेश्चन में, हम शुरू हुए थे कंडीशन प्रोबेबिलिटी से, कंडीशन प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला सीखा है, मैंने रिवाइज किया सीखा तो नहीं है यहाँ पे, ये फॉर्मूला है, फिर इसको जो बड़ी कंपाउंड इवेंट्स ही बन गए न्यूमरेटर में, देखो ये
इसको समझने की कोशिश करिए। इसके भी दो तरह से समझा, पहले हमने ये समझा ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, ए और बी कॉम्प्लीमेंट को मिला दो तो हमारी ये शेडिंग बन जाती है, और साथ में इसका बी से इंटरसेक्शन लेना है, वो पार्ट लेना है जो बी के अंदर है, वो ये पार्ट है ए इंटरसेक्शन बी। ये मेरा ये आ गया। अब डिनोमिनेटर में मेरा क्या आया था, प्रॉबिलिटी ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट, वो हम डायग्राम से मैं देखने की कोशिश कर रहा था, तो वो कुछ देखना मिल जाए तो यहाँ पे कि कोई इजी तरीके से निकल जाए, इजी तरीका नहीं था ना, टोटल प्रॉबिलिटी फॉर्मूला लगा दिया, वहां से निकाल दिया टोटल प्रॉबिलिटी फॉर्मूला से, राइट ये आ गया। फॉर दैट सब कुछ गिवन था, हमने सब प्लग इन करके निकाल लिया, ये किया हमने। See, this is again very confusing question. If you do a mistake here, couple has two children, find the probability both are boys. If it is known that, it's again conditional probability. Ab couple has two children, right? First and second. तो यहाँ पे हम देखेंगे चार केस बनते हैं, जनरली हम गलती कर देंगे, दोनों बॉय दोनों गर्ल और एक बॉय एक गर्ल, तीन ही केस तो बनेंगे नॉर्मली, लॉजिकली सोचोगे तो तीन केस बन रहे हैं, लेकिन नहीं चार केस हैं। ये गलती हो सकती है इसमें कि अब बॉय है, दोनों बॉय हैं, यंगर वाला भी बॉय है और ओल्डर वाला भी बॉय है, एल्डर ओल्डर कुछ भी कह सकते हो, बॉय है, या उल्टा केस, एक केस ये हो गया दोनों बॉय हैं, एक है गर्ल है जो यंगर है और गर्ल ही है जो ओल्डर है, दोनों गर्ल्स हो गई, ओल्डर यंगर दोनों गर्ल्स हैं, दोनों बॉयज हैं ओल्डर एल्डर, एक है गर्ल है जो यंगर है, बॉय है तो ओल्डर है, ये दो केस हुए। अब दूसरा केस हुआ कि बॉय गर्ल है, लेकिन बॉय गर्ल ऐसे भी तो हो सकते हैं, बॉय है जो यंगर है और गर्ल है जो ओल्डर है, तो ये चार केस थे। बाकी अगर आपने केस निकाल लिए फिर गलती नहीं होगी, देयर आर फोर केसेस, अ कपल हैज टू चिल्ड्रन सो दे कैन बी फोर ऑप्शंस नॉट थ्री ऑप्शंस, इन कॉमन सेंस जैसे तीन ऑप्शन है लेकिन चार ऑप्शन है कि एक बॉय एक गर्ल में दो ऑप्शन होती है, यंगर बॉय ओल्डर गर्ल एंड यू नो यंगर गर्ल एंड ओल्डर बॉय, चार ऑप्शन है। इसके बाद क्वेश्चन आसान होगा, इफ इट इज नोन दैट निकालने प्रोबेबिलिटी बोथ बॉयज, इसकी चांसेस निकालने लिए कंडीशनल प्रोबेबिलिटी है, गिवन दैट ये पार्ट है इसका पहला वाला, वन ऑफ द चिल्ड्रन इज अ बॉय, वन ऑफ द चिल्ड्रन इज अ बॉय, तो उसमें वन ऑफ द चिल्ड्रन एक तो बॉय है, तो एटलीस्ट मतलब इसका मतलब होता है एटलीस्ट वन बॉय, तो ढंग से लिखा नहीं लेकिन मानते यही है कि वन ऑफ द चिल्ड्रन इज अ बॉय, दोनों में से एक बॉय है, राइट right? एग्जैक्टली एक बॉय नहीं है, एग्जैक्टली एक बॉय है, वो अलग क्वेश्चन अलग हो जाता है, एग्जैक्टली वन बॉय नहीं है, वन ऑफ देम इज बॉय, अगर एग्जैक्टली वन बॉय है तो क्वेश्चन ही नहीं बनेगा, ये मान के कि एक बॉय है मैं दोनों बॉय की प्रॉबिलिटी निकालनी है, तो एग्जैक्टली वन बॉय तो वैसे ही नहीं बना, दो बॉय तो है ही है, ये गिवन इवेंट कि एक बॉय है, अगर एग्जैक्टली वन बॉय बोलेंगे, अगर इसमें कहते हैं एग्जैक्टली वन बॉय आपको इम्पॉसिबल जीरो प्रॉबिलिटी है, अगर समझ देखना ये मान के कि एग्जैक्टली वन बॉय हो चुका है, फाइंड द प्रॉबिलिटी बोथ बॉयज, नो जीरो, अगर एग्जैक्टली वन बॉय बोल रहे हो दोनों बॉय कैसे हो सकते हैं, ये मान के कि एग्जैक्टली वन बॉय है, फाइंड प्रोबेबिलिटी बोथ बॉयज जीरो, तो ये वन बॉय बोला एटलीस्ट वन बॉय, मतलब वन बॉय का बोलने का मतलब कम से कम एक बॉय तो है, एटलीस्ट वन बॉय, तो फॉर्मूला लगाएंगे, एलिमेंट वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, एन बोथ बॉयज भी होने चाहिए, साथ में एटलीस्ट वन बॉय भी होना चाहिए, एटलीस्ट वन बॉय भी हो और साथ में दोनों बॉय भी हो, डिवाइडेड बाय एटलीस्ट वन बॉय, तो हम न्यूमरेटर देखेंगे दोनों बॉय होना और एटलीस्ट एक बॉय होने का कॉमन क्या, दोनों होने का मतलब बोथ बॉयज, और डिनोमिनेटर में सेम है, अब दोनों बॉय का एक ही केस है वन आ गया, और एटलीस्ट वन बॉय का तीन केस है, एटलीस्ट वन में इसको काउंट करेंगे, एटलीस्ट में इसको काउंट कर रहे हैं, एटलीस्ट में इसको काउंट कर रहे हैं, एटलीस्ट वन बॉय में इसको काउंट कर रहे हैं, एटलीस्ट वन बॉय में ये नहीं कर रहे हैं दोनों गर्ल्स को छोड़ के, बाकी तीनों केस काउंट कर रहे हैं, थ्री आ गया, थ्री केस है, मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे, ऐसे समझ लो एन के अंदर ये केस है, बॉय ओल्डर बॉय यंगर, बॉय ओल्डर गर्ल यंगर, गर्ल ओल्डर बॉय यंगर, ये तीन केस है यहाँ पे, यहाँ सिर्फ एक ही केस है इसको काउंट करना है, बॉय ओल्डर बॉय यंगर, तो आंसर 1/3 हो गया, ये तो कंफ्यूजिंग था लेकिन बट यही था इसमें कि केसेस वाला, अगर बी पार्ट देखेंगे अगेन प्रोबेबिलिटी बोथ बॉयज दोनों बॉय हों, गिवन दैट ओल्डर चाइल्ड इज अ बॉय, ओल्डर इज बॉय, तो यहां भी हमने कहा कि यहां ओल्डर बॉय बोथ बॉयज का इंटरसेक्शन यहां लेना है, राइट न्यूमरेटर में लेना है एलिमेंट के फॉर्म में कि बोथ बॉयज इंटरसेक्शन विद ओल्डर बॉय,
दोनों मतलब दोनों बॉय हो गए इसके मतलब, ये कह रहे हैं ये भी होना चाहिए ये भी होना चाहिए, दोनों बॉय भी होना चाहिए ओल्डर भी बॉय होना चाहिए, मतलब दोनों बॉय हो गए। यहाँ पे हम कह रहे हैं खाली ओल्डर बॉय, ये निकालो कि ओल्डर बॉय है तो न्यूमरेटर में तो वन ही केस आया खाली, यहाँ पे जो केस आए हैं केस ही लिख लेते हैं, यहाँ पे दोनों बॉय आए हैं ओल्डर बॉय बॉय यंगर, यहाँ पे केस आए हैं ओल्डर बॉय होना चाहिए बॉय ओल्डर, और यंगर में बॉय हो सकता है। दूसरा केस है बॉय ओल्डर गर्ल यंगर, ये हो सकता है क्योंकि ये कंडीशन मीट करनी है, गिवन था कि भाई ये तो पक्का है कि बॉय ओल्डर है, यंग वाले के बारे में कुछ नहीं पता, वो बॉय भी हो सकती है गर्ल भी हो सकती है, दो केस है तो 1/2 आ गई प्रॉबिलिटी, कंडीशनल प्रॉबिलिटी 1/2 आ गई राइट। तो इसमें खाली कंडीशनल प्रॉबिलिटी की कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, लॉजिक की कॉम्प्लेक्सिटी भी है, बॉय गर्ल गर्ल बॉय ओल्डर यंगर, उसमें थोड़ा ध्यान से बच के आपने करना है कि मिस्टेक नहीं करनी है। तो ये क्वेश्चन था, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था ये, दिस आई कैन स्किप, नॉट वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन राइट, दिस इज वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, क्विकली देख लेते हैं। फॉर टू इवेंट्स ए एंड बी ये गिवन है, प्रॉबिलिटी ऑफ ए इज सेम एज प्रॉबिलिटी ए गिवन बी, इसका मतलब ये होता है ए एंड बी आर इंडिपेंडेंट इवेंट्स, कि ए की प्रॉबिलिटी निकालना है और ए की कंडीशन प्रॉबिलिटी निकाली है बी के बाद, बी के होने के बाद ए की कंडीशन प्रॉबिलिटी, और दोनों बराबर आ रही है, मतलब बी इज नॉट एबल टू अफेक्ट ए, बी इज नॉट एबल टू इन्फ्लुएंस ए, बी इज इंडिपेंडेंट ऑफ ए और ए इज इंडिपेंडेंट ऑफ बी, ए एंड बी आर इंडिपेंडेंट। तो ये कॉन्सेप्ट था ये, जो कि वन और प्रॉबिलिटी 1/4 है, और प्रॉबिलिटी बी गिवन है, गिवन है, ये देखो चॉइसेस देखनी है, ए एंड बी आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव हैज नथिंग टू डू विद इंडिपेंडेंट इवेंट्स, अलग कॉन्सेप्ट है बिल्कुल। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव की बात तो तब होती है कि प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी जीरो होता है, ये डेफिनेशन है, दिस इंप्लाइज इफ दिस देन ए एंड बी आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, ये डेफिनेशन है उसकी, ये तो कहीं आ भी नहीं रही है बात, तो कुछ नहीं कह सकते, ए एंड बी इंडिपेंडेंट इवेंट्स करेक्ट है, और मोर देन वन चॉइस है स्टार लगा हुआ है तो हम प्रॉबिलिटी निकाल लेते हैं इसमें। जैसे यहाँ पे हम ये चीज देखेंगे, देखो ए कॉम्प्लीमेंट है, ये आप देखना है कि हमें पता है कि एक प्रॉबिलिटी ऑफ एन इवेंट प्लस प्रॉबिलिटी ऑफ इट्स कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट इज यूनिटी राइट, ये तो पता है स्टैंडर्ड रिजल्ट है। ये भी ट्रू है, प्रॉबिलिटी ऑफ एन इवेंट गिवन ऑन सम इवेंट इन दिस केस बी, अभी ई के फॉर्म में लिख लेते हैं, कोई ई गिवन इवेंट है, प्रॉबिलिटी ऑफ इट्स कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट ऑन द सेम बेस ई ऑन द सेम गिवन इवेंट इज ऑल्सो वन, तो ये तो वन है ही है, लेकिन ये कंडीशन प्रॉबिलिटीज हो रही है सेम बेस के ऊपर सेम गिवन इवेंट पे, वो भी वन है, ये रिजल्ट हमने याद रखना है। तो यहां से हमें अब बी के केस में लिख लेते हैं, ये प्रॉबिलिटी ए गिवन बी प्लस प्रॉबिलिटी ए गिवन बी कॉम्प्लीमेंट इज ऑल्सो वन, हमें ये चाहिए, हमें सॉरी ये तो गलत लिख लिया मैंने, गलती है मेरे को, प्रॉबिलिटी ए कॉम्प्लीमेंट ऑन द सेम बेस बी इज वन, हमें ये चाहिए और ये गिवन है 3/4, ये गिवन है 1/4, तो आ गया प्रॉबिलिटी ए कॉम्प्लीमेंट गिवन बी इज 1 - 1/4, 3/4 आ गया। तो ये इजी था ये वाला, ये भी ट्रू हो गया, ये ट्रू है तो ये कैसे ट्रू हो सकता है, ये रिजल्ट हमने जो यूज किया है इससे डायरेक्ट हो गया क्वेश्चन ये। और हम प्रॉबिलिटी म्यूचुअली एक्सक्लूसिव में चेक नहीं कर सकते, क्योंकि प्रॉबिलिटी ए इंटरसेक्शन बी हम ऐसे निकाल सकते हैं, लेकिन प्रॉबिलिटी ऑफ बी नहीं पता हमें क्या है, ये जीरो चेक करने के लिए मैं ये निकाल सकता था, लेकिन पता ही नहीं मुझे कि प्रॉबिलिटी ऑफ बी क्या है, तो मैं म्यूचुअली एक्सक्लूसिवनेस के बारे में कुछ नहीं बोल सकता हूं। A box contained 10 mangoes, out of which 4 are rotten. So write 6 are good, 4 are rotten. 2 mangoes are taken together. ये solution बहुत फर्क होगा, आप ये miss कर दोगे तो। दोनों को simultaneously निकाला है 10 में से 2 mangoes को. If one of them is found to be good, एक उनमें से good है, again condition probability है, एक good है, find the probability other is also good. तो ये है, हमें किसकी प्रॉबिलिटी निकालनी है, अदर इज गुड की, गिवन क्या है, वन इज गुड, गिवन इवेंट है कि एक सही है दूसरा भी सही होगा, इसके चांसेस निकालो क्या कंडीशन प्रॉबिलिटी होगी, कभी गिवन इवेंट होगी तो कंडीशन प्रॉबिलिटी है, और क्वेश्चन में क्लियरली लिखा है गिवन इवेंट है, इफ वन ऑफ देम इज फाउंड टू बी गुड, ये गिवन इवेंट है, हो चुका है, एक उनमें से सही है, इसके चांसेस क्या है दूसरा भी सही होगा, दूसरा भी गुड क्वालिटी का होगा। तो फॉर्मूला फिर वही लगाएंगे, प्रॉबिलिटी लगा लेते हैं, प्रॉबिलिटी है वाला फॉर्मूला, एलिमेंट वाला भी कर सकते हैं वैसे तो, एलिमेंट का भी कर लेते हैं, प्रॉबिलिटी की जरूरत नहीं है कि सॉरी ऐसे आएगा, एलिमेंट का अदर गुड
शॉर्ट में लिख रहा हूं, इंटरसेक्शन फर्स्ट गुड, पहला भी गुड होना चाहिए, अदर भी गुड होना चाहिए। यहां पे मैंने लिखा है वन इज गुड, दोनों में से एक गुड है एलिमेंट वाला, ये मैंने कर लिया। अब मुझे इसमें परमुटेशन कॉम्बिनेशन चाहिए और कुछ नहीं चाहिए, एलिमेंट्स निकालने कि एक ये भी गुड और ये भी गुड, दोनों गुड है, तो दो मैंगो सेलेक्ट किए हैं टुगेदर, दोनों ही गुड होने चाहिए, दोनों ही इनमें से सेलेक्ट किए हैं, 62 ये आ गया राइट। अब नीचे वन इज गुड, इनमें से एक गुड होगा राइट, तो इसमें ध्यान से करना है कि इनमें से एक, ये फिर वो एटलीस्ट वन गुड वाली बात आ गई। अगर एक गुड है, ये नहीं एग्जैक्टली वन गुड नहीं है, दोनों गुड भी हो सकते हैं, तो या तो ऐसे निकालो वन में से कोई भी गुड नहीं है, टोटल में से माइनस कर दिए कोई भी गुड नहीं है, ऐसे या दो केस बना के कर लेते हैं कि या तो दोनों गुड है या वन गुड है, दोनों गुड है 62 तो आएगा ही आएगा, और वन गुड है, एक गुड में से लिया और एक खराब में से लिया, ये है राइट। या आप ऐसे कर लोगे 62 में से आपने डिनोमिनेटर जब निकाला, आपने कहा टोटल तो इतने ही भेजने निकालने के, इनमें से माइनस कर देते हैं, एक केस ही नहीं चाहिए हमें कि जब यू नो दोनों ही रॉटन है 42, वन इज गुड मतलब एटलीस्ट वन इज गुड है, अंडरस्टूड है, एटलीस्ट वन इज गुड, एक तो पता है गुड है, दूसरा भी गुड हो सकता है, इसके मतलब एटलीस्ट वन गुड तो है ही कम से कम, ये मतलब है, तो दोनों राइट, तो सेम ही आएगा, किसी भी ऐसे निकाल लिया कि दोनों गुड है, और दूसरा केस है कि एक गुड है और एक खराब है, ये हमने कहा टोटल तो इतने वेज है निकालने की, उनमें से माइनस कर दिया, दोनों ही खराब है, प्रॉबिलिटी दैट द आउट ऑफ 10, स्किपिंग अ टाइम चेक, आउट ऑफ 10 persons ऑल बॉर्न इन अप्रैल, सब अप्रैल में है, एटलीस्ट टू हैव द सेम बर्थडे, देर आर 10 पीपल, ऑल ऑफ देम वर बॉर्न इन अप्रैल, नाउ फाइंड द प्रॉबिलिटी एटलीस्ट टू हैव द सेम बर्थडे, प्रॉबिलिटी एटलीस्ट टू सेम बर्थडे, तो जब भी एटलीस्ट आएगा, एटलीस्ट टू, तो हम हमेशा करते हैं कि वन माइनस नो वन, इसका कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट क्या होगा कि दो, कम से कम दो का बर्थडे तो सेम हो, या तीन का, एटलीस्ट टू में क्या होगा, दो का सेम डे पे है, तीन का सेम डे पे है, चार का सेम डे पे है, पांच का, छह का, ऐसे चलेगा, दस का, दस सेम डे पे है। इसका उल्टा क्या हुआ कि दो से कम वालों का सेम डे पे है, अब सेम डे में वन का सेम डे पे तो सेंस नहीं बनेगी, एक का सेम डे पे है तो कोई सेंस ही नहीं बनेगी लॉजिक की, मतलब किसी का भी सेम डे पे नहीं है, नो वन इज, नो वन ऑन द सेम डेट, ये है। जब भी एटलीस्ट आएगा तो हम कॉम्प्लीमेंट्री निकाल लेते हैं, इजी काउंटिंग है ये सब केसेस को काउंट करना, दो का सेम पे है, तीन का सेम पे है, चार का सेम डे पे, पांच नहीं, वन माइनस किसी का भी सेम पे नहीं है, किसी का भी सेम पे नहीं है, 30 डेज है हमारे राइट, और हमारे 10 लोग हैं, तो वही समझ, जब काफी बार किया हमने कि हर इसका बर्थडे 30 में से किसी भी दिन हो सकता है, पहले डिनोमिनेटर निकाल रहे हैं क्या ऑप्शंस हैं, अप्रैल में बर्थडे है, किस दिन है, कोई जरूरी नहीं, कहीं भी हो सकता है, 30 डेज, P1 कभी भी हो सकता है, पॉसिबल वे, ये भी 30 डेज में कभी हो सकता है, ये भी 30 डेज में कभी हो सकता है, 30 30 10 times है, 32 तो पार्ट 10 आ गया, क्योंकि P1 पर्सन का बर्थडे 30 में से किसी भी दिन हो सकता है, तो 30 में 30 ऑप्शन है चूज करने का बर्थडे उसका, P2 का भी 30 ऑप्शन है, लेकिन ये पॉसिबल वे है। अब न्यूमरेटर में करना है, इस तरह से करना है कि दो का भी सेम बर्थडे पे, सेम डे पे नहीं होना चाहिए, वो कोई दो सेम जगह लिफ्ट से नहीं निकलना चाहिए, उस तरह की बात है, सेम लॉजिक है। तो मैंने 30 में से 10 डेज चूज कर लिए जिनमें उनका बर्थडे होगा, वही लॉजिक निकल रहा है इसमें देखो, और अब उनका, अब 10 दिन है मेरे पास और 10 लोग हैं, कितने वेज में कर सकता हूँ, 10 factorial, सी ये 10, ये मेरे 10 लोग हैं, उनका बर्थडे 10 दिन ही होना चाहिए, लेकिन सेम डे किसी का नहीं होना चाहिए, ये मेरे डेज हैं राइट। तो इसको मैं, अगर मैंने ऑर्डर किया, एक बार ऑर्डर किया तो ये मेरे बर्थडेज बन गए, इसका ऑर्डर मैं चेंज करूंगा, सपोज मैं उल्टा कर देता हूँ और फिर मैप करता हूँ, तो मेरा P10 का बर्थडे D1 में आ गया, तो एवरी वे ऑफ ऑर्डरिंग P1 P2 P3 अमंग देमसेल्फ विल जनरेट one way of setting up their orders so that no two are on the same day. So we multiply with 10 factorial. Same जो हमने set के elements के साथ किया था lift में जब कब कर रहे थे same किया था, same type of question है ये, right? I just realized otherwise I would have skipped this question.
सेम लॉजिक बन रहा है इसमें कि हमें किन्हीं दो का सेम पे, वही लिफ्ट, कोई दो सेम जब फ्लोर पे नहीं निकालना चाहिए, बर्थडे सेम पे नहीं आना चाहिए। सो सेम कहना चाहिए, ये हमारे फ्लोर्स हैं 30 डेज, इस तरह के 30 फ्लोर्स हैं, तो हमने पहले 10 फ्लोर चूज कर लिए जो जहाँ पे लोग बाहर निकलेंगे। तो सेम क्वेश्चन, बस ओनली द फ्लोर्स एंड वहाँ पे पीपल थे, यहाँ पे मंथ्स के डेज एंड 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 पीपल है। Now, two dice are rolled one after the another. Probability that number on the first is smaller than the number on the second. दो डाइस हैं, इस पे सपोज एक्स वन लिया, इस पे एक्स टू लिया, फाइन प्रॉबिलिटी दैट नंबर ऑन एक्स वन इज स्मॉलर देन नंबर ऑन एक्स टू डाइस पे। तो हम अगर ऐसे केस बनाएंगे, एक तरीका हम ऐसे केस बनाएंगे, इस पे वन आएगा तो इस पे टू आ सकता है, इस पे टू टू सिक्स कुछ आ सकता है, ये हो गया। इस पे नंबर टू आया तो ये नंबर छोटा होना चाहिए, इस पे 3 to 6 आ सकता है, ये 5 ways हो गया, ये 4 ways हो गया। ये नंबर 3 आया तो यहाँ पे 4 to 6 हो सकता है, 3 ways आ गया। ये 4 आया इस पे नंबर, तो ये 5 or 6 हो सकता है, 2 ways आ गया। यहाँ 5 आया तो यहाँ पे खाली 6 ही हो सकता है, तो ये 1 way हो गया, राइट। और यहाँ 6 तो पॉसिबल नहीं है, यहाँ पे क्या आएगा, छोटा नंबर चाहिए, तो हमने 15 काउंट कर लिया, एक तरीका ये था इसका। तो हमारे 15 पॉसिबल वेज हैं, टोटल 36 है, सो 5 by 12 हो गया, राइट। तो ये तरीके से दूसरा भी हम तरीका सीखेंगे कि पहले पे नंबर छोटा आना चाहिए था, ये था। तो हमने कहा कि 3 सिनेरियो बनते हैं, या तो फर्स्ट डाई पे नंबर छोटा होगा सेकंड से, या सेकंड डाई पे, फर्स्ट डाई पे नंबर पहले पे, सॉरी फर्स्ट पे छोटा, फर्स्ट पे छोटा है सेकंड से, फर्स्ट पे बड़ा है सेकंड से, या फर्स्ट और सेकंड का इक्वल है। ये 3 केस हो गए, और कोई एग्जॉस्टिव बन गया, या तो छोटा नंबर होगा फर्स्ट पे सेकंड से, या बड़ा नंबर होगा फर्स्ट पे सेकंड से, या बराबर होंगे, और इन दोनों की प्रोबेबिलिटी बराबर होगी। क्योंकि ऐसा को पहला ये बेचारा कि फर्स्ट का नंबर छोटा और फर्स्ट का नंबर बड़ा इक्वी प्रोबेबल है, तो हमने कोई बाइसिंग नहीं करी है, कोई ऐसा कोई डाई को ऐसे नहीं करा है कि डाई को घिस दिया है, डाई को इक्वी प्रोबेबल होगा कि जितनी बार छोटा आएगा फर्स्ट पे डाई पे नंबर, उतनी बार बड़ा भी आएगा, तो ये इक्वल प्रोबेबल लेते हैं इसको। तो ये हमें निकालना था, ये 2 times हो गया प्रोबेबिलिटी एक्स वन लेस देन एक्स टू, क्योंकि इक्वल थे, क्योंकि प्रोबेबिलिटी एक्स वन ग्रेटर देन एक्स टू इज इक्वल टू प्रोबेबिलिटी एक्स वन लेस देन एक्स टू, ये इक्वल है, इसलिए हमने इनको इक्वल कर लिया और इसको राइट पे भेज दिया, ये करा। तो यहां से मेरा इस तरह से भी कर सकते हो कि प्रोबेबिलिटी एक्स वन लेस देन एक्स टू इज इक्वल टू 1 minus प्रोबेबिलिटी एक्स वन इक्वल नंबर आ रहे हैं दोनों पे डिवाइडेड बाय 2। इक्वल नंबर आना बड़ा इजी है कि इस पे नंबर 1 आ रहा है तो इस पे भी 1 आ रहा है, 2 आ रहा है तो 2 भी आ रहा है, 6 केस बनेंगे, 3 3 आ रहा है, 6 6 आ रहा है, 6 केस, 6 तरह से हो सकता है ये 6 by 36 डिवाइड बाय 2, राइट। तो इस तरह से भी आप कैलकुलेट कर सकते थे, 30 by 2 into 36, राइट, 15 by 36, 5 by 12। दिस वाज अनदर वे ऑफ डूइंग दिस क्वेश्चन। इसका एक मॉडिफाइड वर्जन ये बनता है कि उसको बस कॉम्प्लेक्स कर दिया है कि दोनों जो प्लेयर हैं, या पेयर ऑफ डाइस हो गया, प्लेयर हैं, प्लेयर तो वर्ड नहीं था इसमें, शायद टू डाइस था खाली, कि अब वो पेयर ऑफ डाइस की बात हो रही है, पेयर ऑफ डाइस थ्रोन 2 times है, तो एक मेरा जो एक्स वन है वो सम ऑफ द नंबर है, अगर ये ए और बी है, ए प्लस बी है, और जो एक्स टू है वो सम ऑफ दीज नंबर है, सी एंड डी। क्वेश्चन सेम है कि x1 less than x2 निकालना है, probability x1 x2 x निकालना है, जो कि होगा 1 minus probability x1 equals to x2 divided by 2, same concept है, बस थोड़ा complex हो गया, pair of dice है और यहाँ भी pair of dice है, ये आ गया। तो आपको ये निकालने में टाइम लगेगा कि x1 x2 ये निकालना है, probability कि दोनों पे die, दोनों pair of dice पे equal number है, राइट, बताइए sum equal है, ये करना है। तो हम sum कितना minimum हो सकता है, ये sum देखना है दोनों पे same हो, sum 2 हो सकता है, तो इससे भी ये ए प्लस बी और ये सी प्लस डी है, जो कि एक्स वन है, ये एक्स वन, ये एक्स टू, ये 2 2 हो सकता है, ये 3 3 हो सकता है, ये 4 4 हो सकता है, सम की बात कर रहा हूँ, 5 5 हो सकता है, ये चलेगा, लास्ट में मैक्सिमम सम कितना होता है, 12 12 12। तो यहाँ पे आपको काउंटिंग में ज्यादा टाइम लगेगा, इस पे भी सम 2 आ रहा है, इस पे भी सम 2 आ रहा है, ये 2 ways में हो सकता है, 3 3 3 ways में हो सकता है, ये आप इस तरह से कर लेना, अभी जरूरत नहीं है कि बस इसको निकालने में टाइम लगेगा, कि जहां पे हम कह रहे हैं दोनों डाइस, पेयर ऑफ डाइस पे सम सेम आना चाहिए, कितने वेज में हो सकता है, ये करना है, राइट। ये है, तो यहाँ पे मेरा जो पहला
ये दोनों टाइप है, सम टू आ रहा है इस पे भी, तो इस पे भी सम टू चाहिए हमें, दोनों पे सम टू है इसके चांसेस ब्रेक कर। इस पे सम थ्री आ रहा है तो इस पे भी सम थ्री आ रहा है, सम द पेयर ऑफ डाइस ऐसे चलेगा। इस पे 12 आ रहा है तो इस पे भी 12 आ रहा है, इस तरह से सम बनेगा। और ये टू आता है वन वे के अंदर, सो वन इंटू वन ये वन स्क्वायर, और ये मेरा जब सम थ्री आ रहा है तो दो तरह से आ सकता है, टू वन वन टू, टू स्क्वायर हो गया। सम मेरा जो फोर है वो तीन तरह से आता है, वन थ्री टू टू थ्री वन, थ्री थ्री टाइप सम फोर जो है, तो थ्री स्क्वायर हो गया। ऐसे चलता है फिर ये फोर स्क्वायर, फिर फाइव स्क्वायर, ऐसे चलेगा। फिर डिक्रीज भी होना शुरू हो जाता है, फिर जब सम सेवन होगा तो सिक्स फेज में होता है, फिर वो कम होना शुरू हो जाएगा। फाइव स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर प्लस थ्री स्क्वायर प्लस टू स्क्वायर प्लस वन स्क्वायर, ये सिक्स सिक्स वाला केस है वन, नहीं तो ये है। थोड़ा कॉन्सेप्ट सेम था बट कैलकुलेशन बढ़ गई, क्योंकि नंबर इक्वल सिर्फ सिंगल डाई पे नंबर इक्वल की बात नहीं हो रही थी, पेयर ऑफ डाइस पे नंबर इक्वल की बात हो रही है। देर आर 20 कार्ड्स, टेन ऑफ दीज कार्ड्स हैव लेटर आई प्रिंटेड ऑन देम, सो देर आर 20 कार्ड्स एंड 10 ऑन वन दिस साइड, 10 ऑन दिस, ऑन दीज 10 कार्ड्स लेटर आई इज प्रिंटेड हर एक के ऊपर, और ये जो 10 कार्ड्स हैं लेटर टी इज प्रिंटेड, राइट। इफ थ्री कार्ड्स आर ड्रॉन विदाउट रिप्लेसमेंट, वन बाय वन विदाउट रिप्लेसमेंट, तीन कार्ड निकाले हैं, जस्ट अ मिनट सॉरी, got restarted, sorry. I and there are 10 cards with T letter written on them. And if cards are drawn one by one without replacement and kept in the same order, पहला कार्ड निकाला जो भी लेटर था हमने नोट कर लिया उसको, आई था टी था, फिर सेकंड कार्ड निकाला जो भी लेटर था नोट कर लिया सपोज आई था, फिर थर्ड निकाला फिर हमने सपोज नोट कर लिया टी था, दैट्स एक्सपेरिमेंट गोइंग ऑन, प्रोबेबिलिटी ऑफ मेकिंग द वर्ड आई आई टी, राइट, प्रोबेबिलिटी ऑफ मेकिंग द वर्ड आई आई टी, दिस वर्ड इज अ वेरी डेंजरस वर्ड, this word has made life of you know millions and millions of student hell, so that's what this word is, so many people would be hating this word. Now IIT banega to bahut straightforward question hai, pehle mujhe I aa jaye mera tabhi to IIT banega, order hona chahiye, fir mujhe koi agla letter bhi I chahiye aur mujhe fir agla letter bhi agla T chahiye, so I want you know this first I should come and then I should come again and then T should come, one by one nikal rahe hain विदाउट रिप्लेसमेंट, रिप्लेस नहीं कर रहे हैं, विदाउट रिप्लेसमेंट है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पहला कॉमन सेंस से लगाएंगे, पहला लेटर आई चाहिए मुझे, तीनों काम करने हैं, पहला आई होना चाहिए, सेकंड भी आई होना चाहिए और थर्ड टी होना चाहिए। पहला लेटर आई कितने वेज में आ सकता है, दस टोटल, दस दस पे आई लिखा हुआ है, टोटल 20 टिकट्स हैं, 10/20 हो गया या हाफ कह दो उसको। अब इसके बाद अब सेकेंड आई आना चाहिए, लेकिन इसके बाद मेरे 9 आईज बचे हैं, 10 मेरे टीज बचे हैं, फिर आई आना चाहिए, 9/19 हो गया, 9 आई है टोटल विदाउट रिप्लेसमेंट है, एक आई चला गया आ चुका है उसको रिप्लेस नहीं किया, 9 आई लेटर्स बचे हैं और टोटल 19 हो गए। और फिर लास्ट में मेरे को टी चाहिए और 10 टी बचे थे, टोटल 18 थे। तो हमने इंडिविजुअल प्रॉपर्टीज को ऐसे मल्टीप्लाई कर दिया, ऐसे मल्टीप्लीकेशन थियोरम कहते हैं इसके अंदर, मल्टीप्लीकेशन थियोरम है, राइट। इसको आपने शायद ऐसे पढ़ा होगा लेकिन जरूरत नहीं होती, पहले मेरा आई होना चाहिए, फिर मेरा दोबारा आई आएगा मान के पहला लेटर भी आई था, फिर थर्ड लेटर टी आना चाहिए मान के पहले दोनों लेटर आई थे, इसको जरूरत नहीं होती बट ऐसे हम इस तरह से मल्टीप्लिकेशन थ्योरम लगा रहे हैं हम यहाँ पे, राइट। ये हमने ऐसे इस तरह से राइट मल्टीप्लिकेशन थ्योरम लगा ये, बट हम सीधा कॉमन सेंस से लिख सकते हैं तीन प्रॉबिलिटीज को मल्टीप्लाई करना है, क्योंकि तीन काम होने चाहिए, पहला लेटर आई आना चाहिए, आ गया 10/20 है, 10 आई लेटर है टोटल 20 है, फिर अगला भी आई आना चाहिए, 9 आई लेटर रह गए थे एक वापस नहीं रिप्लेस किया हमने, लेकिन टोटल एक कम हो गया 19 हो गए, रिप्लेस नहीं किया था, और फिर हमें टी निकालना है और 10 टी थे लॉट में, टोटल 18 रह गए थे, तीनों प्रॉबिलिटीज को मल्टीप्लाई कर लिया, राइट। सो दिस इज वेरी टिपिकल क्वेश्चन इन टर्म्स ऑफ प्लेइंग द गेम, अ बॉक्स कंटेन्स m white balls
एन ब्लैक बॉल्स, एम वाइट है और एन ब्लैक है. टू प्लेयर्स ए एंड बी ऑल्टरनेटली ड्रॉ बॉल फ्रॉम द बैग रिप्लेसिंग द बॉल ईच टाइम आफ्टर ड्रॉ. तो एक एक करके दोनों बॉल निकाल रहे हैं बैग में से और रिप्लेस भी कर रहे हैं, उसके बाद कलर को ऑब्जर्व करके रिप्लेस भी कर रहे हैं. ए बिगेंस द गेम, ए ने पहले स्टार्ट करा है. इफ प्रॉबिलिटी ऑफ ए विनिंग, विनिंग मीन्स लाइक ड्रॉइंग अ वाइट बॉल, इज ट्वाइस द प्रॉबिलिटी ऑफ बी विनिंग. प्रॉबिलिटी ऑफ ए विनिंग इज ट्वाइस द प्रॉबिलिटी ऑफ बी विनिंग. और दोनों में से कोई तो जीतेगा, तो ए की प्रॉबिलिटी 1/3 हो गई, ए की 2/3 हो गई, तभी ट्वाइस होगा क्योंकि दोनों का सम भी तो, अगर इसको मैं एक्स ले लेता हूँ, इसको वाई ले लेता हूँ, तो एक्स इक्वल टू 2y है. और सम वन है, ध्यान रखना कि म्यूचुअली कॉम्प्लीमेंट्री है दोनों में से, सॉरी एग्जॉस्टिव है, दोनों में से कोई तो जीतेगा, दोनों का सम वन है. तो यहाँ से प्लग इन करके यू नो, तो एक्स को 2y प्लग इन करके 2y प्लस वाई इक्वल टू 1, वाई इक्वल टू 1/3 आ गया और x 2/3 आएगा, डबल x 2/3 आ गया. ये कॉमन सेंस है कि 1:2 रेशियो में डिवाइड करना है, 1 को डिवाइड करना है 1:2 रेशियो में, तो 1/3 2/3 ही तो आएगा, तो ये 2/3 है प्रॉबिलिटी ऑफ ए. ये हमें गिवन है, हमें रेशियो निकालनी है एमएस टू एन की, प्रॉबिलिटी नहीं निकालनी, रेशियो निकालनी है एमएस टू एन की. तो प्रॉबिलिटी ऑफ ए विनिंग निकालनी पड़ेगी जो 2/3 है. अभी टिपिकल क्वेश्चन है, ईजी नहीं है, पहले किया होता है, लेकिन जनरली ए कैसे जीत सकता है, प्रॉबिलिटी ए विन्स वो कैसे, वो इस तरह से हम म्यूचुअली एक्सक्लूसिव केसेस बनाते हैं. ए विंस इन फर्स्ट अटेम्प्ट, फर्स्ट पहली बार ही उसने बॉल निकाली और वाइट आ गए, बात खत्म. या पहली बार नहीं है, प्रोबेबिलिटी बी ए विंस इन, ए विन की बात कर रहे हैं, ए विंस इन सेकंड अटेम्प्ट, पहली सेकंड अटेम्प्ट में, सेकंड जब अपनी अपनी बॉल निकाली, गोज ऑन चलता रहे कब तक, इंफिनिटी तक. ये हमें गिवन है 2/3, एंडलेस भी हो सकता है, राइट. ए निकाल रहा है विद रिप्लेसमेंट एक्सपेरिमेंट, ए निकाल रहा है ब्लैक बॉल, बी निकाल रहा है ब्लैक बॉल, फिर ए की बारी आई, फिर ब्लैक बॉल, कोई व्हाइट बॉल निकाल ही नहीं पा रहा, इट कैन बी एंडलेस, सो वी से इट गोज अप टू इंफिनिटी. अब ए पहली बार में ही व्हाइट बॉल निकाल रहा है, इसकी प्रॉबिलिटी हो गई एम ओवर एम प्लस एन, गिवन है क्वेश्चन में व्हाइट आने की प्रॉबिलिटी ये है कि एम व्हाइट बॉल है, एन ब्लैक बॉल्स हैं, व्हाइट की प्रॉबिलिटी एम ओवर एन प्लस वन है. अब यहाँ पे आता हूँ मैं, ए ने सेकंड अटेम्प्ट में जीता है, ये बस ध्यान से समझना है. ए सेकंड अटेम्प्ट में जीतने के क्या कंपाउंड इवेंट है, ये ए जीत पहले, ए ने ब्लैक बॉल निकाली, मैं लिख रहा हूँ इसमें ये हो रहा है, ए ने ए ब्लैक, ऐसे लिख रहा हूँ, ए ने ब्लैक बॉल निकाली और फिर बी ने भी ब्लैक बॉल निकाली और फिर ए ने ब्लैक व्हाइट बॉल निकाली है. दिस इज हाउ ए विंस इन सेकंड अटेम्प्ट, ये कंपाउंड इवेंट है, देखो आप ये प्रॉबर्टी ऑफ इंटरसेक्शन है. ये ए ने ब्लैक बॉल निकाली क्योंकि पहले अटेम्प्ट में नहीं जीत रहा, उसको हराना है पहले अटेम्प्ट में, ए विंस इन सेकंड अटेम्प्ट है, तो ब्लैक बॉल निकालेगा तभी तो आगे चलेगी बात. ए ने ब्लैक बॉल निकाली है और बी को तो जिताना नहीं है हमें, ए को जिताना है, तो बी ने भी ब्लैक बॉल निकाली है और जब ए की सेकंड चांस आई है उसने व्हाइट बॉल निकाली है. दिस इज हाउ ए विंस इन सेकंड अटेम्प्ट. तो ऐसे समझाने के लिए लिखा जरूरत नहीं है, लेकिन होगा ये अगर मैं लिखूं, ए ने ब्लैक बॉल निकाली है एन ओवर एम प्लस एन, बी ने भी ब्लैक बॉल निकाली है एन ओवर एम प्लस एन, और फिर ए ने व्हाइट बॉल निकाली है एम ओवर एम प्लस एन. ऐसे ये ए विंस इन थर्ड अटेम्प्ट जो आएगा, थर्ड अटेम्प्ट में ए जीता है, उसमें थोड़ा और मामला गड़बड़ा जाएगा, और बढ़ जाएगा मामला. ए ने ब्लैक बॉल निकाली पहले अटेम्प्ट में, फिर बी की बारी आई उसने ब्लैक बॉल निकाली, फिर ए की सेकंड टर्न आ रही है उसने भी उसने ब्लैक बॉल निकाली है, फिर बी की सेकंड टर्न आ रही है उसने भी ब्लैक बॉल निकाली है, जो ए की थर्ड टर्न आई है उसमें व्हाइट बॉल आई है. ए विंस इन थर्ड अटेम्प्ट, ये है, ये इतनी कंपाउंड इवेंट हो गई है समझने के लिए. तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, ये ब्लैक बॉल आने की प्रॉबिलिटी, 4 बार ब्लैक बॉल निकल रही है पावर 4 कर दो, और लास्ट में व्हाइट बॉल निकल रही है. तो आप देखेंगे इनफाइनाइट जीपी का फॉर्मूला लगेगा, इनफाइनाइट जीपी बन गई है जिसकी फर्स्ट टर्म है एम ओवर एम प्लस एन और कॉमन रेशियो है एन ओवर एम प्लस एन का होल स्क्वायर. ये कॉमन रेशियो ध्यान रखना, ये है कॉमन रेशियो, इस तरह से बन गया. इसको मैं अगर ए ले लेता हूं, ए प्लस ये है, ये कॉमन रेशियो को बी लिया, बी स्क्वायर ए प्लस बी टू द पावर ए, ऐसे चल रहा है, बी टू द पावर 6 है, राइट. तो मैंने ऐसे इनफाइनाइट जीपी का फॉर्मूला लिख लिया, ए ओवर 1 माइनस बी स्क्वायर, बिकॉज बी स्क्वायर कॉमन रेशियो है इसके अंदर, एम ओवर एम प्लस एन ओवर 1 माइनस एम ओवर एम प्लस एन, कैलकुलेशन कर लेना आप, थोड़ा वैसे इक्वल टू 2/3 है. क्वाड्रेटिक बनेगी जो सॉल्व करनी पड़ेगी, दिख रहा है क्वाड्रेटिक है, बट इजी क्वाड्रेटिक है. तो ये इसमें कॉन्सेप्ट है कि ए विंस इन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव केसेस में डिवाइड किया, ए विंस इन फर्स्ट अटेम्प्ट, सेकंड अटेम्प्ट, थर्ड अटेम्प्ट, गोज ऑन.
right? Here, five cards are drawn from a well-shuffled pack of 52 cards. The cards are drawn one by one without replacement. Eh? One by one without replacement. What is the probability of getting three aces? कि हमें पांच कार्ड निकालें, probability of three aces, right? हम क्या करते हैं कि for problem solving without replacement, for problem solving without replacement, probability without replacement draw is same, comes out to be same as simultaneous draw. Answer same आता है, आप without replacement को भी simultaneous मान सकते हैं for problem solving only. Generally तो draw फर्क है, simultaneous मतलब एक साथ निकाला है, without replacement मतलब पहला कार्ड निकाला है और फिर रख दिया, फिर सेकंड कार्ड निकाला है, फिर उसको साइड में रख दिया, फॉर विदाउट रिप्लेसमेंट है, एक ही करके कार्ड निकाला लेकिन रिप्लेस नहीं कर रहे हैं, वेयर साइमल्टेनियसली एक साथ निकाला है, बट आंसर सेम आता है तो हम इसको यही कर सकते हैं, थ्री एसेस टू नॉन एसेस निकालने हैं हमें आउट ऑफ फाइव ड्रॉज, तो साइमल्टेनियस के अंदर तुम्हारा इजी पड़ता है, हमें थ्री एसेस निकालने हैं, पांच में से तीन एस निकाल लिए हमने, सॉरी फोर में से थ्री एसेस निकाल लिए, टोटल फाइव कार्ड निकालने हैं, 48 में से टू नॉन एसेस निकालने हैं, तो ये साइमल्टेनियसली हमने पांच कार्ड ऐसे पिक किए हैं और टोटल कार्ड्स मेरे 52 थे, उसमें से मैंने फाइव कार्ड्स निकालने हैं, तो ये मैंने साइमल्टेनियस मान के प्रोबेबिलिटी निकाली है ऑफ गेटिंग थ्री एसेस एंड टू नॉन एसेस, साइमल्टेनियस मान के, यही आप कहेंगे मैं साइमल्टेनियस नहीं मानता हूँ, मैं इसको विदाउट साइमल्टेनियस मान के करूंगा, तो आपको फिर इस तरह से करना पड़ेगा, फिर थोड़ा टाइम लगेगा, कि एक तरीका है कि ऐसे करना, उसमें भी आप कहोगे मैं ऐसे कर सकता हूँ, बस इतना ही फर्क आएगा, मैंने पहले कार्ड को सेलेक्ट कर लिया, पांच कार्ड को मैंने नंबर ऑफ वेस कितना सेलेक्ट किया, लेकिन विदाउट रिप्लेसमेंट ने ऑर्डरिंग में मैटर कर दी है, कि मेरा अगर कार्ड ऑफ सपोज ये कोई कार्ड ऑफ ये सीवन ऐसे कार्ड आया मेरा, कोई जैक ऑफ स्पेड एंड किंग ऑफ क्लब एंड एस ऑफ डायमंड फॉर एग्जांपल, अब विदाउट रिप्लेसमेंट ये एक ऐसे आना, या डायमंड पहले आ जाना, एस ऑफ डायमंड पहले आना, किंग ऑफ क्लब बीच में आना और जैक ऑफ स्पेड यहाँ आना, या फिर किंग पहले आना, ये सब डिफरेंट और डिफरेंट हैं इन विदाउट रिप्लेसमेंट, ऑर्डर मैटर करता है, इसलिए विदाउट रिप्लेसमेंट ऑर्डर मैटर करेगा, साइमल्टेनियस में ऑर्डर मैटर नहीं करता, तो आप कहेंगे मैं इसको मल्टीप्लाई कर लेता हूँ 5 by 12 से, ये अब सैंपल स्पेस बना आपका, यहाँ भी देखेंगे आपने दो फोर में से थ्री एसेस ले लिए, फेवरेबल ये है, और 48 में से टू नॉन एसेस ले लिए, पांचों कार्ड डिफरेंट होते, सारे कार्ड डिफरेंट हैं, ये पांच कार्ड आए हैं लेकिन इनका ऑर्डर भी मैटर करेगा बिकॉज विदाउट रिप्लेसमेंट है, 5 by 12 से मल्टीप्लाई करा, तो ये कैंसिल ही हो जाता है, ये लोग बात तो वहीं आ गए, साइमल्टेनियस के लिए मेथड पे आप कैंसिल हो गए, और आप एग्रेसिव दिखाएंगे मैं ऐसे केसेस बना के कर लूं, वो तो फिर आप अगले हो जाएंगे, तीन एसेस ये नॉन एस आया, थ्री एसेस टू नॉन एस चाहिए, फिर नॉन एस एस, तो 10 केस बनाने पड़ेंगे ऐसे, फिर सारे केस बना के फिर सबकी प्रोबेबिलिटी निकाल के सम करेंगे, आंसर सेम आएगा, बट विल टेक सो मच टाइम इफ यू डू दिस एज विदाउट रिप्लेसमेंट है, एक एक करके कर रहे हैं, तो पहले तीन एसेस, फिर नॉन एस ऐसे चलता रहेगा, एस नॉन एस, एस नॉन एस, फिर एस, राइट, नॉन एस एस नॉन एस, 10 केस बनेंगे ऐसे, एस एस नॉन एस, एस नॉन एस, गोज ऑन, तो अब हर एक की प्रोबेबिलिटी निकाल के ऐड करेंगे नॉट रिवाइजेबल, तो दिस इज द वे टू डू दिस क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट, किसको साइमल्टेनियस ड्रॉ मान के आंसर निकालो, आंसर वही आता है विदाउट रिप्लेसमेंट का, अब दूसरा पार्ट देखते हैं, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ ऑब्टेनिंग एसेस ऑन फर्स्ट थ्री कार्ड्स, अब ये थोड़ी बात अलग हो गई, अब ये ऑर्डर स्पेसिफाइड है कि पहले तीन पे ही हमें एसेस निकालने हैं, एसेस ऑन फर्स्ट थर्ड फर्स्ट थ्री, तो यहाँ पे इस सीक्वेंस की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, फर्स्ट थ्री पे एसेस आ गया, बाकी दोनों नेसेस आ गए, बस इसी की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, अभी हमने इस आईटी वाला क्वेश्चन किया था, पहले एस 4 by 52 अगला भी एस विदाउट रिप्लेसमेंट है, एक एस भी कम हो गया और एक कार्ड भी कम हो गया, फिर अगला भी एस 2 by 50, फिर नॉन एस 48 नॉन एसेस है, लेकिन कार्ड 49 है, फिर नॉन एस 47 नॉन एसेस है, कार्ड 48 है, कम करते जा रहे हैं एसेस को भी या फिर नॉन एसेस को और टोटल कार्ड्स को भी, तो फर्स्ट थ्री एसेस एंड फर्स्ट थ्री कार्ड्स ओनली, and the third part of this question is probability of getting exactly three consecutive, so difficult hai, exactly three consecutive aces, to pehle main dekhna kaun se sequence favor kar rahe hain isko, consecutive aces chahiye lekin exactly three chahiye, to ye logics mein lagana padta hai, difficult question hai c part iska, ki pehle teen pe aces aaya fir non ace aaya
और फिर लास्ट कार्ड कोई भी आस्था फर्क नहीं पड़ता, हमें तो बस इतना देखना है कि एग्जैक्टली थ्री कंजिक्यूटिव एसेस होने चाहिए, थ्री एसेस होने चाहिए, ऐसा कुछ नहीं लिखा, कंजिक्यूटिव एसेस थ्री होने चाहिए ये। तो फिर ये इसको मैंने आगे मूव कर दिया, एग्जैक्टली थ्री कंजिक्यूटिव एसेस यहाँ आ गए, ये कार्ड नॉन एसी होना चाहिए तो चारों केसेस हो जाएंगे, और ये भी नॉन एसी होना चाहिए अदरवाइज चारों एसेस हो जाएंगे। तो वी हैव टू ब्रेक द कंटिन्यूटी ऑफ एसेस, टू ब्रेक द कंटिन्यूटी ऑफ कंजिक्यूटिव एसेस, फर्स्ट कार्ड शुड बी नॉन एस एंड लास्ट कार्ड शुड बी नॉन एस, अदरवाइज विल हैव फोर कंजिक्यूटिव एसेस, देन दिस विल मूव टू द लास्ट पोजिशन। ये नॉन एसी होना चाहिए टू ब्रेक द कंटिन्यूटी, और ये कुछ भी हो सकता है एक्स। लेकिन विदाउट रिप्लेसमेंट आप देखोगे, अगर आप कहोगे कोई भी कार्ड है तो आप आंसर नहीं लिख पाओगे, इसको आपको ऐसे स्प्लिट भी करना पड़ेगा कि पहला एस हुआ फिर नॉन एस हुआ ये है, या पहला नॉन एस है और ये नॉन एस है, दो पार्ट में स्प्लिट भी करना पड़ेगा तभी आप प्रॉबिलिटी लिख पाओगे। तुम्हारे चार केस हैं 1 2 3 4 फॉर एग्जैक्टली थ्री कंजिक्यूटिव बेसिस, ये एग्जैक्टली थ्री कंजिक्यूटिव बेसिस यहाँ था पहले आपका, इसने कंटिन्यूटी ब्रेक कर दी, फिर यहाँ पे आ गया तो इन दोनों ने कंटिन्यूटी ब्रेक कर दी, फिर आपका यहाँ आ गया तो इसने कंटिन्यूटी ब्रेक करी है, तो ये पहला एस भी हो सकता है या पहला नॉन एस भी हो सकता है, दोनों केस लेने पड़े हमें, क्योंकि तो सिर्फ इनसे मतलब था कि थ्री कंसेक्यूटिव बेसिस से, ये मैं कहता हूँ एनी कार्ड, इसका मतलब एनी कार्ड है ये थ्योरेटिकली सही है, लेकिन प्रॉबिलिटी लिखते टाइम अब गड़बड़ हो जाएगी विदाउट रिप्लेसमेंट, अब लिख नहीं पाएंगे इसलिए। तो चारों की अब प्रॉबिलिटी जो हमारी आ गई थ्री कंसेक्यूटिव बेसिस, कंसेक्यूटिव बेसिस, तो सबकी प्रॉबिलिटी को ऐड कर देंगे, ये जो मैंने यहाँ केसेस बनाए हैं, ए एन एक्स प्लस एन ए ए एन, और लास्ट केस में है प्रॉबिलिटी एन एन ए ए, और साथ में ये भी आएगा प्रॉबिलिटी ए एन ए ए ए, इन चारों की प्रॉबिलिटी को ऐड करेंगे। निकालना तो हमने पिछले क्वेश्चन में किया वही है, 4/52, 3/51, 2/50, और फिर नॉन एस 48/49, और एक्स मतलब एनी कार्ड, मतलब 48/48 जितने भी कार्ड बचे वन है वो, तो एक्स मतलब एनी कार्ड, तो इस तरह से हमने सबकी प्रोबेबिलिटी निकाल के सम करना है। तो ये ऑर्डर स्पेसिफाइड कहते हैं, एक फिक्स ऑर्डर है, तो पहले सीक्वेंसेस निकालते हैं उस ऑर्डर को हम, पहले ये सीक्वेंसेस निकालनी है, चार सीक्वेंसेस हैं जो इस ऑर्डर को सेटिस्फाई कर रही हैं थ्री कंसेक्यूटिव बेसिस, चार ऐसे सीक्वेंस हैं एग्जैक्टली थ्री कंसेक्यूटिव बेसिस, और तो हर सीक्वेंस की प्रॉबिलिटी निकाली है हमने इस तरह से मल्टीप्लीकेशन थियरम से, मैं लिखने की कोशिश एक तो मैं करके भी दिखाया आपको, एंड देन विल एड सीक्वेंसेस ऑफ ऑल प्रॉबिलिटीज, फाइंड सीक्वेंसेस ऑफ ईच एंड एवरी, फाइंड प्रॉबिलिटी ऑफ ईच एंड एवरी सीक्वेंस, एंड देन फाइनली वी एड देम, राइट। तो जो मेरी क्लास वाले स्टूडेंट्स थे तो उनको मैंने सब पढ़ाया था क्लास में, तो आइडिया वाज टू गिव देम द रिवीजन इन केस दे कुडंट गेट टाइम टू रिवाइज, दिस वी कैन स्किप। सो दिस इज अगेन नॉट अ क्वेश्चन, जस्ट अ टाइप ऑफ क्वेश्चन है, ये टाइप ऑफ क्वेश्चन है। कार्ड्स आर ड्रॉन वन बाय वन विदाउट रिप्लेसमेंट फ्रॉम द पैक, कार्ड ये करके निकालने हैं अंटिल ऑल एसेज आर ड्रॉन आउट, जब तक कि सारे एसेज बाहर नहीं निकल जाते हैं कार्ड से, एक एक करके ड्रॉ करते रहो, ये एक्सपेरिमेंट है हमारा। व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट ओनली टू कार्ड्स आर लेफ्ट अनटर्न्ड व्हेन द ऑल एसेज आर आउट, तो हमारा दो ही कार्ड बची हों, बट इसके चांसेस क्या हैं जब हमने सारे कार्ड निकालनी है, ओनली टू कार्ड्स आर लेफ्ट अनटर्न्ड, तो उसका मतलब क्या हुआ, 52 कार्ड्स हैं, जस्ट अ मिनट, सो आई एम राइटिंग इट फास्ट सो इट इज क्रैशिंग। सो इज सीइंग दैट कि इसके चांसेस निकालने हैं कि जो 50th कार्ड इज द लास्ट एस कार्ड है, क्योंकि लिखा है टू कार्ड्स आर लेफ्ट अनटर्न्ड, एक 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 पहला कार्ड निकाला नोट कर लिया एस एंड नॉन एस, सेकंड कार्ड निकाल लिया एस एंड नॉन एस नोट कर लिया, तो ऐसे करते जाना है हमने जब तक कि आपका लास्ट एस कार्ड नहीं आता, अगर जैसे मैंने कहा फोर्थ एस कार्ड आ गया बंद करो खत्म हो गया, वी हैव टू टेक आउट ऑल द एसेस आउट फ्रॉम द पैक, सो लास्ट कार्ड ड्रॉन इज द लास्ट एस कार्ड ड्रॉन, लास्ट जो कार्ड वही निकाला जाएगा जो लास्ट एस कार्ड होगा, ये ऐसे है। और प्रॉबिलिटी निकालनी है जो 50th कार्ड है वो लास्ट एस कार्ड निकला, 50th पे एक्सपेरिमेंट खत्म हो गया और वो लास्ट एस कार्ड निकला, 50th कार्ड इज अ ले, तो इसमें कहते हैं ऑर्डर, इसको हम इस कैटेगरी में डालते हैं जो क्वेश्चन है, ऑर्डर स्पेसिफाइड है, सीक्वेंस स्पेसिफाइड है कैसे होना है, एट द लास्ट स्टेज पे एक्सपेरिमेंट की हमें बता रहे हैं कि क्या करना है, हमें ये बताया है कि जो 50th कार्ड है, ये तो वैसे करते हैं क्वेश्चन को, 50th कार्ड को अलग करना पड़ेगा, वहीं पे सब कुछ डिफाइंड है, 50th क्यों, क्वेश्चन में लिखा हुआ है टू कार्ड्स आर लेफ्ट अनटर्न्ड, 50 के बारे में क्वेश्चन में लिखा हुआ है, और वो
खत्म हो गया एक्सपेरिमेंट यहां पे, तो ऐसा क्या हुआ 50th कार्ड पे? वो फोर्थ एस कार्ड है, फोर्थ एस लास्ट एस कार्ड है, राइट, लास्ट एस है। तो फर्स्ट 49 में क्या हुआ होगा, इसका मतलब हमें नहीं फर्क पड़ता फर्स्ट सेकंड थर्ड में क्या हुआ, फर्स्ट टोटल 49 कार्ड में 3 एसेज आए होंगे और 46 नॉन एसेज आए होंगे, राइट। तो यहां पे बहुत जरूरी है कि मैं 50th कार्ड पे जो है उसके बाद एक्सपेरिमेंट खत्म हो गया क्योंकि वो फोर्थ एस कार्ड निकला है, दैट वाज एक्सपेरिमेंट, लास्ट कार्ड ड्रॉन इज द लास्ट एस कार्ड ड्रॉन, लास्ट एस कार्ड ड्रॉन इज द लास्ट कार्ड ड्रॉन। तो ये फोर्थ एस निकला है 50th पे और फर्स्ट 49 में ये मेरे 3 एस निकलने जरूरी है, तभी तो फोर्थ होगा वो और बाकी 49 नॉन एसेज है। तो उसकी जो प्रोबेबिलिटी निकालनी है ऐसे निकालते हैं, पहले इस इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालते हैं और फिर इसकी निकाल के मल्टीप्लाई करेंगे, ये भी काम होना और ये भी काम होना, इंटरसेक्शन है, ये भी होना चाहिए और ये भी होना चाहिए, दो काम होने हैं। फर्स्ट 49 कार्ड्स में से 3 एसेज आने चाहिए और फिर जो लास्ट कार्ड निकलेगा वो एस कार्ड होना चाहिए, राइट। तो ये हमने विदाउट रिप्लेसमेंट एक्सपेरिमेंट था, हम उसको साइमल्टेनियस मान के आंसर लिख लेंगे, ऐसे करेंगे कि 4 में से 3 एसेज आने चाहिए और मेरे 48 नॉन एसेज में से 46 नॉन एसेज बाहर आने चाहिए और टोटल मेरे 52 कार्ड में से 49 कार्ड्स निकालनी है। तो 49 कार्ड्स निकालनी है, 3 एसेस जा चुके हैं, 46 नॉन एसेस चलेंगे। अब 3 कार्ड बचे हैं, एक एस कार्ड बचा है और दो मेरे नॉन एस बचे हैं, एन वन एन टू, ये 49 कार्ड्स निकल चुके हैं, 3 कार्ड बचे हैं। अब ये एस होना ही चाहिए 50th कार्ड, फोर्थ एंड लास्ट एस होना चाहिए 1/3 प्रॉबिलिटी, कि 3 में से एक एस है, दो नॉन एस है, 1/3 आ गया। तो लिटिल डिफिकल्ट एंड कंफ्यूजिंग है फर्स्ट टाइम के लिए, पर अगर पढ़ा हुआ है तो आप रिवाइज ही कर रहे हो कि ऑर्डर स्पेसिफाइड लास्ट स्टेज पे, उसको ध्यान रखना है हमें कि लास्ट कार्ड हमारा जो है 50th कार्ड वो एस होना चाहिए, उसको फिक्स करके बाकी क्या होना चाहिए हमने पीछे पीछे सोचा है। तो हैं से बब्बू वगैरह में हैं ऐसे 5-6 क्वेश्चन, तो हमने ये हमारा एस होना चाहिए, तो यहाँ 3 एसेस होने जरूरी हैं बाकी नॉन एसेस, तो इसको लिख लिया फिर हमने, और फिर हमने लास्ट कार्ड एस होना चाहिए उसकी प्रॉबिलिटी लिख ली, तो विदाउट रिप्लेसमेंट अब तीन ही कार्ड बचे थे, 49 कार्ड निकल चुके हैं, तो प्रॉबिलिटी 1/3 हो गई। अगर ये भी इस पर भी नजर मारने तो ऐसे ही क्वेश्चन था, टू लेकिन टू कार्ड सा सिंपल था, ड्रॉन वन बाय वन विदाउट रिप्लेसमेंट, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी सेकंड कार्ड इज एन एस कार्ड। अब इसको कह रहे हैं सेकंड कार्ड एस कार्ड, थोड़ा डिफरेंट हो गया उसे, तो ये जो सेकंड कार्ड है यहाँ पे स्पेसिफाइड है ऑर्डर, सेकंड कार्ड वो एस कार्ड है, इसके चांसेस क्या है ये निकालना है, तो थोड़ा डिफरेंट है वैसे तो। तो सेकंड कार्ड एस कार्ड है तो हमें क्या करना है, पहला कार्ड एस हो सकता है और सेकंड एस है, इसकी प्रोबेबिलिटी आ रही है सेकंड एस, प्रोबेबिलिटी सेकंड एस, इट्स नॉट द सेम क्वेश्चन, डिफरेंट है। प्रोबेबिलिटी सेकंड एस इज पहला एस आके सेकंड एस आ जाए या फिर पहला नॉन एस आके सेकंड एस आ जाए, टोटल प्रोबेबिलिटी कर लिया हमने, दो म्यूचुअली एक्सक्लूसिव केसेस हैं, सेकंड एस होने का मतलब पहला एस और सेकंड एस या फिर पहला नॉन एस और सेकंड एस, ये करना है। व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी सेकंड कार्ड इज एन एस कार्ड, राइट, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी बोथ एसेस, तो सिर्फ इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है, तो इजी है। विदाउट रिप्लेसमेंट है तो हम ऐसे करेंगे 4/52 × 3/51, इसको ऐसे मत करना, ऐसे भी क्यों कर सकते हो विदाउट रिप्लेसमेंट को, या फिर ऐसे कर लोगे 4C2, दो एसेस निकालनी है हमने और टोटल दो कार्ड निकालने, सेम आएगा साइमल्टेनियस मान के, अब ऐसे करके वो टोल्ड यू साइमल्टेनियस विदाउट रिप्लेसमेंट सेम है आंसर। सो दिस इज सेम काइंड ऑफ क्वेश्चन जो हमने अभी किया, ऑर्डर स्पेसिफाइड एट लास्ट स्टेज, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, लॉट है 20 आर्टिकल्स हैं, प्रोबेबिलिटी दैट लॉट कंटेन्स एग्जैक्टली टू डिफेक्टिव आइटम्स, कि लॉट में 20 में से दो डिफेक्टिव हैं इसके चांसेस हैं 0.4, लॉट में से 3 डिफेक्टिव हैं आउट ऑफ 20, 3 डिफेक्टिव आइटम है 20 में से, इसके चांसेस 0.6 हैं, ये गिवन है। आर्टिकल्स आर ड्रॉन इन रैंडम 1/1, आर्टिकल्स मतलब यू नो द ऑब्जेक्ट्स विदाउट placement and tested till all the defective items are found, because same aa gaya test, jab tak test karte jana jab tak sare defective item nahi niklenge, same tha jab tak cards nikalte rahe tab tak ye sare aces bahar nahi aayenge, tab tak defective items nikalte jao jab tak ki sare defective bahar nahi aate hain, so last item drawn is the last defective item drawn, last article drawn is the last defective drawn, ki last defective drawn is the last defective drawn is the last item drawn, what is the probability that testing procedure ends at 12th draw, टेस्टिंग प्रोसीजर एंड सेट 12th ड्रॉ, 12वें 12वां जब आर्टिकल निकालेंगे तो सारे डिफेक्टिव आइटम बाहर आ जाने चाहिए, बिकॉज वो लास्ट
ड्रॉ है। तो यहाँ पे दो टाइप के लॉट हैं, तो हमें दो पैरेलल ट्रैक बनाने पड़ेंगे कि मेरा लॉट में टू डिफेक्टिव आइटम्स भी हो सकते हैं, लॉट में थ्री डिफेक्टिव भी हो सकते हैं। इसकी प्रोबेबिलिटी 0.4 है, इसकी 0.6 है। और यहाँ पे हमने लिखा है, यहाँ पे हमारा आ रहा है कि टेस्टिंग एंड सेट, ट्वेल्थ ड्रॉ, राइट। तो यहाँ पे हमने समझना है कि लॉट में दो डिफेक्टिव आइटम है, हमें इसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है। तो अगर मैं ए और बी निकाल लूंगा यहाँ से, तो आंसर मेरी टोटल प्रोबेबिलिटी हो गई, टोटल प्रोबेबिलिटी ऑफ दिस इवेंट इज प्रोबेबिलिटी ऑफ दिस पाथ प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ दिस पाथ, कि लॉट में दो डिफेक्टिव आइटम है, 0.4 प्रोबेबिलिटी है, और टेस्टिंग प्रोसीजर एंड हो रहा है ट्वेल्थ को। P1 P2 लिख लेते हैं प्रोबेबिलिटी की टर्म, अभी निकालते हैं P1 P2, ये P1 से मल्टीप्लाई कर दिया, द टेस्टिंग एंड सेट ट्वेल्थ ड्रॉ, लॉट में थ्री डिफेक्टिव आइटम है, प्रोबेबिलिटी 0.6, मल्टीप्लाई कर दिया टेस्टिंग एंड सेट ट्वेल्थ ड्रॉ, तो P1 P2 आएंगे तो क्वेश्चन फिनिश हो जाएगा, राइट। या तो ये P1 कैसे निकालना, अभी जो हमने किया ट्वेल्थ आइटम जो होगा वो लास्ट डिफेक्टिव है, मतलब लास्ट में सेकंड डिफेक्टिव है, P1 निकाल रहे हैं अभी। तो फर्स्ट 11 में क्या होगा, एक डिफेक्टिव होगा और 10 नॉन डिफेक्टिव होंगे। वो ये अगर P2 निकालना है तो ट्वेल्थ जो मैं लास्ट होना चाहिए, ट्वेल्थ पे खत्म होना चाहिए एक्सपेरिमेंट, ट्वेल्थ लास्ट इफेक्टिव होना चाहिए, वो थर्ड है, थर्ड इफेक्टिव है, सेकंड इफेक्टिव। तो फर्स्ट 11 में क्या होगा, दो डिफेक्टिव आए होंगे और 9 नॉन डिफेक्टिव आए होंगे। ये हम ऐसे करते हैं, इसको लास्ट स्टेज को अलग करना पड़ता है इसी क्वेश्चन में। अब प्रॉबिलिटी लिखना तो ईजी काम है, P1 पहले यहाँ देख लो कि यहाँ पे दो डिफेक्टिव में से एक डिफेक्टिव आया है और 18 नॉन डिफेक्टिव में से 10 नॉन डिफेक्टिव बाहर आए हैं, टोटल 20 में से 11 को निकाला हमने, और मल्टीप्लाई कर दिया यहाँ पे। फिर जब 11 आइटम निकल गए, 9 बच गए हैं, एक डिफेक्टिव है उसमें, 1 डिफेक्टिव लेट, टोटल 9 बचे हैं और एक डिफेक्टिव है अंदर नहीं। ऐसे P2 लिखना है, हमारे 3 डिफेक्टिव में से 2 डिफेक्टिव आए हैं यहाँ पे, 2 डिफेक्टिव, राइट, और टोटल 17 नॉन डिफेक्टिव में से 9 नॉन डिफेक्टिव आए, और टोटल 20 में से 11 बाहर आए, फिर एक डिफेक्टिव बच गया और 9 टोटल हैं, तो 1/9 प्रोबेबिलिटी हो गई इसको निकालने की, थर्ड डिफेक्टिव को निकालने की। तो P1 P2 ऐसे बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन की तरह किया है, राइट, ऑर्डर स्पेसिफाइड एट लास्ट स्टेज, उसको अलग करके पहले जो N-1 स्टेजेस हैं उन पे क्या करना है वो फिगर आउट कर लिया है, पहले 11 स्टेजेस में फिगर आउट कर लिया, लेकिन पहले मान के 12th लास्ट स्टेज है, लास्ट सेकंड डिफेक्टिव है, क्योंकि दो डिफेक्टिव थे इस केस में हमारे, तो हमने इसमें कहा कि पहले एवर में एक ही डिफेक्टिव होना चाहिए, टोटल 2 थे, एक लास्ट में आना है, एक यहाँ होगा, ऐसे यहाँ पर 3 डिफेक्टिव थे, थर्ड डिफेक्टिव यहाँ पे है, तो यहाँ 2 डिफेक्टिव होंगे, ये फिगर आउट करना होता है, फिर इसकी प्रोबेबिलिटी लिख ली हमने। थ्री नंबर चूजन एट रैंडम विदाउट रिप्लेसमेंट है, प्रोबेबिलिटी दैट मिनिमम ऑफ द चूजन नंबर इज 4 और मैक्सिमम इज 10, और आ गया मिनिमम 4 हो या फिर और मैक्सिमम 10 हो, और है एंड नहीं है, मिनिमम 4 एंड मैक्सिमम 8, राइट। तीन नंबर चूज किए हैं, उनमें मिनिमम हमारा 4 हो या फिर और मैक्सिमम 8 हो, तो इसको मैंने अगर ए बोलता हूँ इवेंट को, इसको बी बोलता हूँ, तो बताया था शुरू में आपको प्रोबेबिलिटी ए यूनियन बी का फॉर्मूला लगाना है, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए प्लस प्रोबेबिलिटी ऑफ बी माइनस प्रोबेबिलिटी ए इंटरसेक्शन, यही तरीका बेस्ट है इसमें। यहाँ पे कह रहे हैं प्रोबेबिलिटी मिन इज 4, यहाँ पे वो निकाल लोगे मिन इज 8, मैक्स इज 8, और यहाँ पे कह रहे हैं मिन 4 मैक्स 8, तो जो नंबर है वो 4 और 8 के बीच में होना चाहिए, मिन 4 मैक्स 8, राइट। तो यहाँ पे नंबर जो आ गया मिन 4 है, जो नंबर है वो आपका ग्रेटर देन इक्वल टू 4 होना चाहिए, नंबर जो भी नंबर है सारे, मैक्स 8 है, जो नंबर से आपके लेस देन इक्वल टू 8 होना चाहिए, ये है 4 और 8, और तीनों नंबर, तीन नंबर की बात हो रही है, एक नंबर नहीं है, तीनों नंबर जो है आपके 4 है, 4 से बड़े होंगे, एक तो 4 हो गई होगा, मिनिमम 4 है, तो 5, 6, 5, 2, यू नो आपके 10 में कितने 10 नंबर है, 10 नंबर है, तो ये इस 6 में से आपके 2 नंबर निकालने हैं आपने, एक तो 4 आ ही गया, 6 में से 2 नंबर आएंगे, ऐसे एक नंबर तो 8 आ ही गया आपका, एक नंबर तो 8 है, बाकी जो 2 नंबर है 1 से लेके 7 तक होने चाहिए, 7C2, अब एक 4 आ गया, 8 आ गया, बाकी थर्ड नंबर आ गया खाली, अब 5, 6, 7 में से होना चाहिए 3C1, राइट, बाकी तो 3 नंबर निकालने आउट ऑफ 10, 10C3 पॉसिबल वेज है। तो ये क्वेश्चन सिंपल क्वेश्चन छोटा था, लेकिन मिस्टेक नहीं करनी है इसमें, टोटल प्रॉबर्टी फॉर्मूला लगाना है,
right? Minimum 4 or maximum 8 total probability formula. So this is difficult question, not easy question. क्योंकि इसमें डिफिकल्ट प्रोबेबिलिटी की वजह से नहीं है, इसके लॉजिक की वजह से है। क्वेश्चन भी थोड़ा टेढ़ा है, देखेंगे दो इंटीजर्स हैं एम और एन, वो सेलेक्ट किए हैं फ्रॉम 100 नेचुरल नंबर में से, फर्स्ट 100 नेचुरल नंबर में से एम और एन। देन द प्रोबेबिलिटी दैट अ नंबर ऑफ द फॉर्म दिस, ऐसा नंबर बनाया 7 टू द पावर एन प्लस 7 टू द पावर एन इज डिविजिबल बाय 5। तो उसका लॉजिक कि भाई एम और एन की वैल्यूज क्या हो कि नंबर डिविजिबल हो जाए, वो फिगर आउट करना मुश्किल है कि एम और एन चूज करने सच दैट ये एक्सप्रेशन 5 से डिविजिबल हो। तो डिविजिबिलिटी पर 5 देखने के लिए दोनों का सम सब तो थोड़ा टेढ़ा इसमें क्या आएगा कि अगर हम एम की वैल्यूज पहले देखें, एम की वैल्यूज 1 है तो आपका 7 टू द पावर एम क्या बनता है, ये 7 है, राइट। अगर 5 से डिवाइड करेंगे तो जो रिमाइंडर है, मतलब 7 टू द पावर एम डिवाइडेड 5 करेंगे तो रिमाइंडर, डिविजिबिलिटी ऑफ 5 देखनी है तो आपका 2 आएगा। मैंने m को 2 रखा तो 7 स्क्वायर हो गया क्योंकि 49 है, जगह ज्यादा चाहिए होगी यहाँ पे, ये है तो रिमाइंडर 4 हो गया। 7 की पावर 3 रखी, 7 क्यूब, तो ये मैं करना पड़ेगा 49 इंटू 7, राइट 243 होता है, रिमाइंडर 3 है, 343 सॉरी। एंड देन 4 रखा 7 टू द पावर 4, तो 7 टू द पावर 4 मतलब 343 डिवाइड बाय, फिर हमने 7 से मल्टीप्लाई कर दिया 21, बाकी 2 गया 7 20 है 30 0, बाकी 3 गया 2 4 0 1, रिमाइंडर 1 है 5 से डिवाइड करेंगे। तो अब जब और आगे जाएंगे तो रिपीटेशन शुरू हो गई, देखो अब पीछे लास्ट डिजिट की 7 टू द पावर 5 हो गया, तो फिर मैंने इस नंबर को 2401 को 5 से मल्टीप्लाई किया तो ये 5 आ गया, और सॉरी 7 से मल्टीप्लाई करना 5 था ना, 7 आ गया 07 28 2 गॉन, सो 1 जो भी 168 है, मतलब पूरे नंबर से मतलब नहीं है, रिमाइंडर 7 आ गया, रिमाइंडर 2 आ गया 5 से डिवाइड करके। तो आप देख सकते हैं जो अब आपका यहाँ पे, अब यहाँ से समझ आना शुरू हो गया गेम के, अब यहाँ पे डिविजिबिलिटी ऑफ 5 कैसे आएगी, कि ये आपने 2 लिया तो साथ में इसके 3 देखो, राइट एक m चूज करना है कि यहाँ पे अगर m 2 है मेरा, आपने देखो m को अपने ये सेट बनाना शुरू किया m कॉमा n डिविजिबिलिटी के लिए, m 2 है राइट, और n अगर 3 है डिविजिबिलिटी आ गई, लास्ट में 2 और 3 ऐड होंगे जब सम करेंगे तो 5 बन गया सम इनका, राइट। फिर दूसरा एक सेट बनेगा कि ये 4 और 1 का बनेगा, एम फोर है और एन आपका राइट, एन वन है आपका राइट, ये देखो बन गया पक्का कि यहां से रिमाइंडर 4 आ रहा है, यहां से रिमाइंडर 1 आ रहा है, सम करने पर डिजी पर 5 हो गया, यहां पे 3 आ रहा है, यहां पे 2 आ रहा है, तो ऐसे सेट दो ही नहीं होंगे। अब 2 की वैल्यू देखो, 2 के बाद हमेशा 4 के बाद फिर आएगा 6 आएगा, ये भी 6.7 3 प्लस 4 7 या राइट, ये एम इक्वल टू 2 के लिए एम ओ कॉमन लिया, सॉरी मैंने कल से लिया, ये ठीक था 1 और 3 था, ये रिमाइंडर नहीं लेना था एम लेना था, एम 1 है और ये 3 है एन 3, और बाद में 3.1 भी आएगा, बाद में डबल कर देंगे उसका, यहाँ से एम 2 और 4 ये एम और एन लेना था, मैंने रिमाइंडर ले लिया था, ये है जब ये और एम उनकी वैल्यूज होंगी तो आपकी डिविजिबिलिटी पर 5 आ रही है। फिर आगे हम चलते जाएंगे, यहाँ से 4 ऐड करेंगे 5, इसमें भी 4 ऐड किया, चार चार के बाद रिपीटेशन हो रही है 7 ये आ गया, फिर 4 ऐड किया 9, इसमें ऐड किया 11, तो ये सब एम और एन की वैल्यूज आएंगी तो आपके डिविजिबिलिटी आ रही है 25, चार चार के डिफरेंस पे ले रहे हैं 25 नंबर्स ये हैं, ऐसे ही ये 6.10 राइट, ये 4 के बाद यहाँ 6 में वही आएगा, 6 में रिमाइंडर 2 ही आना शुरू, 4 रिमाइंडर आएगा, और यही आपने यहाँ पे 4 लिया 8 सॉरी 4 ऐड करना 8, जब 8 लेंगे तो रिमाइंडर 1 आएगा, तो ऐसे 25 नंबर ये, और डबल करना पड़ेगा 100 लेना पड़ेगा
क्योंकि यू नो कि हमने इस तरह से एमोरेन या तो 25 सेट्स यहां से आ गया और दोनों नंबर चूज करना है, एमोरेन चूज करना है क्योंकि टू इंटीजर एमोरेन आर चूज, तो विदाउट क्या लिखा है, विद रिप्लेसमेंट भी लिखा होना चाहिए नहीं तो क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट होगा, विद रिप्लेसमेंट तो ही सेंस बनेगी। तो यहां पे ऐसे हुआ, आप देखो कि मैंने एम को चूज कर लिया तो इस तरह से हम राइट ये सेट्स यहाँ पे आ रहे हैं एम और एन के मेरे, और ये सेट्स आ रहे हैं ऐसे 25, और फिर हमने इसको डबल भी कर दिया, 25 इंटू 4 हो गया आपके सेट्स। नहीं इसे थोड़ा सा और ज्यादा होगा, गलती आ रही है इसमें, क्योंकि ऐसे करना है कि एम और एन को अलग चूज करना है, एम को चूज करना है एन को, तो एम को हम कुछ भी, एम को हम यहां से कुछ भी चूज कर सकते हैं, दोनों कॉम्बिनेशन में देखो करके दिखाया मैंने आपको, 1 5 एम की वैल्यूज देखो, 1 5 9 गोज ऑन 13 राइट, और एन की ये वाली वैल्यूज देखो जो 3 7 11 साथ नहीं देना तो गड़बड़ हो रही थी, तो एम की ये वैल्यूज होंगी और इनके साथ इनकी कोई वैल्यू ले सकते हो, तो 25 वेज में एम को चूज किया आपने कुछ भी चलेगा, और इस सेट में से 25 वैल्यूज इसमें भी है, एन को चूज किया 25 × 25 तो पक्का आपका डिविजिबिलिटी बाय 5 आएगी, क्योंकि और 1 चूज किया यहाँ से 11 चूज किया तब भी होगी, क्योंकि रिमाइंडर इस केस में 1 आ रहा है, इस केस में रिमाइंडर रिमाइंडर 2 आ रहा है, इस केस में रिमाइंडर 3 आ रहा है, डिविजिबिलिटी आ गई, 25 × 25 आएगा। सेम वे डबल भी कर दिया क्योंकि एन और एम को इंटरचेंज कर सकते हो, एन ये हो सकता है एम ये हो सकता है। फिर एक और सेट है मेरा यहाँ से कि एम की वैल्यूज क्या हो गई, 2 6 10 14, तो डिफिकल्ट क्वेश्चन था ये, और एन की वैल्यूज 4 8 12 गोज ऑन, अगर यहां से कुछ भी चूज करेंगे और इसके साथ एन जब ये चूज करेंगे करस्पॉन्डिंगली तो डिविजिबिलिटी बाय 5 आएगी, तो अगेन मेरा 25, मैंने एम कुछ भी चूज कर सकता हूँ, यहां से मैंने कुछ भी चूज किया 25, और इसको भी डबल कर दिया कि एन एम हो सकता है एम एन हो सकता है, उल्टा ये आ गया, तो इतने तरह से नंबर चूज कर सकते हैं और पॉसिबल है मेरा 100 × 100, 100 वेज में एम चूज कर सकते हैं, 100 वेज में एन चूज कर सकते हैं, इतने वेज हैं चूज करने के एम और एन विद रिप्लेसमेंट, तो नंबर बहुत ज्यादा दे रखा, सेट 100 नंबर दे रखा है इसलिए भी कॉम्प्लेक्स हुआ है, तो यहां से मैंने एम चूज किया, कोई भी मैंने एम यहाँ चूज किया उसके साथ एज वेल एज एन यहाँ से चूज किया, तो इन मेरा डिविजिबिलिटी बाय 5 आ गई, फिर डबल कर दिया कि एन एम हो सकता है एम एन हो सकता है, डबल हो गया। सेम हियर 25 वेज में से अगर आप कोई भी एम की वैल्यू यहाँ चूज करेंगे एज वेल एज 25 वेज में से कोई भी एन की वैल्यूज यहाँ चूज करेंगे तो आपकी आ गया, मतलब आपने 25 वेज में से एम चूज किया सेट में से, और 25 वेज में से 25 सीवन में से एन चूज किया, तो ये आपकी बन गई डिविजिबिलिटी बाय 5, डबल कर दिया सेम यहाँ पे किया आपने डिवाइडेड बाय 100 × 100 ये है। तो लॉजिक इसका फिगर आउट करना डिफिकल्ट सा क्वेश्चन का, दैट्स इन द बिगिनिंग आई टोल्ड यू सम ऑफ द क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी आर डिफिकल्ट, दे नॉट कॉन्सेप्ट बेस्ड, दे आर नॉट डिफिकल्ट बिकॉज ऑफ कॉन्सेप्ट, बिकॉज द लॉजिक वी नीड टू अप्लाई टू फिगर आउट कि हम कैसे क्वेश्चन को सॉल्व करें, राइट ये भी इस तरह का ही क्वेश्चन है, अगर देखेंगे कि लॉजिक फिगर आउट करना डिफिकल्ट है इस क्वेश्चन में भी कि 2 डिस्टिंक्ट नंबर्स एक्स एंड वाई आर चूजन एट रैंडम 1 to 13, लास्ट वाले से तभी थोड़ा बेटर है, 2 नंबर चूज किए हैं 1 से 30 में, इनमें से देखेंगे एक तो मल्टीपल ऑफ हम 3 को अलग कर रहे हैं 9 12 गोज ऑन, बाकी बाकी जो मल्टीपल ऑफ 3 + 1 है 1 4 7 10 को अलग कर दिया मैंने, और 2 5 8 11 इनको अलग कर लिया, ये है 3K टाइप मल्टीपल ऑफ 3K, ये 3K + 1 टाइप मल्टीपल ऑफ 3 + 1, ये 3K + 2, अभी देखते हैं क्यों करा। प्रोबेबिलिटी x² - y² इज डिविजिबल बाय 3, x² - y² इज डिविजिबल बाय 3, इसके निकालना है। 2 नंबर चूज किए हैं, डिनोमिनेटर तो ऑब्वियस है 30C2 होगा, न्यूमरेटर चाहिए हमें कि x² - y² डिविजिबिलिटी बाय 3 चाहिए। अब ये अगर आप देखेंगे किस तरह से, तो मैंने फैक्टराइज कर लिया
x square minus y square equals to x minus y into x plus y. थोड़ा इजी पड़ जाएगा फैक्टराइज करके. अगर मैं दो नंबर यहां से चूज कर रहा हूं, दोनों मल्टीपल ऑफ थ्री हैं, ये थ्री के वन है और ये थ्री के टू है, तो आप देख लो ये तो जीरो ही बन गया, तो ये मल्टीपल ऑफ थ्री बन जाएगा, थ्री कॉमन लेके के वन माइनस के टू. इसको देखने की जरूरत ही नहीं मुझे, अगर दोनों ही मल्टीपल ऑफ थ्री हैं तो मेरा एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर मल्टीपल ऑफ थ्री बन गया. मैंने यहाँ प्लग इन करके देखो, एक थ्री ये मल्टीपल ऑफ थ्री है और ये भी मल्टीपल ऑफ थ्री, दोनों मल्टीपल ऑफ थ्री है, थ्री कॉमन ले लिया, मल्टीपल ये आ गया बाहर, डिविजिबिलिटी बाय थ्री आ गई. हालांकि यहां से भी एक और थ्री आ जाएगा, यहां से भी एक और थ्री आएगा, लेकिन मुझे एक ही थ्री चाहिए था, डिविजिबिलिटी बाय थ्री. तो एक केस आ गया, दोनों नंबर यहाँ से, यहाँ टेन नंबर होंगे, दस ऐसे मल्टीपल ऑफ थ्री, उनमें से दो नंबर चूज किए, पक्का मल्टीपल ऑफ थ्री बन गया एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. अब बाकी देखना है, अगर दो नंबर मैं ऐसे चूज कर रहा हूँ सारे केस के, थ्री के प्लस वन व थ्री के प्लस वन, यहाँ से दो नंबर चूज किए हैं, कि मेरा जो x है वो 3k, वो भी मल्टीपल ऑफ 3 प्लस 1 है, y भी मल्टीपल ऑफ 3 प्लस 1 है, तो इससे क्या होगा, दोनों इस सेट में से चूज किए, तो इस तरह से केसेस देख लिए हमने सारे, जब इनका डिफरेंस लेंगे तो मल्टीपल ऑफ 3 आ रहा है देखो, बिकॉज ऑफ x माइनस वाई, पक्का मैं दिख रहा है माइनस से मल्टीपल ऑफ 3 आ रहा है, तो यहां से दो नंबर चूज कर सकता हूँ, वो मैंने 10 से 2 कर लिया. अगर दोनों नंबर मल्टीपल ऑफ 3 प्लस 2 है तब भी होगा, क्यों कभी भाई दोनों नंबर मल्टीपल ऑफ 3 प्लस 2 है, 3k प्लस 1 प्लस 2, इनको डिफरेंस लेके देखो, 2 कैंसिल हो रहा है तो मल्टीपल ऑफ 3 आ गया, ये भी करेक्ट हो गया, तो फिर एक केस और बन गया, दो नंबर यहां से चूज करो, राइट. अगर हम देखें कि अब एक नंबर यहां से और एक नंबर यहां से, देख लेते हैं, x इक्वल टू 3k प्लस 1, y इक्वल टू 3k प्लस 2, ध्यान से देखना है इस बार, आपके ना डिफरेंस तो मल्टीपल ऑफ 3 नहीं है इनका, लेकिन सम तो है, x माइनस वाई इंटू एक्स प्लस वाई, देखना है आपने जब डिफरेंस लिया है तो इनका तो क्या हो गया, डिफरेंस लेने से तो मतलब नहीं बात बनी, थ्री टाइम्स के वन माइनस के टू प्लस वन, ये बन रहा है डिफरेंस, माइनस वन है, चलो माइनस वन सही, लेकिन जो सम है इनका, सम क्या बना, थ्री के वन प्लस थ्री के टू प्लस थ्री, थ्री कॉमन आ गया सम में, डिविजिबिलिटी बाय थ्री आ गई. तो एक नंबर यहां से चूज किया, एक नंबर यहां से चूज किया, वो भी केस बना, टेन सी वन इंटू टेन सी वन, एक मल्टीपल ऑफ थ्री है, एक मल्टीपल ऑफ टू है, ये आ गया, ये है. अब बाकी शायद कोई केस नहीं आएगा, क्योंकि मल्टीपल ऑफ थ्री अगर आपने ले लिया और उसके साथ ये कंबाइन किया तो सम भी मल्टीपल ऑफ थ्री नहीं है और डिफरेंस भी मल्टीपल ऑफ थ्री नहीं है, इसको इसके साथ कंबाइन किया तो सम भी मल्टीपल ऑफ थ्री नहीं है और डिफरेंस भी मल्टीपल ऑफ थ्री नहीं है, तो यही केसेस हैं, वो नहीं, और कोई केस नहीं बन रहा है. तीनों में से एक एक ले लिया, केस और आएगा, तीनों में से एक एक ले लिया, सॉरी तीनों में से एक एक ले लिया, मैं दो ही नंबर लेने हैं, तीन तो नंबर लेने ही नहीं, सॉरी दो नंबर लेने, तीन नहीं, तो देयर इज नो अदर केस. तुमने क्या फिगर आउट किया, फैक्टराइज किया एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर को, एक्स माइनस वाई इंटू एक्स प्लस वाई, और देखा दोनों में से कोई भी मल्टीपल ऑफ थ्री बन जाए, तो मैंने डिवाइड किया 30 नंबर्स को तीन पार्ट में, मल्टीपल ऑफ थ्री, मल्टीपल ऑफ थ्री प्लस वन, मल्टीपल ऑफ थ्री प्लस टू, और देखा कि जब भी दोनों नंबर मल्टीपल ऑफ थ्री हैं, एक्स ही मल्टीपल ऑफ थ्री है और वाई भी मल्टीपल ऑफ थ्री है, तो उनका जो डिफरेंस है एक्स माइनस वाई मल्टीपल ऑफ थ्री बन गया, मेरी बात बन गई, डिफरेंस हम में कुछ भी बन जाए मल्टीपल ऑफ थ्री बात बन गई. मैंने दोनों को मल्टीपल ऑफ थ्री प्लस वन लिया, एक्स को भी और वाई को भी, तो उनका डिफरेंस भी मल्टीपल ऑफ थ्री बन गया, मेरा काम बन गया, राइट, डिफरेंस बन गया उनका, राइट, एक्स माइनस वाई चेक करा तो वो थ्री टाइम्स के वन माइनस के टू. सेम वे थर्ड केस लिया, दोनों को मल्टीपल ऑफ थ्री प्लस वन प्लस टू लिया, वाई को भी एक्स को भी, वाई को भी मल्टीपल ऑफ थ्री प्लस टू, तो उनका डिफरेंस भी आपका बन गया. ये एक केस और आया, एक मल्टीपल ऑफ थ्री प्लस वन, एक मल्टीपल ऑफ थ्री प्लस टू, एक मल्टीपल ऑफ थ्री के प्लस वन है और एक मल्टीपल ऑफ थ्री के प्लस टू है, और इस केस में डिफरेंस तो नहीं बना, जो सम था वो भी एक फैक्टर था, वो बन गया, सम बन गया मल्टीपल ऑफ थ्री, बात बन गई. ये केसेस हमने लिए, इट वॉज नॉट ईजी क्वेश्चन. तो आपको पता चल रहा है कि लॉजिक की वजह से हुआ है, कोई प्रॉबिलिटी की वजह से नहीं हुआ है. सो दिस इज ऑल्सो लिटिल डिफिकल्ट क्वेश्चन कंपेरेटिवली, जो और क्वेश्चन किए हैं टू इतना नहीं है, लेकिन ये टू में काउंटिंग लॉजिक इसमें डिफिकल्ट लग सकता है आपको. टू डिस्टिंक्ट इंटीजर एक्स एंड वाई चूज, दो नंबर चूज किए हैं जो दोनों ही जीरो और टेन के बीच में लाई कर रहे हैं. फाइंड द प्रॉबिलिटी दैट मॉड ऑफ एक्स माइनस वाई लेस देन इक्वल टू फाइव है, एक्स माइनस वाई का मॉड मॉड लेस देन इक्वल टू फाइव, ये करना है. तो हम
एक्स का स्कोप इसको ऐसे काउंटिंग से करते हैं, जीरो से लेके वन तक है, जीरो से लेके टेन तक है, ये निकालना है। टोटल टू नंबर चूज किए हैं हमें, विदाउट रिप्लेसमेंट है, इक्वल नहीं हो सकते विदाउट रिप्लेसमेंट, ठीक है। पहला नंबर 10 11 वेज में चूज करेंगे, दूसरा 10 वेज में, राइट, विदाउट रिप्लेसमेंट है इसलिए। तो मैंने जो वाई लिया है वो यह है, तो काउंटिंग हमें करना है इसमें कि यहां से अगर जीरो ले लिया हमने, राइट, तो डिफरेंस जो है उनका वो 5 5 से कम बनना चाहिए, सेम नहीं हो सकता। यहां से लेंगे वन तो मॉड नेगेटिव, तो मॉड हो जाएगा, तो मेरे ये 5 केसेस बन गए, 1 2 3 4 5, 5 आंसर। पहले 5 काउंट कर लिया हमने, ऐसे ऐसे मैनुअली काउंटिंग कर, नीचे 11 into 10 है। मैंने 1 लिया तो मेरे कितने केस आएंगे, यहाँ 6 तक जाना पड़ेगा, तो 0 से 6 7 केसेस बनते हैं, लेकिन मुझे 0 1 माइनस 1 हटाना है, इक्वल नहीं हो सकते, विदाउट रिप्लेसमेंट एक्सपेरिमेंट है, तो ये 6 केसेस हो गए, ऐसे काउंटिंग करनी है। मैंने 2 लिया है तो 2 से लेके मैं 7 तक जा सकता हूँ यहाँ पे, तो 0 से लेके 8 तक केस हैं, लेकिन 2 माइनस 2 को हटाना है, तो 7 केसेस हैं। ऐसे आप काउंटिंग करते चलो, आ जाएगा, फिनिश कर लेना। वैसे मैनुअल काउंटिंग कर लिया है इसमें हमने केसेस की। सी दिस इज मीन एंड द वेरियंस ऑफ बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन आर 4 and 2। तो ये बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का जो फॉर्मूला है आपको मीन का पता होना चाहिए। फॉर बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन मीन इज म्यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं, एन टाइम्स पी, और जो वेरियंस है मतलब इजी क्वेश्चन, तो इजी है, वेरियंस होता है एन पी क्यू, राइट, वेरियंस को सिग्मा स्क्वायर से रिप्रेजेंट करके ऐसे एन पी क्यू है। तो मीन 4 है, वेरियंस 2 है, तो डिवाइड करके हमारा यहाँ से डिवाइड करके क्यू आ जाता है, डिवाइड करके मैंने कहा एन पी क्यू डिवाइड बाय एन पी करूंगा मैं 2/4, तो यहाँ से मेरा क्यू आ गया हाफ, और पी प्लस क्यू 1 होता है, प्रोबेबिलिटी ऑफ सक्सेस एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर का सम 1 है, तो पी भी हाफ आ गया। और मीन में रिप्लेस करके, मीन में पी को रिप्लेस करके, हाफ को रिप्लेस करके n8 आ गया, ये आ गया, ये आ गया, क्यू आ गया। अब निकालना है प्रोबेबिलिटी ऑफ 2 सक्सेसेस, और ये बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में प्रोबेबिलिटी ऑफ r सक्सेसेस का जो फॉर्मूला है ncr p टू द पावर r q टू द पावर n माइनस r, प्रोबेबिलिटी ऑफ r सक्सेसेस, एंड वी नीड प्रोबेबिलिटी ऑफ 2 सक्सेसेस, r इक्वल टू 2 हो गया, 2 सक्सेसेस, n मेरा 8 था, 8c2, प्रोबेबिलिटी हाफ थी सक्सेस की स्क्वायर, फेलियर भी हाफ था, टू द पावर 6, राइट। तो ये हम कैलकुलेट करेंगे, मीन वेरियंस से हमने बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन पूरी निकाल ली, पी निकाला, क्यू निकाला, एन निकाला, ऐसे बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन आ गई पूरी, और प्रोबेबिलिटी ऑफ 2 सक्सेसेस निकाल लिया। सो इफ यू सी दिस क्वेश्चन, दिस इज अ रैंडम वेरिएबल एक्स हैज डिस्ट्रीब्यूशन दिस, तो यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है हमें, डिस्ट्रीब्यूशन निकालनी है, डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है, वेरियंस ऑफ दिस निकालना है। तो मीन का फॉर्मूला जब गिवन, डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है, तो मीन हम कहते हैं सिग्मा एक्स आई पी आई, एलिमेंट लो, उसकी प्रोबेबिलिटी लो, आई वेरीज फ्रॉम 1 to 1 जितने भी एलिमेंट्स हैं, ये मीन का फॉर्मूला है, इसको हम म्यू भी कहते हैं। और वेरियंस का जो फॉर्मूला है, स्टैंडर्ड डिविजन का स्क्वायर, समीशन एक्स आई स्क्वायर इंटू पी आई माइनस म्यू स्क्वायर, ये फॉर्मूला लगाना है, सिग्मा से बाहर है ये, आई वेरीज फ्रॉम 1 to n। तो याद फॉर्मूले किए होंगे, लेकिन रिवाइज कर लो, क्वेश्चन आ जाते हैं इसके ऊपर, मीन और वेरियंस कैसे निकालना है, डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है हमें मीन और राइट, तो कैसे नहीं, मीन हमें हमें वेरियंस निकालना है खाली, लेकिन वेरियंस के लिए मीन निकालना ही पड़ेगा, तो म्यू कैसे निकालूंगा कि समेशन करना है मुझे, समेशन जैसे इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होता है और ऐड करना है, 2 into 0.3 प्लस 3 into 0.4 प्लस 4 into 0.3, एक्स आई पी आई कर रहा हूँ, एक्स आई को पी आई को, मतलब एक्स वन पी वन प्लस एक्स टू पी टू, सेकेंड वैल्यू उसकी प्रॉबर्टी, थर्ड वैल्यू उसकी प्रॉबर्टी कर रहा हूँ, तो यहाँ से 0.6 प्लस 1.2 प्लस 1.2, तो 2.43 आ गया मीन। तो यहाँ से वेरियंस में भी ऐसे करना है, रिप्लेस करके वेरियंस में बस यही करना है आपने, पहले तो ये करना है एक्स आई स्क्वायर,
4 × 0.3 आएगा, एक्स आई स्क्वायर इंटू पी आई। तो हमें ये करना है x1 square into p1, x2 square into p2, x3 square into p3, माइनस मीन का स्क्वायर माइनस मीन स्क्वायर, ये करना था वेरिएंस के लिए हमें। तो एक्स आई मतलब 2 का स्क्वायर 4 × 0.3, 2 3 का स्क्वायर 9 × 0.4, फिर 16 × 0.3 माइनस 9, ये कैलकुलेशन करनी है आपने, राइट। मीन ऑफ वेरिएंस निकालने, वेरिएंस निकालना है हमें, उससे मीन निकालना पड़ा हमें, मीन चाहिए होता है। सी दिस इज अ टिपिकल क्वेश्चन, वी हैव स्टिल 17 मिनट्स, सो वी कैन डिस्कस मे बी 5-6 मोर क्वेश्चंस इन अ टेस्ट। टिपिकल क्वेश्चन आईटी में भी आया हुआ पहले, तो यहां से हम देखेंगे जो हमारा बेस थ्योरम है। बेस थ्योरम में क्या होता है हमारा कि हमें एक हमारा देयर आर ऑलवेज टू स्टेजेस, राइट, टू स्टेज में टू पार्ट्स ऑफ द एक्सपेरिमेंट है, टू स्टेजेस ऑफ द एक्सपेरिमेंट है। और पहले स्टेज पे हमें इवेंट्स गिवन होंगी विच आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, A1, A2, दो तीन चार कितने भी गिवन हो सकती हैं, सपोज तीन ले ली हमने, तो A1, A2, A3 आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव, दे कैन नॉट हैपन टुगेदर, तो इस तरह से केस होगा। और हमें साथ में गिवन होगा एक और इवेंट सेकेंड स्टेज की, ये सेकेंड स्टेज की इवेंट होगी, ये फर्स्ट स्टेज है, और ये जो सेकेंड स्टेज की इवेंट होगी यहाँ पे हमारी गिवन इवेंट होगी, सपोज ई ले लिया मैंने, सो इट इज लाइक दिस, राइट, कि ई कैन हैपन थ्रू A1, ई कैन हैपन थ्रू A2, ई कैन हैपन थ्रू A3। हमें निकालना है, हमें निकालना होता है प्रोबेबिलिटी, फॉर एग्जांपल A1 इवेंट की प्रोबेबिलिटी निकालनी है, बट कंडीशनल प्रोबेबिलिटी निकालनी है गिवन दैट इवेंट ही हैज ऑलरेडी अकर्ड। ये टिपिकल बेस थ्योरम क्वेश्चन है, ये गिवन इवेंट है, कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, बेस थ्योरम इज कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, वेयर देयर इज अ गिवन इवेंट हियर व्हिच हैज ऑलरेडी अकर्ड, नाउ फाइंड द प्रोबेबिलिटी दिस इवेंट हैज अकर्ड थ्रू दिस पाथ, दैट इन द प्रायर स्टेज A1 हैड अकर्ड, फाइंड प्रोबेबिलिटी A1 अकर्ड इन द प्रायर स्टेज गिवन दैट इवेंट ही हैज अकर्ड इन लेटर स्टेज। दो स्टेज पक्का होंगी, एक प्रायर स्टेज होगी और एक लेटर स्टेज होगी। स्टेज भाई कुछ पहले इवेंट डिफाइन होंगे और फिर उसके अगले स्कोप में कुछ इवेंट डिफाइन होंगे, आई यूज द वर्ड स्टेजेस हियर, कि पहले कुछ इवेंट डिफाइन होंगे और फिर एक और एक मास्टर इवेंट डिफाइन होगी, कोर इवेंट डिफाइन होगी, जो कि सेकंड उसके उनके बाद होगी। क्लियर, क्लियरली एक्सपेरिमेंट विल हैव टू स्टेजेस, नॉट वन स्टेज बट टू स्टेजेस, स्टेज में पार्ट्स हो गए, जैसे मूवी पार्ट 1, मूवी पार्ट 2, राइट। तो ये गिवन इवेंट होती है हमारी सेकंड स्टेज के ऊपर, टिपिकल है ये बेस थ्योरम का कि गिवन इवेंट इन लेटर स्टेज एंड वी हैव टू फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ एन इवेंट डिफाइंड ऑन द प्रायर स्टेज। जो पहली वाली स्टेज में एक इवेंट है उसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है, बट देयर इज अ गिवन इवेंट डिफाइंड इन लेटर स्टेज, दैट्स द स्टैंडर्ड ऑफ डेफिनेशन ऑफ कंडीशनल बेस थ्योरम। तो हम यही करते हैं, इसको हम डायग्रामेटिकली करते हैं, मैथमेटिकली करने के बजाय, कि डिनोमिनेटर में आता है प्रोबेबिलिटी ऑफ, पहले पार्ट डायग्राम बना लेते हैं कि पहले A1 की प्रोबेबिलिटी लिख ली, सपोज आपने इसको A लिख लिया, इसको B लिख लिया, इसको C प्रोबेबिलिटी लिख ली, कि A1 प्रोबेबिलिटी ऑफ A1 स्मॉल है, प्रोबेबिलिटी ऑफ A2 स्मॉल, B एंड स्मॉल C, फिर इसके बाद यहां से A1 के बाद यहां से आना, सपोज कैपिटल A प्रोबेबिलिटी है, ये कैपिटल B प्रोबेबिलिटी है, कैपिटल C प्रोबेबिलिटी है, तो डिनोमिनेटर में बन जाता है प्रोबेबिलिटीज ऑफ सम ऑफ ऑल पाथ्स, और यहां बनता है प्रोबेबिलिटी ऑफ सम ऑफ ऑल फेवरेबल पाथ्स, जो हमें फेवरेबल मतलब इस केस में ये है A1 चाहिए हमें, प्रोबेबिलिटी ऑफ A1 चाहिए, तो फेवरेबल इवेंट हो गई A1। तो डिनोमिनेटर में प्रोबेबिलिटी ऑफ अ पाथ लेने का मतलब है मल्टीप्लाई ऑल द प्रोबेबिलिटीज इन द वे, सो दिस विल बी A × A, स्मॉल A × A, दैट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ द फर्स्ट पाथ, एंड पाथ प्रोबेबिलिटी मींस मल्टीप्लाई ऑल द प्रोबेबिलिटीज इन द वे, सेम हियर B × B एंड C × C, तीनों प्रोबेबिलिटीज पाथ, तीनों प्रोबेबिलिटी पाथ की प्रोबेबिलिटी को सम कर दिया। न्यूमरेटर में आएगा जो फेवरेबल पाथ है उनकी प्रोबेबिलिटी को ऐड कर दो, पर न्यूमरेटर में एक ही फेवरेबल पाथ है कि ये इवेंट चाहिए, A1 शुड हैव हैपेंड इन द प्रायर स्टेज, A1 के थ्रू चाहिए हमें इवेंट, तो हमने इसको सिर्फ ये न्यूमरेटर में आ गया। सो दिस इज टिपिकल ऑफ द बेस थ्योरम, यू नो वी डू। नाउ इफ यू लुक एट दिस क्वेश्चन, ये टिपिकल बेस थ्योरम क्वेश्चन बेस्ड है NIT एडवांस में, पहले एक ही एग्जाम था, मेंस एडवांस नहीं थे तब, एडवांस में था ये। इन अ टेस्ट एन एग्जामिनी इधर गेसेस, तीन तरीके से आंसर करेगा, ये पहली स्टेज हो गई, वो गेस कर सकता है आंसर को, तुक्का मार रहा है मतलब पता नहीं है उसको, और वो यहाँ पे गेसेस कॉपी कर रहा है आंसर, खुद नहीं पता, और अगर कॉपी मार लिया तुक्का भी नहीं लगाया तो कॉपी कर लिया, और नोज आंसर, ही नोज हाउ टू सॉल्व द आंसर,
नोज आंसर, ही नोज, ये तीन तरह से आंसर कर सकता है, ही कॉपीज नोज एंड गेस इज द आंसर. अब आंसर करेक्ट है, हिज आंसर इज करेक्ट, ये गिवन है आंसर करेक्ट है, ये गिवन इवेंट है, जो मैंने ई कहा था वो गिवन इवेंट है यहाँ पे. प्रॉबिलिटी दैट आंसर इज करेक्ट, गिवन दैट ही हैज कॉपीड इट, कॉपी अभी नहीं, प्रॉबिलिटी दैट आंसर इज करेक्ट गिवन दैट ही हैज कॉपीड इट. अगर कॉपीड आंसर करेक्ट है मतलब इस पाथ की प्रॉबिलिटी 1/8 गिवन है हमें, कि कॉपी कर लिया और आंसर करेक्ट है 1/8. प्रॉबिलिटी ही कॉपीज आंसर इज 1/6, 1/6 है कि कॉपी करेगा आंसर. वो आंसर गेस गेस, अब गेस आंसर करेक्ट होगा इसको लिख सकते हैं 1/15 है, क्योंकि मोर देन वन चॉइस करेक्ट टाइप क्वेश्चन लिखा हुआ है, मोर देन वन चॉइस करेक्ट. तो ये आइडिया होगा आपको, 16 ऑप्शन होती हैं, एक ही ऑप्शन करेक्ट है कि ए बी सी डी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन विद 4 चॉइसेस है, इसको टिक करेगा नहीं करेगा, करेगा नहीं करेगा, करेगा नहीं करेगा, करे नहीं करेगा, 16 आंसर है, टोटल 16 में से एक करेक्ट आंसर है. सो प्रॉबिलिटी करेक्ट आंसर इज नहीं ए 15 है, सॉरी, एक माइनस भी करना पड़ेगा, आंसर तो देना ही है एक है, उसमें उसने अटेम्प्ट ही नहीं किया, किसी को चूज भी नहीं किया, वो हटा के 15 ऑप्शन होती हैं, एक करेक्ट आंसर है, 16 टोटल, लेकिन मैं ये 16 में ये भी है कि उसने आंसर ही नहीं करा, तो वो हटा के हमने 1/15 है. तो प्रॉबिलिटी गेस आंसर सही होगा, तुक्का उसका सही होगा 1/15 है, इट वुड हैव बीन 1/4 हैड इट बीन सिंगल चॉइस करेक्ट, मोर देन वन चॉइस करेक्ट 1/15, दैट इज व्हाई मोर देन वन चॉइस में गेस वर्क नहीं चलता, प्रॉबिलिटी इज वेरी लो 1/15. कॉपीज आंसर करेक्ट इज 1/8, ही नोज द आंसर, यहाँ पे अटक जाते हैं स्टूडेंट्स के, वन होगा, क्या है गिवन नहीं, गिवन क्यों होगा, जब आंसर पता है उसको क्या है और आंसर सही है तो उसका मतलब 100% चांस ही करेक्ट होगा, प्रॉबिलिटी इज वन, सर्टेन इवेंट है ये, राइट. और साथ में प्रॉबिलिटी मेक्स अ गैस इज 1/3 गिवन है, तो ये प्रॉबिलिटी भी हम निकाल सकते हैं क्योंकि म्यूचुअली एक्सक्लूसिव एंड एग्जॉस्टिव है, तीन तरह से ही आंसर कर रहा है वो, गैस करके, कॉपी करके, या उसको पता है, तो इसको हम निकाल सकते हैं. अगर हम इसको एक्स मान लूँ तो तीनों का सम वन होगा, या तो गैस करेगा आंसर या कॉपी करेगा या वो उसको आंसर पता है, तीनों मिला के वन होगा, कि एग्जॉस्टिव केस बना, कुछ ना कुछ तो होगा तीनों में से, तीनों का सम वन होगा. तो एक्स हो गया 1 माइनस 1/3, 1/6 एलसीएम लिया हमने यहाँ से 6, सो 6 माइनस 2 माइनस 1, राइट, सो इट इज 3/6, हाफ आंसर आ गई, ये हाफ आ गई, एक्स हाफ हो गया. अब टिपिकल, अब क्या गिवन है, फाइंड द, इट इज गिवन दैट, ये गिवन है, ये गिवन इवेंट है, ये गिवन है, ये निकालना है, फाइंड ही प्रोबेबिलिटी ही नोज द आंसर, ही नोज द आंसर गिवन दैट आंसर इज करेक्ट, गिवन दैट आंसर करेक्ट है. तो अब जो मैंने को बताया था प्रॉबिलिटी नीचे क्या आएगी, प्रॉबिलिटी सम ऑफ द प्रॉबिलिटीज ऑफ ऑल पाथ, और यहां आएगा सम ऑफ प्रॉबिलिटीज ऑफ ऑल फेवरेबल पाथ्स, लेकिन एक ही पाथ फेवरेबल है यहाँ पे, कौन सा वाला, ये कि ही नोज द आंसर वाला पाथ, ये पाथ फेवरेबल है, इसको मैंने शेड किया है. तो न्यूमरेटर में आ गया हाफ इंटू वन, और डिनोमिनेटर में आएगा यहाँ से 1/3 इंटू 1/15 प्लस 1/6 इंटू 1/8 प्लस हाफ इंटू वन, सम ऑफ द प्रोबेबिलिटीज ऑफ ऑल पाथ डिनोमिनेटर में आ गया. सो कैलकुलेट ही करना है आपने, राइट. सो दिस इज टिपिकल बेस थ्योरम क्वेश्चन हमने की यहाँ पे. See, a pack of playing cards was found to contain 51 cards. 51 cards ही हैं, 52 एक कार्ड खो गया. If first 13 cards which are examined are all red, ये given event है, देखो 13 कार्ड हमने पहले निकाल के देखे हैं और ये given है कि वो सारे red हैं. Then the probability that missing card is black. So language थोड़ी confusing लग सकती है, ये figure out करना मुश्किल है कि base theorem में, लेकिन base theorem में एक given event है कि 51 कार्ड में से 51 कार्ड थे हमारे पास, एक हो गया 51 कार्ड का ही पैक दिया हमें, और हमने 13 कार्ड निकाल के देखा और सारे के सारे रेड आए, गिवन है. इसके चांसेस क्या है, जो कार्ड खोया है वो ब्लैक था, तो दो केस बनते हैं यहाँ पे, कार्ड जो खोया है वो ब्लैक भी हो सकता है, ब्लैक कार्ड, मिसिंग कार्ड ब्लैक, मिसिंग ब्लैक, और जो मिसिंग है वो रेड है, और कुछ गिवन नहीं है तो इक्वल प्रोबेबल मानेंगे कि खोया, क्या चांसेस क्या हो सकते दोनों में से, यू नो इक्वल चांस है कि रेड खोया हो या ब्लैक खोया हो. यहाँ पे 13, ऑल 13 रेड, ऑल 13 एग्जाम, ऑल 13 रेड जिनको एग्जामिन किए, ये गिवन इवेंट है, हो चुका, 13 रेड आ चुके हैं,
इसके चांसेस क्या, ब्लैक कार्ड मिसिंग है, ये फेवरेबल पाथ है मेरा, देखो ये न्यूमरेटर में जाएगा। अब ब्लैक कार्ड अगर मिसिंग है तो पहले 13 कार्ड निकाल रहे हैं, सारे के सारे रेड हैं, इसका मतलब रेड कार्ड तो 26 थे, तो कोई नहीं खोया, ब्लैक कार्ड मिसिंग था, उसमें से 13 निकले हैं रेड कार्ड, राइट। और टोटल मेरे कितने कार्ड थे, 52 कार्ड में से मेरे 13 कार्ड निकले हैं, ये मतलब है 13 के 13 रेड कार्ड है, ये आ गए 26 में से। यहाँ पे आएगा रेड कार्ड एक मिसिंग है, तो 25 रेड कार्ड थे, उसमें से मैंने 13 कार्ड निकले हैं, ये मतलब है। ये करके निकाले हूँ, लेकिन हमने हमने साइमल्टेनियस से कर लिया, आई टोल्ड यू यू नो, लिखा नहीं है लेकिन अंडरस्टूड था, कैसे विदाउट कैसे भी कर लो, एक मतलब है। तो ये मेरे 13 कार्ड निकाले हैं हमने, जो कि 26 रेड में से 13 निकले हैं, और ये मेरे 25 रेड में से 13 निकले हैं। अब ये हमें इवेंट गिवन है, तो न्यूमरेटर में जाएगा ब्लैक कार्ड मिसिंग, हाफ इंटू कैलकुलेशन लास्ट स्टेप में ही करते हैं, इसकी भी काफी कुछ कैंसिल हो जाता है। डिनोमिनेटर में दोनों पाथ की प्रॉबिलिटी का सम आएगा, हाफ इंटू 26C13 डिवाइड बाई 52C13 प्लस हाफ 25C13 इंटू 52C13, ये सब कैंसिल हो गया, और ये भी आप कर लेना कैंसिल होगा, तो कैलकुलेशन कम हो जाएगी लास्ट स्टेप पे इसमें। ये अगेन बेस थ्योरम का दूसरा एग्जांपल था। सी दिस इज थर्ड एग्जांपल बेस्ड ऑन बेस थ्योरम। अ फैक्ट्री ए प्रोड्यूसेस 10% डिफेक्टिव वॉल, 10% डिफेक्टिव होते हैं प्रोबेबिलिटी, यू नो डिफेक्टिव फ्रॉम ए, डिफेक्टिव फ्रॉम ए इज 1/10, क्योंकि 10% डिफेक्टिव होते हैं। प्रॉबिलिटी डिफेक्टिव फ्रॉम बी इज 20% डिफेक्टिव है, तो 2/10 हो गया। अ बैग कंटेन्स फोर वॉल्स, अ बैग बनाया है जिसमें फोर वॉल्स हैं फैक्ट्री ए के और फाइव वॉल्स हैं फैक्ट्री बी के, ये 9 वॉल्स हो गए। इफ टू वॉल्स आर ड्रॉन एट रेंडम फ्रॉम द बैग, टू आर ड्रॉन, फाइंड प्रॉबिलिटी एटलीस्ट वन वॉल इज डिफेक्टिव, इसके चांसेस क्या है कि एटलीस्ट वन इज डिफेक्टिव, राइट। फाइंड प्रॉबिलिटी एटलीस्ट टू इज डिफेक्टिव, तो इसमें कंडीशनल प्रॉबिलिटी नहीं है लेकिन टोटल प्रॉबिलिटी है, प्रॉबिलिटी टू डिफेक्टिव है, एटलीस्ट टू डिफेक्टिव है। वन माइनस प्रॉबिलिटी नन डिफेक्टिव, एटलीस्ट आगे आप यही करेंगे नन डिफेक्टिव, कोई इसकी प्रॉबिलिटी निकालने की, कोई डिफेक्टिव नहीं है, तो वो बेस थ्योरम की तरह ही क्वेश्चन चलेगा, उसका भी पार्ट बना सकते हैं चाहे तो, कि यहाँ पे वॉल मेरा ए का है या बी का है, राइट। नहीं ऐसे नहीं होगा, इसमें वॉल हमें डिफेक्टिव पे देखना होगा कि हमें, अच्छा हमें यहाँ पे हमारी इवेंट के उस पर डिपेंड करता है, यहाँ इवेंट है कि बोथ नॉन डिफेक्टिव, या तो यहां से यही आएगा कि बोथ या तो ए के हैं, हमें दो निकाले हैं, बोथ ए के हैं, हमें एटलीस्ट वन वॉल इज डिफेक्टिव, दोनों डिफेक्टिव नहीं, बोथ ए के हैं, बोथ बी के, बी दोनों बी के आए हैं, वन ए वन बी, एक ए का है एक बी का है, तीनों केस ले लिया हमने, तो ये बहुत नॉन डिफेक्टिव, ये हमारा डायग्राम बना है, तो उसका बेस थ्योरम का पार्ट भी बन जाएगा कि ये गिवन है कि दोनों, ये गिवन है कि हमें बोथ नॉन डिफेक्टिव हैं, फाइंड प्रोबेबिलिटी दैट बोथ आर प्रोड्यूस फ्रॉम फैक्ट्री है, बोथ आर प्रोड्यूस फ्रॉम दिस दिस, तो ये बन जाएगा। तो कभी तो यही करना है दोनों, राइट। अब दोनों ए के हैं, दोनों ए में से ड्रॉ हुए हैं 4C2/9C2, दोनों बी में से हैं, बी के 5 वॉल में इसके चांसेस ये होंगे, दोनों बी के आएंगे हमें, और एक बी का है और एक ए का है, दिस इज हाउ वी कैन सेलेक्ट वन फ्रॉम बी एंड वन फ्रॉम ए, ये है। अब बोथ ए के डिफेक्ट नॉन डिफेक्टिव है, डिफेक्टिव की प्रॉबिलिटी 9/10 है, 1/10 है डिफेक्टिव, नॉन डिफेक्टिव की प्रॉबिलिटी 9/10 का स्क्वायर हो गया, दो है, बोथ फ्रॉम बी फैक्ट्री, बी के दोनों नॉन डिफेक्टिव है, तो 2/10 का स्क्वायर, 2/10 × 2/10, तो ये आए, सॉरी 8/10 नॉन डिफेक्टिव चाहिए, और ये आ गया 9/10 × 8/10, एक डिफेक्टिव एक नॉन डिफेक्टिव, राइट। तो इसका पार्ट बना सकते हैं बेस थ्योरम का, जब हम कंडीशनल कंडीशन प्रॉबिलिटी डाल देंगे तो बेस थ्योरम बन जाएगा, ये हो चुका है, इसके चांसेस निकालो। सो वी हैव, टाइम इज ओवर।